الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے الحمدللہ ہم 21واں پارہ شروع کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس پڑھنے کو ہم سے قبول فرمائے اور عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے دیکھتے ہیں آج انشاءاللہ تعالی آیت نمبر 45 سے اس سورہ مبارکہ کو اور اس کو آج ہم انشاءاللہ تعالی مکمل کریں گے لفظی ترجمہ دیکھتے ہیں اتلو اتلو یہ فعل امر ہے یعنی تلاوت کیجئے ما جو اوہیا وہی کیا گیا الہ طرف کا آپ کی مین الکتاب کتاب میں سے وَأَقِمِ الصَّلَاةَ اور قائم کیجئے نماز اِنَّ الصَّلَاةَ بے شک نماز تنہا نہیں سے روکتی ہے عَنِ الْفَحْشَاءَ بے حیائی سے وَالْمُنْكَر اور برائی سے وَلَذِكْرُ اللَّهِ اکبر اور البتہ اللہ کا ذکر بہت بڑی چیز ہے اکبر ہے وَاللَّهُ يَعْلَمُ اور اللہ جانتا ہے مَا تَصْنَعُونَ جو بھی تم کرتے ہو سنت سے ہے یعنی کوئی بھی کاریگری وَلَا تُجَادِلُوا اور نہ تم جدال کرو یعنی بحث مباحثہ یا جھگڑا اہل الکتاب اہل کتاب سے إِلَّا مَگَرْ بِلَّتِي سَاتْ اس کے ہی احسن جو سب سے اچھا ہو جیسے اکبر تھا اسی طرح احسن إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا سِوائے ان لوگوں کے جنہوں نے ظلم کیا منہم ان میں سے وَقُولُوا اور کہو آمنا ایمان لائے ہم بالذی ساتھ اس کے جو انزل الینا نازل کیا گیا ہماری طرف وانزل الیکم اور جو نازل کیا گیا تمہاری طرف والہنا اور الہ ہمارا والہکم اور الہ تمہارا واحد ایک ہے ونحن له مسلمون اور ہم اسی کے لئے فرما بردار ہیں وکذالک اور اسی طرح انزلنا نازل کیا ہم نے
इला तरफ क्या आपकी अल किताब फल्लदीना तो वो लोग आतेना हम दी हमने हम उनको अल किताब युमिनूना बिही ईमान रखते हैं बिही साथ उसके वमिन हा उलाई और उन लोगों में से मन जो युमिनु बिही ईमान रखता है साथ इसके वमा यजहदू और नहीं इनकार करते ये जीम हा दाल से ये वाला इनकार वो होता है जिसमें इंसान जानता है लेकिन फिर भी इनकार करता है जानते बूझते यानी उसको इल्म है भी आयाती ना हमारी आयात का इल्लल काफिरून सिवाय काफिर होंगे वमा कुंता और ना था तू तचलू तू पढ़ता यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना थे आप पढ़ते मिन कबली इससे पहले मिन किताब इन कोई किताब वला तखुतुहु और ना तखुतु खत से खतो खत कहते ना लकीर को कहते हैं खत खेचे और खत्ताती भी आप करते हैं तो लिखने के लिए और ना आप लिखते थे हु इसको भी यमीने का साथ अपने दाएं हाथ के यमीन दाएं हाथ को कहते इदन तब लरताब ल अलबत्ता इरताब किसको कहा जा रहा रोइब से रोइब शक में पड़ जाते अलमुबतिलून बातिल परस्त बातिल वाले लोग बल्कि हुआ वो आयातुन बय्यिनातुन आयात हैं खुली फी सुदूरिल्लज़ीना सीनों में उनके ऊतुल इल्म जो दिए गए इल्म वमा यजहदु और नहीं इनकार करते भी आयाती ना हमारी आयात का इल्ला ज़ालिमून मगर ज़ालिम वकालू और वो कहते हैं लौला क्यों नहीं उन्ज़िला नाजिल की गई अलैहि इस पर आयातुन आयात में रब्बी ही उसके रब की तरफ से कुल कह दीजिए इन्नमा बेशक अल आयात इंदल्लाह आयात अल्लाह के पास हैं वह इन्नमा और बेशक अना नज़ीरु मुबीन मैं नज़ीर हूँ डराने वाला हूँ मुबीन खुलम खुला अवलम क्या भला नहीं यकफी हिम काफी हिम उनके लिए अन्ना बेशक हम अनज़लना अलैकल किताब कि हमने नाजिल की आप पर किताब युतला आलई हैं जो पढ़ी जाती है तिलावत की जाती है उन पर इन नफीदा लिखा बेशक इसमें ला रहमतन अलबत्ता रहमत है व जिक्र और नसीहत ले कौमी युमिनून कौम के लिए जो ईमान रखती हूँ कुल कह दीजिए कफा बिल्लाह काफी है अल्लाह ताला बैनी दरमियान मेरे व बैना कुम और दरमियान तुम्हारे शहीदा गवाह يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وہ جانتا ہے جو آسمانوں میں اور زمین میں وَالَّذِينَ آمَنُوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے بِالْبَاطِلِ باطل کے ساتھ وَكَفَرُوا بِاللَّهِ اور انہوں نے کفر کیا اللہ کا أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ یہی لوگ ہیں ہم وہ ہیں خسارہ پانے والے وَيَسْتَعْجِلُونَكَ اور وہ جلدی مانگتے ہیں सीन और ता इस तरह से आ जाए तो तलब करने का माना होता है बाबे इस्तिफ़ाल से तो वो जल्दी मांगते हैं उजलत जल्दी और मांगना ये बाब इस बाब की वजह से का आपसे बिल अजाब अजाब को वलौला और अगर ना होती अजल मुसम्मा एक मुकर्रा मुद्दत लजाअहुमुल अज़ाब अलबत्ता आ जाता उनके पास अजाब وَلَا يَأْتِيَنَّهُمْ اور البتہ ضرور آئے گا ہم ان کے پاس بغتتن اچانک وَهُمْ اور وہ لَا يَشْعُرُونَ نہیں شعور رکھتے ہوں گے يَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وہ جلدی مانگتے ہیں آپ سے عذاب وَإِنَّ جَهَنَّمَ اور بے شک جہنم لَمُحِيطَةٌ البتہ محیطہ احاطہ کیے ہوئے بل کافرین کافروں کا یعنی گھیرنے والے یوم جس دن یغشاہم العذاب ڈھانپ لے گا ان کو عذاب من فوقہم ان کے اوپر سے ومن تحتی اور ان کے نیچے سے ارجلہم ان کے پاؤں کے ویقولو اور وہ کہے گا ذوقو چکھو ما کنتم تعملون جو تھے تم عمل کرتے یا عبادی اے میرے بندو الذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان لائے ان ارضی واسعت بے شک میری زمین بڑی وسیع
فَإِيَّايَ فَعَبُدُونَ, बस सिर्फ मेरी, फाबुदून, नी नून के नीचे जेर है, तुम इबादत करो, फा बस अबुद इबादत करो, नी मेरी. कुल्लु नफ्सिन, हर नफ्स, ذَائِقَةُ الْمَوْتِ, मौत का जायका चखने वाला. ثم फिर इला तरफ ना हमारी, तो रजाउन तुम सब लौटाए जाओगे, वल्लदीना आमनु वामिलु सौलिहाती लनुबव्विअन्नहुम, अलबत्ता जरूर, नून मुशद्दद है ना, जरूर, और बा वाव हमजा, यानी ठिकाना देना किसी को, किस जगह एस्टेब्लिश करना, बल्ता जरूर हम ठिकाना देंगे हूं उनको, मिनल जन्नत, जन्नत में से, गोराफन बाला खानों में, तजरीम इन तहतिहा अल अनहार खालिदीन फीहा, निअमा कितना अच्छा है, अजरुल आमिलीन, अजर अमल करने वालों का, अल्लदीना सबरू, वो लोग जिन्होंने सबर किया, वह अला रब्बिहिम यतवक्कलून, और अपने रब पर वो तवक्कल करते हैं, वकअयिन, और कितने ही, मिन दाबतिन, जानवरों में से, ला तहमिलु रिज़्क़हा, नहीं उठाए हुए अपना रिज्क, अल्लाहु यरज़ुकुहा, अल्लाह ताला रिज्क देता है उनको, व इय्याकुम, और तुमको, वह हुवस समीउल अलीम, और वो सुनने वाला जानने वाला, वला इन, और अलबता अगर, सअलता आप पूछे हूं उनसे, मन खलक समावाती वल अर्था, किसने पैदा किया आसमान और जमीन को, वसखर शम्स वल कमर, और मुसखर किया सूरज और चांद को, लयकूलुन्ना, अलबता वो जरूर कहेंगे, अल्लाह, फअन्ना युफकून, तो कहां से वो फेरे जाते हैं, अल्लाहु यबसुतु रिज़्क, अल्लाह ताला फैला देता है रिज़्क को, लिमन यशाउ, लिए जिसके वो चाहता है, मिन इबादी, अपने बंदों में से, वह यकदिरु, और तंग कर देता है, लहू लिए इसके, इन्नल्लाह बिकुल्ली शैइन अलीम, बेशक अल्लाह ताला हर चीज को जानने वाला है, वला इन सअलतहुम, और अलबता अगर तुम पूछो उनसे, मन नज़ला, किसने नाजिल की, मिनस समाए, आसमान से, पानी को, फअहया बिहि अर्द, फिर जिंदा किया साथ उसके जमीन को, मिन बादी मौती, या उसकी मौत के बाद, लयकूलुन्नल्लाह, अलबत्ता वो जरूर कहेंगे अल्लाह ने, कुल अल्हम्दुलिल्लाह, कह दीजिए अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ अल्लाह के लिए, बल अक्सर हुम ला याकिलून, बल्कि अक्सरियत नहीं अक्ल रखती, वमा, और नहीं, हादिहिल हयातुद दुनिया, ये दुनिया की जिंदगी, इल्ला मगर, लहवुं, लहव दिल का बहलावा, वलाइब और खेल, व इन्नद्दार, और बेशक घर, अल आखिरता आखरत का, लहिया अलबत्ता वही है, अल हयावान, हयावान हई से, हई किसको, हयात किसको कहते हैं, जिंदगी को ना, तो वही जिंदगी है, यानी जिंदगी, जिंदा रहने की जगह कह सकते हैं, असल जिंदगी ये कह सकते हैं, लौकियान यालमुन, काश के वो इल्म रखते, फ़ाइदा रकिबु, फिर जब वो सवार होते हैं, रकिब हमेशा सवारी पे सवार होने के लिए आता है, फिल फुल्क कश्ती में, दाउल्लाह पुकारते हैं अल्लाह ताला को, मुखलिसीन खालिस करने वाले, लहू लिए उसके दीन को, फलम्मा तो जब, नज्जाहुम वो निजात देता है उनको, इलल बर्री खुश्की की तरफ, इदा हुम युश्रिकून उसी वक्त वो शिर्क करने लगते, तब वो शिर्क करने लगते, लियक फुरु ताकि वो नाशुक्री करें, बीमा आतई ना हम उस चीज की जो हमने उनको दी, वली यतमत्ता और ताकि वो फायदा उठाएं, बस यालमून बस अनकरीब वो जान लेंगे, अवलम यरो क्या भला उन्होंने देखा नहीं, अन्ना जालना हरमन आमिनन के बेशक जालना बनाया हमने हरमन हरम को आमिनन अमन वाला, व युता खतफु और खतफाज उचक लिया जाना, उचक लिए जाते हैं लोग, मिन हौलिहिम उसके आसपास से, अफा क्या भला, बिल बातिली साथ बातिल के, युमिनूना वो ईमान लाएंगे, व बिनियामतिल्लाह और साथ अल्लाह की नेमत के, यकफुरून वो इनकार करते हैं, व मन अज़लमु और कौन बड़ा जालिम, मिम्मन इफ्तरा उससे जो घड़ ले, अल्लाह पर कदीबन झूठ, कोई भी झूठ, औ कज़्ज़बा या झुठलाए, बिल हक हक को, लम्मा जाए अहू जब वो आ जाए उसके पास, अलैसा फी जहन्नमा क्या नहीं है जहन्नुम में, मसवन ठिकाना, लिल काफिरीन काफरों के लिए, यकीनन है,
والذین جاہدوا اور وہ لوگ جو جدوجہد کرتے ہیں فینا ہمیں یعنی ہمارے راستے میں لنہدینہم البتہ ضرور ہم ہدایت دیتے ہیں سبلانا اپنے راستوں کی وَإِنَّ اللَّهَ اور بے شک اللہ تعالیٰ البتہ مع ساتھ ہے المحسنین احسان کرنے والوں کے. الحمدللہ یہاں تک کا آج کا ہمارا سبق مکمل ہوتا ہے اور ساتھ ہی یہ سورہ بھی مکمل ہو جاتی ہے. تو دیکھتے ہیں آج سورۃ العنکبوت آیت نمبر 45 سے اس سورت کے مکمل ہونے تک انشاءاللہ. آیت نمبر 69 تک. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتلو ما اوحي اليك من الكتاب تلاوت کیجئے کس چیز کی ما جو اوحي وحی کی گئی آپ کی طرف من الكتاب کتاب میں سے کیا وحی کیا گیا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف قرآن قرآن کو آپ قرآن کی تلاوت کیجئے. من الکتاب کیوں کہا گیا کیونکہ قرآن کریم لکھی ہوئی چیز ہے محفوظ ہے لوح محفوظ میں تو آپ اس کی تلاوت کیجئے وأقم الصلاة اور نماز کو قائم کیجئے. اگر آپ دیکھیں گے اس آیت میں تین نسخے بتائے گئے ہیں تین نسخے بتائے گئے ہیں اس چیز کے لیے کہ جو ہمیں شروع میں بتایا گیا تھا نا. ایک تو یہ کہ آزمائشیں آئیں گی اور آزمائشوں کے بغیر تو جنت نہیں ملنے والی. تو آزمائشوں میں پھر کیا کیا جائے, کیا رویہ ہونا چاہیے, کیسے ہمیں اللہ تعالیٰ کی مدد ملے گی, کیسے اس کا ساتھ ملے گا, آزمائش کا وقت کیسے ہمارا گزرے گا. اس وقت میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ مضبوط تعلق کی ضرورت ہے اور وہ تعلق کیسے بنے گا یہ اس آیت میں بتایا گیا. اسی طرح نبی علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف دعوت دینے کا فریضہ سر انجام دے رہے تھے ان کو نسخہ بتایا گیا کہ آپ اس طرح سے کریں گے اور تمام مومنوں کو بتایا گیا تو دعوت کا کام آپ کے لیے آسان ہو جائے گا کیونکہ یہ کام بڑا ہی مشکل ہے. آپ دیکھیں گے جب اس پہ عمل کریں گے تو آپ کے لیے راستے کھلتے چلے جائیں گے, رکاوٹیں ختم ہوتی جائیں گی. یہ نسخہ کیا ہے؟ نمبر 1 تلاوت قرآن, نمبر 2 نماز کو قائم کرنا. تو امت کو بھی یہی ترغیب دی گئی ہے. اور نمبر 3 آگے آ رہا ہے اللہ کا ذکر, جو ذکر ایک بڑا کمپریہنسو ورڈ ہے, اس کے اندر نماز بھی آ جاتی ہے, تلاوت قرآن بھی آ جاتی ہے اور ویسے بھی اللہ کا ذکر آ جاتا ہے. تو سب سے پہلے قرآن پاک کی تلاوت کی بات آئی یہاں پہ, اس کے بعد پھر اقامت صلاۃ کی. اب دیکھیں یہ چیزیں ہیں جو ہمیں تھام کے رکھیں گی اللہ کے راستے میں, یہ چیزیں ہیں جو ہمیں گمراہی سے بچائیں گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, اگر تم ان کو تھامے رکھو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے. ایک ہے قرآن کریم اور ایک ہے حدیث, بس تیسری کوئی چیز نہیں بتائی. تو تلاوت کیجئے اس کی. تلاوت کرنے سے کیا ہوگا؟ بار بار ریمائنڈر ہوگا. اتلو میں دیکھیں ایک بات سمجھے, اتلو میں ایک تو بار بار پڑھنا, اقرا نہیں ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے. اقرا ہوتا ہے پڑھنا, پڑھ لیا آج پڑھ لیا پھر چلو نہیں پڑھا. تلاوت کے اندر کیا ہوتا ہے؟ یعنی دوام, مسلسل پڑھنا, ہمیشہ کی کرنا. یہ نہیں صرف رمضان کے رمضان قرآن کھولا اور اسی کے بعد بند کر کے رکھ دیا پھر اگلے رمضان میں کھلے گا, یا کوئی فوت ہو گیا یا کوئی کسی نے بلا لیا یا کسی نے کچھ کہہ دیا تو پھر کبھی پڑھ لیا. اور دوسرا تلا یتلو تلون میں کسی چیز کو فالو کرنے کا معنی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو بار بار پڑھنے کا معنی بھی ہوتا ہے اور فالو کرنے کا. فالو کرنا مطلب کیا؟ یعنی اس کے میننگ کو فالو کرنا کہ کیا بات کہی جا رہی. اقرا میں تو صرف پڑھنا ہے نا, اتلو میں تلاوت کے اندر سمجھ کے پڑھنے کی بات ہے, یعنی آپ اس کے میننگ کو سمجھیں, آپ کو اس کی انڈرسٹینڈنگ ہو.
ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप बस ऐसे ही पढ़ते चले जाएं और कुरान पे कुरान खत्म करते चले जा रहे, बल्कि समझ के पढ़ना यहाँ पे मुराद है। तो अल्लाह ताला का हुक्म है अपने नबी को और नबी के बाद तमाम ईमान वालों को। अब कुछ लोग कहते हैं ना कुरान पढ़ने का कहाँ है, कहाँ लिखा हुआ है कि कुरान पढ़ा जाए, तो 21वां पारा खोल के देख लें, यहाँ पे स्टार्ट में ही लिखा हुआ है कि उतलू मा इलैका मिनल किताब, क्योंकि ये किताब ही है जो इंसान को अल्लाह ताला के साथ मजबूत ताल्लुक देती है। समझ लें अल्लाह ताला हमसे जो बात कर रहा है ना वो ये कुरान है। अब हमारे पास कोई फरिश्ते तो नहीं आएंगे अल्लाह ताला की बात लेके, लेकिन आप जब कभी किसी मसले में हो अगर आप बस कुरान कहीं से भी खोल के पढ़ना शुरू कर दें, पढ़ना से मतलब तिलावत यानी समझ के पढ़ना शुरू कर, आप देखेंगे एक तो आपके दिल को भी सुकून मिलेगा, दूसरे आपको अपने मसले का कोई ना कोई हल या कोई ना कोई तसल्ली, अगर वो हल के काबिल नहीं है ना तो कोई ना कोई तसल्ली ज़रूर मिल जाएगी। मिसाल के तौर पे किसी के कोई किसी का कोई दुनिया से चला गया, दिल को करार नहीं आ रहा, वो कुरान पढ़ता है ना दिल को सुकून आता जाता है, और जैसे वो समझ के पढ़ता है तो समझ के पढ़ने से क्या होता है कि उसको जो अल्लाह ताला रिमाइंडर्स देते हैं इस दुनिया की हकीकत और आखरत की हमेशा के घर की याद दहानी कराई जाती है, दिल को खुद ब खुद सुकून आ जाता है। तो ये कुरान है जो इंसान को अल्लाह ताला से जोड़ता है और इस दुनिया की जिंदगी में भी सुकून का बायस है। इस कुरान से जुड़ना बड़ी सआदत की बात है। दूसरे ये एक हदीस में आता है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है कि ये जो कुरान है अगर इसको किसी चमड़े में डाल के आग में डाल दिया जाए तो आग उसको नहीं जलाएगी। अब इससे उलमा ने ये लिया कि चमड़े में तो छोड़ें, जिस दिल में कुरान हो उसको फिर आग कैसे जलाएगी। सुभान अल्लाह, तो वो कहते हैं उस दिल को भी आग नहीं छू सकेगी जिस दिल में कुरान होगा। तो ये कुरान बड़ी सआदत है। अगर आप अपने वालदैन के लिए कोई बेहतरीन तोहफा देना चाहते हैं तो वो आपका कुरान करीम को पढ़ना है, इसलिए कि कयामत के दिन उनको ऐसा ताज पहनाया जाएगा जिसकी रोशनी सूरज की तरह होगी और हुल्ले पहनाए जाएंगे, ऐसे खूबसूरत हुल्ले पहनाए जाएंगे दुनिया में पूरी दुनिया भी उनकी कीमत नहीं बन सकती। वो कहेंगे ये मैं किस वजह से पहनाए गए, और तो उनको कहा गया जाएगा कि तुम्हारी औलाद के कुरान को हासिल करने के बदले। तो ये भी जो लोग ये चाहते हैं कि अपने वालदैन के साथ भलाई करें, वो चाहे दुनिया में हैं या दुनिया से चले गए, तो उनको कुरान करीम के साथ अपना रिश्ता मजबूत करना चाहिए, इसके साथ वक्त लगाना चाहिए, इसको सीखने में पढ़ने में इसमें गौर व फिक्र करने में इस पर अमल करने में, चाहे हिफ्ज कर रहे हैं चाहे आप इसका तर्जुमा याद कर रहे हैं चाहे तफसीर पढ़ रहे हैं, सब कुरान पाक के साथ ही मशगूलियत है। तो एक तो ये बात, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में से तो बेहतरीन वही है जो कुरान पढ़े और पढ़ाए। तो सोचें अगर आपको अल्लाह ताला ने पढ़ने की तौफीक दी है तो आप बेस्ट हैं। बहुत सारे लोग हैं लेकिन आपको अल्लाह ताला ने चुना है। फिर ये तफसीर मरागी में है कि अल्लाह ताला के कुर्ब का जरिया है तिलावत कुरान, और ये अमल की तरफ उभारता है। यानी एक इंसान जो अमल करने में कमजोर हो वो अगर कुरान करीम का इल्म लेना शुरू कर दे तो ठीक है, आज नहीं कल नहीं परसों नहीं, लेकिन एक दिन जरूर आएगा कि उसके अंदर बेहतरी आएगी, उसके अमल में बेहतरी आएगी। अबू जर ने फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि मुझे कुछ नसीहत करें, आपने फरमाया तुझ पे लाजिम है अल्लाह का तकवा इसलिए कि वो तमाम अमूर की जड़ है, फरमाया इसमें इजाफा कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुरान करीम की तिलावत तुम पर लाजिम है कि ये जमीन में तुम्हारे लिए नूर होगी
और मरने के बाद आसमान में तुम्हारे लिए खजाना होगी। तो खजाना चाहते हैं आप, ट्रेजर, ट्रेजर चाहते हैं अपने लिए? क्या चीज खजाना बनेगी हमारे लिए आसमानों में? मरने के बाद क्या चीज खजाना बनेगी? तिलावत कुरान। और इंसान इस खजाने को छोड़ के उन खजानों के पीछे जाता है जिन्होंने यहीं रह जाना है, जो बाकी नहीं रहेंगे। और जो अल्लाह ताला ने जिस खजाने की तरफ रहनुमाई की है, जो हमारे घरों में मौजूद है, उसके लिए वक्त ही नहीं है। सुभान अल्लाह। तो ये कुरान बड़ी नेमत है, और कुर्बे कयामत में ये उठा लिया जाएगा, इसके अल्फाज उठा लिए जाएंगे। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कुरान पढ़ते थे तो रोते थे, क्योंकि कुरान का असर दिल पे होता था। अल्लाह ताला ने सूरह अनफाल में भी फरमाया ना, इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम। मोमिन तो वो हैं कि जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाता है उनके दिल कांप उठते। सुभान अल्लाह। और इसके अंदर कितनी भलाई है हमारे लिए। आप अब सारी चीजों के उसमें नहीं मैं जा सकती, मगर आयतल कुर्सी देख लें कितनी इसके अंदर हमारे लिए हिफाजत है। सूरह फातिहा देख लें, बीमारियों की शिफा, और आउज़तैन देख लें, फलक और नास, जादू की और शैतान की और हासिद के हसद की, इन सब चीज़ों के से हिफाजत के लिए। फिर ये फुरकान है, फ़र्क करने वाली है। इसके बाद आपको फ़र्क करना आ जाएगा, वो अलग बात है। आप फिर भी बुराई को अपनाना चाहें और बुराई के ऊपर जाके गिरे हैं तो वो आपकी अपनी मर्जी है, मगर आपको एक दफा बता जरूर देगा कुरान के भला क्या है और बुरा क्या है, नेकी क्या है और बदी क्या है। और कुरान इंसान के या तो कयामत के दिन हक में हुज्जत बनेगा या उसके खिलाफ हुज्जत बनेगा। हक में कैसे? कि ये कुरान कयामत के दिन बोल सकेगा, अल्लाह ताला के आगे खड़ा होगा और ये कहेगा, अगर इंसान ने उसको इस दुनिया में छोड़े रखा तो कहेगा, या अल्लाह इस बंदे ने मुझे पसे पुश डाल दिया था। आपको पता है अहले किताब ने अपनी किताबों को पसे पुश डाल दिया। कितनी दफा सूरह बकरा में ये जिक्र आया, कहीं हमने भी तो नहीं पसे पुश डाल दिया? और अगर उसने इस कुरान को इमाम बनाया, अब इमाम तो तभी बनेगा ना ये हमारा, हम इसको फॉलो तभी कर सकेंगे जब हम इसको पढ़ेंगे। तो इमाम बनाया तो इसके हक में हुज्जत बनेगा, उसके हक में गवाही देगा, सिफारिश करेगा, बल्कि झगड़ा करेगा उसके लिए। सूरह बकरा और आले इमरान झगड़ेंगी उसके लिए, उस दिन वो साया बन जाएंगी। इस कुरान को कोशिश कीजिए कि इसको अपने दिलों में सजा लें। दिलों में क्या क्या भरा हुआ है हमने, उस सारे गंद को निकालें और इस कुरान को सजाइए। ये आपको जीनत देगा इस दुनिया में भी और आखरत में भी। ये आपका साथी बनेगा तो इसका साथ लीजिए। अल्लाह अकबर। तो जैसे हमने पहले पढ़ा कि लोग मुश्किल वक्त में मकड़ी के जालों का सहारा लेते हैं, हालांकि वो बहुत ही कमजोर सहारा है। तो अब हमें बता दिया गया कि सहारा लेना है ना तो क्या चीज है जो सहारा बनेगी? ये चीजें हैं, क्योंकि इनके जरिए अल्लाह ताला की मदद आती है और इनके जरिए इंसान अल्लाह ताला से कनेक्ट होता है। तो वो कुरान करीम की तिलावत करते हुए गौर व फिक्र भी करें, दुरुस्त पढ़ना भी सीखें, क्योंकि इसका असर है इंसान के ऊपर। तो उतलू मा उहिया इलैका मिनल किताब व अकीमिस्सला, और नमाज को कायम कीजिए। कायम करना क्या होता है नमाज का? सिर्फ पढ़ना नहीं कि मैंने पढ़ ली है, बल्कि कुरान में हर जगह कायम करने की बात आई है, पढ़ने की तो कहीं भी नहीं आई। ठीक है, कहां पे है कुरान करीम में कि पढ़ो नमाज? हर जगह आया अकीम सला, वाकीम सला, ऐसी बातें आई हैं। तो अकीम ये वाहिद का सीगा, कायम कीजिए आप नमाज, यानी नमाज को औकात की पाबंदी के साथ, जो वक्त है नमाज है। क्योंकि अल्लाह ताला के नज़दीक जो सबसे अफजल अमल है वो तौहीद के बाद
नमाज को उसके वक्त पे अदा करना है, वक्त पे। ये नहीं कि नमाजें मिला के पढ़ ली, सारे दिन की नमाजें एक वक्त में पढ़ रहे हैं, जॉब पे नमाज होती नहीं तो दो दो नमाजें बस तीन तीन नमाजें जमा कर रहे हैं, ये नहीं, वक्त की पाबंदी के साथ। हाँ कभी कोई ऐसा मौका हो जाए कि नहीं पढ़ी जा सकती तो तब जमा कर सकते हैं, लेकिन इसको रूटीन बना लेना ये दुरुस्त नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई ऐसे नहीं किया कि भाई अब चलो ठीक है, अब जहां पे भी जा रहे हैं हर जगह नमाज को जमा ही किए जाते, रुखसत है एक। हाँ और एक दूसरी बात ये कि इसकी जो भी शरायत है, जैसे वुजू शर्त है, पाक साफ लिबास होना शर्त है, जिस्म का पाक साफ होना शर्त है, जिस जगह पे आप नमाज पढ़ रहे हैं वो पाक साफ होनी, फिर किबला रुख होना, ये सब नमाज की शरायत है। फिर नमाज के अरकान भी हैं, मिसाल के तौर पे सूरह फातिहा पढ़ना हर रकत में, रुकू और सजदा करना, और ये सब अरकान है नमाज के। तो इसी तरह औरतों के लिए ओढ़नी के साथ नमाज पढ़ना, ये नहीं है कि आप बस बारीक सा दुपट्टा ले लें, ये भी हदीस में है कि औरत के लिए इजाफी शर्त जो है वो ओढ़नी लेना है। मैं आपको खास तौर पे ये बात क्यों बता रही हूँ, आप सोचेंगे कि तो हमें पता ही है इसमें कौन सी ऐसी बात, इसलिए कि मुझे एक दफ़ा एक खातून मिली थी तो उन्होंने कहा कि मैं तो बगैर दुपट्टे की नमाज पढ़ती हूँ, इसलिए कि कहाँ है ये लिखा हुआ कि आपने सर को कवर करके नमाज पढ़नी। तो ऐसे कुछ सरफिरे लोग आपको कभी मिल ही सकते हैं, आपको पता होना चाहिए कि हदीस के अंदर है ये बात। तो नमाज के जरिए भी अल्लाह ताला से ताल्लुक जुड़ता है, क्योंकि जैसे कारून और हामान और फिरौन के साथ कयामत के दिन होंगे तो सोचो उनका अंजाम क्या होगा। ये नमाज इंसान को दिल का सुकून भी देती है, तसल्ली और तशफी भी देती है, और इसका एक बड़ा फायदा क्या है, नमाज जो है रोकती है फहाशी से और मुनकर से। फहाशी क्या होती है, बड़े गुनाह जिनको जिनकी ख्वाहिश दिल में हो, जिनकी ख्वाहिश दिल में हो, जिसलिए बेहयाई के काम, इनकी तरफ इंसान ना उसका दिल इस तरफ को जरा मायल होता है, जरा देखूं तो सही, जरा चेक तो करूं, एक नजर ही डाल लूं, ऐसे होता है। तो फहाशी के काम है जो खास तौर पे सेक्सुअल मैटर से भी मतलब सेक्सुअल इंस्टिंक्ट इंसान की जो है इससे रिलेटेड होते हैं, और ये बहुत स्ट्रॉन्ग इंस्टिंक्ट है इंसान के अंदर। और मुनकर कौन सी चीज है, मुनकर वो चीज है जिसको अकल भी कहे कि ये बुरी है, चाहे कोई मोमिन है काफिर है, काफिर भी है ना उसको भी अकल तो सबके अंदर है ना, अकल कहती है कि ये चीज बुरी है, जैसे चोरी डाका कत्लो गारत दहशतगर्दी, इंसान की अकल नहीं इसको मानती, किसी ने कुछ भी दीन नहीं पढ़ा हुआ तो वो भी कहता है कि ये गलत है, वो मुनकर है। तो नमाज रोकती है मुनकर से, तो कैसे रोकती है, एक्चुअली जब आप नमाज पढ़ने लगते हैं ना तो आप देख लें कि आपके ऊपर एक, अगर आप वाकई दुरुस्त नमाज पढ़ रहे हैं तो वुजू करने से ही एक कैफियत तारी होती है कि मैं अल्लाह ताला के आगे खड़े होने जा रहे हैं। अच्छा यानी अल्लाह ताला की तरफ ध्यान और उसका ख्याल और उसकी तरफ तवज्जो हो जाती है। फिर जब आप नमाज में खड़े होते हैं अल्लाह अकबर आपने कहा तो अल्लाह को अकबर कह दिया, हर चीज से अकबर, मेरी ख्वाहिशात मेरे जो मेलानात मेरी जो मैं जिस तरफ अट्रैक्ट हो रहा हूँ उस सब चीज से ज्यादा, जिस तरफ भी मेरा ध्यान है उस सबसे ज्यादा अल्लाह अकबर है। फिर आप जब नमाज में तिलावत करते हैं जो भी पढ़ते हैं तो आप देख लेंगे कि उस सारी के अंदर आजी है, अल्लाह के आगे झुक जाना है, अल्लाह ताला से मांग रहे हैं, उससे कह रहे हैं या कनाबुद व या कनस्ताइन, उसकी हमद बयान कर रहे हैं, फिर कुरान करीम की तिलावत कर रहे हैं, उससे पहले भी स्टार्ट होते ही अल्लाह ताला की सना बयान करता है इंसान, सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, ये अल्लाह ताला की बड़ी तारीफ बयान करता है वो।
फिर उसके बाद वो आगे उसके झुकता है, फिर अपना माथा जमीन पे रख देता है। आप मुझे बताएं, इसके बाद कुछ वो शऊर से नमाज पढ़ रहा हो, इसके बाद वो निकल के कह सकता है कि अब मैं जा रहा हूँ गुनाह करने के लिए, फलां चीज बुराई करने के लिए। बाज लोग कहते हैं ना, ये फलां को हमने देखा, फलां हम ऑफिस में गए, अभी नमाज पढ़ के आए हैं और फिर आके कहते हैं कि रिश्वत दो। ऐसे अक्सर देखा गया, तो उनको क्यों नहीं फिर नमाज रोकते। तो पहली बात ये इसके अंदर कि एक तो नमाज तो रोकती है, लेकिन इंसान अगर नमाज की बात ही ना सुने तो नमाज का तो कसूर नहीं। जैसे माँ बाप, हर माँ बाप अपने बच्चे को बुराई से रोकते, वो कोई भी माँ बाप बुराई से रोकते, उनको दिल नहीं करता कि उनका बच्चा बुरे काम में पड़ जाए, लेकिन उसके बाद भी बच्चा बुराई में पड़ जाता तो माँ बाप का कसूर है नहीं, उस बच्चे का है, उसने नहीं सुनी बात। इसी तरह नमाज तो इंसान को रोकती है, अब बंदा सुने ही ना तो फिर कसूर किसका, नमाज रोकती रहेगी लेकिन अगर सही से पढ़ी होगी। दूसरी बात ये कि इसमें उलमा कहते हैं कि एक दिन वो बुराई को छोड़ देगा, इसलिए कि एक आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, उसने अर्ज किया फला आदमी रात को तहज्जुद पढ़ता है, जब सुबह होती तो चोरी करता है। जैसे अब आप ये मिसाल लेने के, जी नमाज पढ़ के आते हैं फिर रिश्वत मांगते हैं हमसे, तो सुबह होती है तो चोरी करता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अनकरीब नमाज उसको चोरी से रोक देगी, यानी नमाज का इफेक्ट होगा, पढ़ता रहेगा एक दिन नमाज का इफेक्ट होगा। दूसरी एक बात और भी है, इमरान बिन हुसैन कहते हैं कि जिस शख्स को उसकी नमाज ने फहशा और मुनकर से नहीं रोका उसकी नमाज कुछ भी नहीं है, यानी उसको पता ही नहीं। इसका मतलब अपनी नमाज पे तवज्जो दे, नमाज में कोई मसला है जब भी वो रोक नहीं रही। अगर इंसान को ख्याल भी नहीं आता ना, वो अलग बात है कि फिर भी कोई इंसान बुराई में पड़ जाता है, लेकिन अगर नमाज रोकती नहीं है ना उसको, कुछ भी दिल में ख्याल नहीं आ रहा बुराई करने से पहले, तो इसका मतलब ये है कि नमाज में कोई खलल है, नमाज सही नहीं पढ़ी गई है। क्योंकि अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि उस शख्स की नमाज ही नहीं जिसने अपनी नमाज की इताअत नहीं की, और नमाज की इताअत ये कि फहशा और मुनकर से बाज आ जाए। और अब्दुल्ला बिन अब्बास तो ये फरमाते कि जिस शख्स की नमाज ने उसको अमाले साले पर अमल करने से और मुनकरात से परहेज करने से पे आमादा नहीं किया, तो ऐसी नमाज उसको अल्लाह से और दूर कर देती है। अब ये मतलब नहीं कि आप लोग नमाज ही पढ़ना छोड़ दें, जी मैं तो इससे, मेरी नमाज तो नहीं फहशा और मुनकर से रोकती तो लिहाजा मैं तो अब नमाज ही छोड़ दूं, नहीं, नमाज को सही करें ये जरूरी है। अगर आपकी नमाज सही होगी तो आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता गुनाह आपसे छूटना शुरू हो जाएंगे। नमाज में ये ताकत है, तो ये नमाज की वजह से इंसान को एक तो क्या चीज मिली, अल्लाह का जिक्र हो गया। अल्लाह ताला के जिक्र की एक बेहतरीन तरीका नमाज पढ़ना है। नंबर टू, आप बुराइयों से रुक जाते हैं क्योंकि अल्लाह ताला का ख्याल आ जाता है ना। बार बार जब 5 दफा अल्लाह ताला का ख्याल आएगा तो फिर कोई इंसान कैसे भूला भी होगा तो याद आ जाएगा ना, तो इसलिए नमाज रोकती है। इससे पता चलता है, अब हम ये देखें इसको इस तरह से आप देखें कि इसका मतलब है कि जो सही पढ़ने वाला है वो जरूर रुकेगा फहाशी और मुनकर से, उसकी नमाज को जरूर रोक सकेगी। नमाज अगर स्ट्रांग है तो जरूर रोक सकेगी। हम आप देखें कि हम भी नमाजें पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, क्या हमारी नमाजें हमें रोकती हैं फहाशी और मुनकर से? क्या हमारी नमाजें ऐसी हैं कि फोहश जगह पे हम बैठ जाएं? चलो हम खुद नहीं फहाशी का कोई काम कर रहे, लेकिन हम एक फोहश मजलिस में चले जाएं और हमें वहां पे बड़ा इंजॉय कर रहे हैं, हम बड़ा हमें मजा आ रहा है, तो हमारी इसका मतलब है थोड़ी सी तवज्जो जरूर होनी चाहिए, थोड़ी सी फिक्र जरूर होनी चाहिए कि मेरी नमाज कैसी है। क्योंकि अगर मेरी नमाज सही होती तो मैं कभी यहाँ पे बैठ के मजा ना कर रही होती, और मैं ये ना कहती बहुत मजा आया है आज एक फहाशी की मजलिस में बैठ के, या एक स्क्रीन के ऊपर कोई फहाशी की चीज चल रही है, कोई सीन ऐसे आ रहे हैं और उनको देख के मुझे कुछ भी नहीं होता,
और मैं बड़े शौक से उसको देख रही हूं, और ये भी मेरी एंटरटेनमेंट है, तो जरूर मेरी नमाज में कोई मसला है, क्योंकि अल्लाह ताला का कुरान गलत नहीं कहता, हमारी बात गलत होगी। वो तो रोकती है, तो क्यों नहीं रोका? इसका मतलब नमाज में वीकनेस है, नमाज को स्ट्रॉन्ग करने की जरूरत है। अगर मुनकर से नहीं रुकते तब भी स्ट्रॉन्ग करने की जरूरत है, कुफर शिर्क गुनाह के सारे काम। लेकिन खैर मुनकर के अंदर फाशी भी आ जाती है, वो भी तो बुराई ही है, मगर उसको अलग से क्यों मेंशन किया गया? इसलिए कि ये बहुत बड़ा एक मसला है, और इंसान इस तरफ बड़े शौक के साथ, नहीं उसके अंदर इंक्लिनेशन होती है ना इसकी, बड़े शौक के साथ इस तरफ बढ़ता है। और आज के दौर में तो बहुत ही ज्यादा फहाशी का एक सैलाब आया हुआ है, जिधर देखो उधर फहाशी है, जिधर देखो। अब तो स्कूल कॉलेज भी इससे नहीं बचे, आप किसी ड्रामे को उठा लें, फिल्मों को उठा लें, आप मीडिया में कुछ भी देख लें, मैगजीन्स देख लें, अखबारें देख लें, टीवी के एड्स देख लें, अब तो ये हाल हो गया है कि फहाशी फहाशी लगती ही नहीं है लोगों को, अब तो ये कॉमन बात हो गई है, इसमें क्या बात है? तो नमाज फिर कैसी है? तो नमाज के वो इसका मतलब है कि हम दुरुस्त करें, और जो लोग नमाज में ही कमी और कोताही कर रहे हैं वो याद रखें कि कयामत के दिन जो उठते ही पहला सवाल होना है वो नमाज का होना है, इबादत में से, किसी और इबादत का पहले नहीं पूछा जाना, सबसे पहले नमाज का पूछा जाएगा। सोचें अगर पहला क्वेश्चन ही रॉन्ग हो गया तो आगे क्या होगा फिर? बल्कि इमाम अहमद बिन हम्बल तो कहते हैं कि जो नमाज है जो नहीं पढ़ता वो मुसलमान ही नहीं रहता, उलमा कहते हैं उसको मुसलमानों के कब्रिस्तान में भी ना दफनाओ, ये तो मुसलमान ही नहीं है। और सहाबा कराम किस चीज से लोगों को पहचानते थे कि ये वाकई मुसलमान है? उनकी नमाज है। इसीलिए तो मुनाफिकीन को मुसीबत थी कि उनको नमाज के लिए आना पड़ता था, वो भी मस्जिद आते थे, जमात से नमाज पढ़ते थे, क्योंकि क्या करें, वहां पे इस तरह के कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था कि कोई नमाज नहीं पढ़ता तो ये मुसलमान है। ये तो आज हम नमाजें भी छोड़ छोड़ के, या नमाज बिल्कुल ऐसे है कि बेयर मिनिमम, कभी दो पढ़ ली, कभी तीन पढ़ ली, कभी जितना दिल किया पढ़ लिया, कभी कोई भी ना पढ़ी। तो ये तो हमने सोचा हुआ ना कि फिर भी हम पक्के सच्चे मुसलमान हैं, और दिल को देखना चाहिए, और इससे क्या फर्क पड़ता है, और अल्लाह को हमारी नमाजों की क्या जरूरत है, और ऐसी बातें ये हमें आज आ गई हैं। उस जमाने में ये समझा ही नहीं जाता था कि कोई मुसलमान है अगर उसके पास नमाज नहीं है। और नमाज कैसे अदा करनी चाहिए? जैसे नबी अलैहिस्सलाम ने पढ़ के दिखाई, और वो सारी महफूज है आज अल्हम्दुलिल्लाह हदीस में, हमें पता चलता है उन्होंने कैसे एक एक सुभान अल्लाह, सोचती हूँ कि हाथ रखना कैसे है, रुकू कैसे था, सजदा कैसे था, सजदों के दरमियान बैठना कैसे था, खड़े होना कैसे था, क्या क्या उनमें पढ़ना है, नजर कहाँ पे होनी चाहिए, यानी एक एक माइन्यूट डिटेल तक भी है। और फिर खुशू का तो क्या हाल, अकीम सलाह में खुशू भी है, जाहिर को भी ठीक होना चाहिए और खुशू भी होना चाहिए। तो ये सारी चीजें नमाज का कंपोनेंट है, तो एक एक चीज महफूज है। अब आप बताएं उसके बाद भी अगर हम ये जानना ही नहीं चाहें कि हमारे नबी ने कैसे नमाज पढ़ी, उन्होंने क्या क्या पढ़ा नमाज के अंदर, और हम बस वो जो हमें एक किसी ने बचपन में किसी आपा जी ने या किसी कारी साहब ने सिखा दी थी बस वो ही है, अब उसमें क्या ठीक है और क्या नहीं है वो कभी बॉदर ही नहीं किया कि कभी देखे। तो आप अपनी नमाज को जरूर तवज्जो दीजिए, मेरी नमाज के नाम से लेक्चर भी वेबसाइट पे मौजूद है, जरूर कोशिश कीजिए कि उसको सुने, उसमें सब ये चीजें बताई गई हैं। वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर, और अल्लाह का जिक्र बड़ी चीज है, यानी अल्लाह ताला का जिक्र इतनी बड़ी चीज है, उसकी वजह से इंसान बुराइयों से रुक जाता है। अल्लाह का जिक्र करना बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ताला का एक जिक्र वो है जो जमीन पे होता है, और एक वो है जो आसमानों पे हर वक्त हो रहा है, फरिश्ते हर वक्त कर रहे हैं। मगर आपको एक दिलचस्प बात बताऊं, वो जो जमीन पे अल्लाह का जिक्र होता है वो ज्यादा अफजल है आसमान के जिक्र से।
कैसे? हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला फरमाता है जब बंदा मुझे अपने दिल में याद करता है तो मैं भी उसको अपने जी में याद करता हूँ, जब वो मुझे किसी मजलिस में याद करता है तो मैं भी उसको उससे बेहतर मजलिस में याद करता हूँ, यानी फरिश्तों की मजलिस। सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला की कदरदानी कितनी बड़ी है। एक इंसान अल्लाह को याद करे, याद करना भी चाहिए, अल्लाह ताला का इतना एहसानात है उसके ऊपर कि गिन भी नहीं सकता। तो इंसान का तो बनता ही है याद करना, और उसको करना भी चाहिए। कोई जिंदगी का एक लम्हा जैसे सांस चल रही है, इस तरह से ही अल्लाह ताला के एहसानात हमारे ऊपर हैं कि हर लम्हा अल्लाह ताला का जिक्र हमें करते रहना चाहिए। लेकिन इंसान का तो बनता ही है ना कि वो करे जिक्र। अल्लाह ताला जो रब्बे कायनात है वो इस अदना से इंसान को याद करे, ये बड़ी बात है। इसलिए मुफस्सिरीन ने इसका ये मीनिंग भी लिया है, वाला ज़िक्रुल्लाह अकबर, कि अल्लाह का जिक्र करना यानी अल्लाह जो बंदे का जिक्र करता है उसको याद करता है, ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी चीज है, ये अकबर है। बंदे का जिक्र करना अकबर नहीं, अल्लाह का जिक्र करना अकबर, यानी अल्लाह जब बंदे को याद करे तो ये अकबर है। तो एक माना क्या हुआ कि अल्लाह का जिक्र है ही बहुत बड़ी चीज, जिसको तौफीक मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है। उम्मे दर्दा कहती है ना कि अगर तुम नमाज पढ़ो तो ये अल्लाह का जिक्र है, रोजा रखोगे तो ये अल्लाह का जिक्र है, हर खैर का काम अल्लाह का जिक्र है, यानी जब आप अल्लाह की खातिर करते हैं कोई खैर का काम तो ये अल्लाह का जिक्र है, हर शर जिससे तुम बचते हो कि ये अल्लाह को नापसंद है तो वो भी अल्लाह का जिक्र है। और इनमें से सबसे अफजल अल्लाह की तस्बीह है कि इंसान अल्लाह की तस्बीह बयान करता रहे, सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर। तो बंदा जब अल्लाह का जिक्र करे तो सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला उसको याद करे। सोचें कि एक बंदा हो जिस जो मसलन इस मुल्क का कोई सदर है, अब उसके तो पब्लिक बहुत सारे लोग उसको जानते हैं, हम सब उनको टीवी पे देखते हैं या उनकी कभी ना कभी स्पीचेस हमने सुनी होती हैं, तो हम तो उनको जानते होते हैं लेकिन वो हमें नहीं जानते। तो अब जब वो हमारा नाम लेके हमें बुलाएं कि आपका क्या हाल है, तो अब सोचे कि हमारा क्या हाल हो कि अल्लाह इसने मुझे याद रखा। तो अल्लाह ताला की तो मिसाल किसी के साथ दी ही नहीं जा सकती, वलिल्लाहिल मसलुल आला, अल्लाह ताला की मिसाल तो सबसे आला है। जब सोचें कि अल्लाह ताला की तो इतनी मखलूक है, इतनी मखलूक है, पता नहीं कितनी बेतहाशा मखलूक है, हम तो अभी तक गिन भी नहीं सके अल्लाह की मखलूक को, कहाँ कहाँ है, किस जगह है, कितनी करोड़ों अरबों खरबों उसकी मखलूक है। वो उतनी मखलूक होने के बावजूद एक अदना सा बंदा जो एक जमीन के ऊपर रहता है, एक बहुत छोटा, उसको याद कर ले तो ये सोचें कितनी बड़ी बात है। अल्लाह ताला फरमाता है ना फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो तो मैं तुम्हें याद करूंगा। बंदा यार रब को याद करता है तो इसकी कितनी बड़ी कदरदानी रब करता है। अल्लाह ताला ने कुछ बंदों की तारीफ फरमाई है, अल्लज़ीना यज़कुरूना अल्लाह क़ियामन वक़ऊदन वअला जुनूबिहिम, सूरह आले इमरान में है ना, जो तहज्जुद के बाद पढ़नी होती है। तो वो लोग जो अल्लाह को याद करते हैं खड़े बैठे लेटे, यानी अल्लाह का जिक्र आप लेटे हुए भी कर सकते हैं, आप ये नहीं सोचें कि अब मैं लेटी हुई हूं तो बेड़ी बेअदबी हो जाएगी, अब मैं खड़ी हुई हूं किचन में अब क्या करना, नहीं, खड़े बैठे लेटे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी हाल में भी अल्लाह का जिक्र नहीं छोड़ते थे, खड़े बैठे लेटे, यानी इसका मतलब खड़े बैठे रहे हर वक्त तो नहीं इंसान का वुजू होता, मतलब वुजू शर्त नहीं है अल्लाह का जिक्र करने के लिए, आप किसी बात भी कर सकते हैं। और देखिए हम इतनी बातें पढ़ते हैं, जैसे हमने वो हदीस में पता, किसी ने पूछा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि सबसे अच्छा हज कौन सा है, फरमाया जिसमें अल्लाह का जिक्र ज्यादा हो, किसी ने पूछा अच्छी नमाज कौन सी है, फरमाया जिसमें अल्लाह का जिक्र ज्यादा हो, क्यों? इसलिए कि बहुत सारी नमाजें ऐसी हैं उनमें अल्लाह का जिक्र होता ही नहीं, वो सिर्फ एक्सरसाइज होती है, पोजीशन चेंज हो रही है, यहाँ से यहाँ यहाँ हमें नमाज से सलाम भी फेर लेते हैं तो पता चलता है अच्छा खत्म हो गई, जिक्र कहीं पे भी नहीं, याद कहीं आई ही नहीं, याद ने दिल को छुआ ही नहीं। जब याद आती है ना किसी की तो क्या होता है, जब हम किसी को याद करते हैं सबको पता है क्या होता है, दिल की हालत क्या होती है। तो याद, जिक्रुल्लाह क्या है? अल्लाह की याद।
सिर्फ एक जुबान की एक्सरसाइज नहीं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये नहीं है ये। आप यार इस तरह की तस्बीह आप करते रहे, चलो कुछ और करने से तो बेहतर ही है कि कुछ और जुबान को चलाएं। चलो कर लिया आपने, ये नहीं मैं कहूंगी कि अब ना करें, हो सकता है किसी दिन ख्याल भी आ जाए क्या जुबान से कह रही हूं, लेकिन असल जिक्र तो वही है जो दिल करता है। तो नमाज कौन सी सबसे अच्छी, इसमें अल्लाह का जिक्र हो। रोजा कौन सा सबसे अच्छा, जिसमें अल्लाह का जिक्र हो। यानी दुनिया का कोई काम भी, नेकी का ही है चाहे, या आम रूटीन का काम है, घर के काम काज है, वो वक्त सबसे अच्छा है जो अल्लाह के जिक्र के साथ गुजर रहा है। देखिए मिनट घंटे सेकंड गुजरते जा रहे हैं, लेकिन वो मिनट और सेकंड अमर हो गए जिसमें अल्लाह का जिक्र हो गया, वो महफूज हो गए, वरना तो ये जिंदगी भागी जा रही है। तो उसमें अल्लाह का जिक्र कर लें और उस कीम उस लम्हे को कीमती बना लें। अब हम कितना पढ़ते रहते हैं अल्लाह का जिक्र, अल्लाह का जिक्र उसकी बड़ी फजीलत है, वज़कुरुल्लाह कसीर अल्लाह कुम तुफ्लिहून, अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लाह का जिक्र बहुत ज्यादा करा करो ताकि तुम कामयाबी पा जाओ, दिल का सुकून है। अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मईनुल कुलूब, अल्लाह का जिक्र जो याद रखो, अल्लाह का जिक्र दिलों का सुकून है। एंग्जाइटी और ये डिप्रेशन और ये सब चीजों में अल्लाह का जिक्र है जो सुकून देगा। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया अल्लाह का जिक्र करो, और जो जिक्र अल्लाह ताला का कसरत से करते हैं उनके लिए मग़फ़िरत और अज्र अज़ीम है। ज़ाकिरीन ज़ाकिरात, जिक्र करने वाले मर्द और जिक्र करने वाली औरतें, तो अल्लाह ताला की याद, ये सारी चीजें अल्लाह की याद है। चलो हम समझते हैं भाई अल्लाह ताला का जिक्र करने वाली मजलिस को भी फरिश्ते घेर लेते हैं, उसके ऊपर अल्लाह ताला की रहमत उनको घेर लेती है, फरिश्ते वहां पे आ जाते हैं मौजूद होते हैं, फिर उसके बाद अल्लाह की रहमत भी होती है, सकीनत भी उनके ऊपर अल्लाह ताला तारी कर देता है। तो बहुत सारे फवायद हैं अल्लाह का जिक्र करने के। जब तक अल्लाह ताला का जिक्र इंसान करता रहता है, शैतान फिर उस दिल में आ नहीं सकता, वसवसे नहीं डाल पाता। शैतान तब आता है जब वीराना घर होता है, वीरान जगह होती ना जहाँ पे जिन्नात जाके बसेरा कर लेते हैं, इसी तरह शैतान वीरान दिलों में बसेरा कर लेते हैं जो अल्लाह के जिक्र से गाफिल होते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सारी दुनिया मलऊन है, यानी लानत ज्यादा है, इसकी हर चीज लानत ज्यादा है सिवाय अल्लाह के जिक्र करने के, अल्लाह के जिक्र के। और जो इल्म लेने वाला है और जो इल्म देने वाला है, स्टूडेंट भी और टीचर भी, उनके सिवा सारी दुनिया मलऊन है। तो अल्हम्दुलिल्लाह के हम इन लानत ज़दा में नहीं शामिल हुए कि अल्लाह का जिक्र करने वाले हम बन जाए और इल्म लेने वाले बन जाए। तो हम ये सारी बातें हैं, ठीक है पढ़ते हैं सब है, लेकिन अब करना क्या। ठीक है हमारे से पूरा पूरा दिन अल्लाह का जिक्र करना, ये पता नहीं शायद इतना ही मुश्किल हो, मगर कहीं ना कहीं से तो स्टार्ट करें ना। बहुत दफा इसके फजीलतें बता चुकी हूँ, बहुत दफा कर चुकी हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू शरीक लहू, इसका कहने से क्या फायदा होता है, सुभान अल्लाह व बिहम्दी, बहुत दफा हम रमजान में इस चीज को देख भी चुके हैं, इसकी प्रैक्टिस भी करते हैं। लेकिन अब आम जिंदगी में जब हम रमजान से भी निकल जाते हैं, पूरे दिन में सिवाय इसके कि जो बस नमाज में थोड़ा बहुत कुछ पढ़ लिया और उसके बाद कोई तस्बीह कर ली, उसके बाद कुछ याद ही नहीं है। तो होना तो ये चाहिए कि जिक्र से हमें मोहब्बत हो जाए। हमें मोहब्बत इसलिए नहीं क्योंकि हमने जिक्र की लज्जत नहीं समझी अभी, जब हमें इसका टेस्ट नहीं ना लगा तो इसलिए जिक्र की तरफ आते भी नहीं। सोचिए आप जब जिक्र करेंगे तो आप अल्लाह ताला से करीब हो जाएंगे, और बहुत सारे कामों के अंदर जब आप जिक्र कर रहे होंगे तो अल्लाह ताला की याद आपके साथ रहेगी। अल्लाह ताला फरमाता है मैं अपने बंदे के साथ होता हूं जब वो मेरा जिक्र करता है। और इस दौर में जब लोग खुदा को ही भूल चुके हैं, काफिर तो भूला हुआ है, मुसलमान भी हर वक्त पैसे की बातें, बिजनेस की बातें, फैशन की बातें, इसकी बात उसकी बात, इसकी गिबत उसकी चूली, सारी बातें कर रहे हैं, लेकिन वो जिसने पैदा किया उसका जिक्र याद ही नहीं रहता, वक्त ही नहीं मिलता, ध्यान ही नहीं रहता, दुनिया जहान की बेकार बातों को हम डिस्कस करते हैं, लेकिन अल्लाह का जिक्र वो भूला रहता है जिसके पास लौट के जाना है, जिसने बनाया है। जब माँ के पेट के अंधेरों में थे उस वक्त से, उस पहले से उसके साथ हमारा ताल्लुक है।
देखिए लोग गाने गुनगुनाते रहते हैं ना काम करते हुए, हूं करते रहते हैं, हैरत होती है इनको गाने ही याद है, लेकिन काम करते बाद अल्लाह का जिक्र भी तो कर सकते थे, वो नहीं याद रहता। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला के साथ तो इतना करीबी ताल्लुक है कि आए भी उसके पास से, जाना भी उसके पास, जब वालदैन को भी हमारा नहीं पता था उस वक्त से हमारा और उसका रिश्ता है, कभी उसकी याद नहीं आती, और तो सारे रिश्तों की याद आती है। हमारा जिक्र कब होता है? जब किसी से वजीफा पूछना हो, और जी बेटी की शादी नहीं हो रही, बिजनेस चमकाना है, पता नहीं मैंने जिन भूत भगाने हैं, वो ये परेशानी आ गई, वो हो गई, तो फिर बहुत वजीफे याद आते हैं। मगर कभी अल्लाह की मोहब्बत में सिर्फ, कि मुझे उससे मोहब्बत है, उसके नाम से मुझे लज्जत महसूस होती है, इस वजह से भी कभी जिक्र किया ना? इस वजह से भी कभी आपने अल्लाह को याद किया? आप किसी से भी पूछ लें, क्योंकि जिक्र क्यों कर रहे हैं, इतनी दफा क्यों पढ़ रहे हैं, जी फलाने ने बताया था ये काम हो जाएगा। अल्लाह कभी किसी फायदे के बगैर भी अल्लाह को याद कर लिया करें, ठीक है? आप करें जरूर, जाहिर है अल्लाह से ही मदद मांगनी है, उसका जरूर वजीफे करें, आप याद करें अल्लाह को, लेकिन कभी बगैर किसी चीज के भी, बगैर मतलब के भी याद कर लिया करें। अल्लाह अकबर। हम देखें, हम बैठते हैं ना, जब बातें करते हैं कुछ किसी चीज की भी बात, मसलन कपड़े हैं कहाँ से लिए, किस डिजाइनर के हैं ये, हालांकि हम नहीं भी अफोर्ड कर सकते, फिर भी हमें वो बातें करने से ही बड़ा मजा आता है। अच्छा ये जेवर अच्छा कहाँ का है, अच्छा कहाँ से बनवाया, अच्छा आजकल क्या फैशन चल रहा है, चाहे करना कुछ भी ना हो, लेना कुछ भी ना हो, लेकिन जिस चीज की मोहब्बत होती है ना, उससे दिलचस्पी भी होती है और मजा भी आता है बातें करके। कई लोग प्रॉपर्टी की बातें बहुत करते रहते हैं, कई इन्वेस्टमेंट्स की बातें करते रहते हैं, चाहे जेब में पैसे ना भी हो, तो जिसको अल्लाह से मोहब्बत होती है ना, उसको मजा बड़ा आता है फिर अल्लाह का नाम लेके। जिसको नबी से मोहब्बत है, उसको दुरूद पढ़ पढ़ के बड़ा मजा आता है। तो जिसको जिक्र का चस्का लग जाता है ना, फिर उसकी जुबान जो है ना, जिक्र के बगैर उसको मजा आता ही नहीं। तो अभी अगर हम इसकी यूज टू नहीं है तो कुछ टाइम लगेगा। जैसे देसी घी खाने की आदत ना हो, तो हालांकि वो खालिस है, तो कहते नहीं जी हमें वो दूसरा ऑयल दो, हम देसी घी नहीं खा सकते, हमें तो नहीं ये पसंद आता, क्योंकि आदत नहीं है ना। तो जिसको अल्लाह का जिक्र करने की भी आदत नहीं, शुरू में थोड़ी मुश्किल होगी, लेकिन टेस्ट डिवेलप हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें अफजल अमल ना बताऊं और पाकीजा तरीन अमाल के बारे में, जो तुम्हारे दर्जात को बुलंद कर दे, और सोना चांदी को खर्च करने से ज्यादा बेहतर हो, और जिहाद करने से ज्यादा बेहतर हो, कि तुम अल्लाह के दुश्मनों को कत्ल करो उससे भी ज्यादा बेहतर हो। सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह वो क्या अमल है? फरमाया अल्लाह का जिक्र। तो कितनी एफर्ट है इसमें, एक बीमार बिस्तर पे लेटा हुआ, अस्पताल में पड़ा हुआ भी अल्लाह का जिक्र कर सकता है। ना कोई पाकी ना पाकी का मसला है, ना कोई वुजू की बात है, ना कोई टाइमिंग की बात है, कोई जवाल का टाइम है या कुछ है, ना रात और दिन का कोई चक्कर है कि रात को नहीं कर सकते या दिन को करूं या दिन को इस वक्त नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं। फिर भी हम कितने कम हैं जिक्र करने में, कितनी कमी है, कोताही है कितनी। अब खुद तो सोच लेना, आज सुबह से फजर पढ़ने के बाद अब तक जब आप तक क्लास में बैठे हैं, तो अब तक कितना अल्लाह का जिक्र किया आपने? यकीनन कोई चाय पानी पिया होगा, कोई नाश्ता किया होगा, या कुछ उठे बैठे चले फिरे, उसमें कितना अल्लाह का जिक्र हो रहा था। एक दिन की मिसाल अपनी ले लें, बाकी दिनों को तो छोड़े। जबकि अल्लाह ताला के नजदीक हदीस में आता है, जो अल्लाह को याद करता है वो ऐसे है जैसे जिंदा, और जो अल्लाह को याद नहीं करता वो ऐसे जैसे मुर्दा। तो मुर्दे चल फिर रहे हैं, मुर्दे खा पी रहे हैं, मुर्दे जॉब्स पे जा रहे हैं, ये मुर्दे हैं अल्लाह के नजदीक। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखे ना, हर वक्त का जो एक मसनून दुआ बताई है ना, वो अल्लाह का जिक्र ही है। बस आप गाड़ी में बैठ रहे हैं, हम घर से निकल रहे हैं, आप खाना खा रहे हैं, आप खाना खत्म कर रहे हैं, आप बाथरूम में एंटर हो रहे हैं, आप बाथरूम से निकल रहे हैं, आप शीशा देख रहे हैं, आप कपड़े पहन रहे हैं, आप कपड़े उतार रहे हैं, आप मजलिस में किसी में बैठे हैं तो उठ रहे हैं वहां से, कितनी दुआएं हैं। आपको कोई एकदम कोई परेशानी होती है, आप कोई परेशान कोई मंजर देख लेते हैं
उसके लिए दुआएं हैं, आपको कोई खुशी मिलती है उसके लिए दुआएं, ये सारे अल्लाह के जिक्र ही तो हैं। अल्लाह अकबर। तो ये आहिस्ता आहिस्ता हम आदत डालें और ऐसी मजलिसें भी रखें जो अल्लाह के जिक्र की या अल्लाह की याद हमें दिलाती हूँ, ऐसे दोस्त हमारे हों, ऐसी सुहबतें हों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखें आपको सूरह कहफ में अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि आप ऐसे शख्स की इताअत ना करें जिसको हमने अपनी याद से गाफिल कर दिया और जो ख्वाहिश नफ्स की पैरवी करता है और जिसका मामला हद से गुजरा हुआ है, उनकी बातों के पीछे नहीं आपने चलना। नबी को ये ताकीद की जा रही है। तो हमने अगर अपनी दोस्तियां और यारियां ऐसे लोगों से बनाई हुई हैं जो खुद अल्लाह की याद से गाफिल हैं, हमें पसंद बहुत आते हैं क्योंकि बहुत फैशनेबल है या बहुत अमीर है या बहुत बड़ा उनका ओहदा है, तो ये तो हमें अल्लाह की याद से गाफिल कर लेने वाले। जब अल्लाह के नबी को अल्लाह ताला ये फरमा रहा है तो हमें कितना ज्यादा केयरफुल होना चाहिए जो हर वक्त खुद ही भूले रहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या मैं तुम्हें इस्लाम की बुनियाद ना बताऊं जिसके बायस तुम दुनिया और आखिरत की भलाई को पाओगे। आपकी सोचें क्या हो सकती है वो, इसका आंसर खुद सोचें, जिसे दुनिया और आखिरत की भलाई मिल सकती है। फरमाया अहले जिक्र की मजालिस को अहम जानो और जब फारिग हो तो अल्लाह के जिक्र से जुबान को तर रखो। अल्लाह की खातिर मोहब्बत करो और अल्लाह की खातिर बुग्ज़ रखो। तो अहले जिक्र की मजालिस से दूर ना रहे जो अल्लाह को याद करते हैं। हर चीज की एक सफाई होती है ना, दिल की सफाई है अल्लाह का जिक्र ही करता है। तो जितना हम चाहते हैं हमारा दिल साफ हो अल्लाह का जिक्र करते रहे। वल्लाहु यालमु मा तस्नाउन, अल्लाह ताला जानता है जो तुम्हारी मशगूलियात है। इंसान कहता ना मैं बिजी बहुत हूँ, नमाज नहीं पढ़ सकता, बिजी बहुत हूँ, तिलावत नहीं कर सकता, जिक्र ही नहीं कर सकता। अल्लाह ताला को पता है जो तुम्हारी मसरूफियात हैं, जो तुम्हारी कार्रवाइयाँ हैं, तो जो तुम्हारी रूटीन्स हैं, जो तुम्हारे मशगले हैं। तस्नाउन है, तामलून नहीं है। तुम्हारे सारे कामों से जो काम तुम कर रहे हो ना, बड़े ऑर्गेनाइज्ड होके बड़े पंक्चुअल होके कर रहे हो, वो सारे अल्लाह को पता है। वला तुजादिलू, और ना आप जिदाल करें, बहस करें, अहलुल किताब, अहले किताब से, इल्ला बिल्लती ही आसन, मगर उस तरीके से जो आसन हो, सबसे ही अच्छा हो। यानी जब आप अहले किताब से बात करें उनको दीन की बात पहुंचाने के लिए, तो उस वक्त उनसे किस तरीके से बात करनी है वो यहां पे बताई गई है। यानी उनके साथ आप ऐसे ना करेंगे लड़ाई झगड़े पे उतर आए, शोर हो गुल हो रहा है। और हम ना दीन के मामले में बड़े जज्बाती होते हैं, तो अहले किताब को तो छोड़ें, हमारे से कोई अकीदे में डिफर कर रहा हो, कोई बिदात कर रहा है या कोई और कोई ऐसे गलत कामों में, तो अब हम उसको जब समझाने लगते हैं तो फौरन ही हमारी आवाज ऊंची होने लगती है और बस पारा चढ़ जाता है, और फिर थोड़ी देर में आवाज भी थर थर कांपने लगती है गुस्से से, और चेहरे के भी एक्सप्रेशंस ऐसे होते हैं कि बस खा जाएंगे दूसरे को। ये चीजें नहीं चलती हैं इसमें। क्या बताया गया, देखिए हम इवन फिरौन को भी, मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा गया तो कहा गया उसे नरमी से बात करना, और यहाँ पे बताएगा अहले किताब से आप बात करें, आप मुझसे यहूद और नसारा से बात करें, अब आप कह रहे हैं कि ये तो मैं इसको कच्चा चपा जाऊं और ये तो ऐसे हैं और ये, तो इस तरह से तो नहीं दीन फैलाया जाएगा। आसान तरीके से, यानी बेहतरीन, आपकी बात बिल्कुल दलील पे होनी चाहिए, लेकिन लहजा ऐसा ना हो कि जैसे दूसरे को धमकी दे रहे हैं या दूसरे पे गुस्सा कर रहे हैं या धोस जमा रहे हैं या ऊपर से आ रहे हैं उसके ऊपर चढ़ाइयां कर रहे हैं। इससे नहीं, उदो इला सबीली रब्बी का बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना, अपने रब की रास्ते की तरफ दावत दे हिकमत के साथ और बेहतरीन नसीहत के साथ। ठीक है, तो ये तरीका कार नहीं होना चाहिए। खास तौर पे यहाँ पे यहूद और नसारा की बात की गई क्योंकि वो अहले किताब है, किताब वाले हैं। इल्लल्लज़ीन ज़लमू मिन्हुम, सिवाय उनके जिन्होंने जुल्म किया इनमें से। हाँ, इनमें से जो जुल्म पे अड़ जाएं, कई होते ना जिद्दी और तासुब वाले, और बस उनको ये है कि हमने बहसें करनी है, उन्होंने
मानना कुछ नहीं है, उनकी काम सिर्फ लेट डाउन करना है, बहस करना है, और वो मुसलमानों के दुश्मन किसी तरह से हैं, उनके लिए फिर एक्सेप्शन है कि उनके साथ फिर ठीक है फर्मली बात करूं। ये नहीं कि चलो उनके साथ भी आप इतनी नरमी से कि ये तुम इधर मारो मेरे गाल पे और ये दूसरा गाल भी हाजिर है तुम इस पे भी मारो, ठीक है। हाँ, दूसरे बाकी सबके साथ भलाई के साथ, नरमी के साथ, खैर ख्वाही के साथ बात कीजिए, ठीक है। लेकिन जो ऐसे हैं उनके साथ फिर सख्ती भी करनी, कोई इसमें हरज नहीं है। और उनसे क्या बात कहें जो जिनको आपने ऐसा तरीके से बात करनी है ना, यानी आपकी मैनर्स भी अच्छी होनी चाहिए। देखें, कहा गया है, उलमा कहते हैं कि अगर, यानी सुभान अल्लाह, मुझे बड़ी अच्छी ये बात लगी कि अगर एक जगह ना एक यहूदी बैठा हुआ और एक ईसाई बैठा हुआ और एक मुसलमान बैठा हुआ, तो मुसलमान का अखलाक सबसे अच्छा होना चाहिए। मुझे शर्मिंदगी के साथ भी और दुख के साथ भी ये कहती हूँ कि उलट हो गया, आज इन्होंने अच्छे अखलाक ले लिए और हमने तो अखलाक को बिल्कुल ही छोड़ दिया। हमने बस ये सोचा है कि बस इस्लाम हमें कहता है कि बस तलवारें निकाल के बस लड़ते रहो, अरे बस हम गुस्सा करेंगे और बस एक जोश और नारे रह गए हमारे अंदर और कुछ नहीं रहा, बस नारे मारते रहते हैं। क्या तो ये नहीं, झगड़ना नहीं है यहाँ पे, ये कहा गया बहसे ना करो, तुर्शी के साथ बात ना करो, क्यों? वो इल्म वाले हैं ना, अल्लाह ताला के नजदीक इल्म वालों की बड़ी वैल्यू होती है। चाहे अब उन्होंने अपनी चीजों को छोड़ दिया है, लेकिन उनके साथ मामला डिफरेंट होगा, ठीक है। तो इन तीनों में अखलाक सबका सबसे अच्छा किसका होना चाहिए? मुसलमान का। इस बात को याद रखिएगा। अब आप जिस मजलिस में, क्योंकि हम जिस मुल्क में रहते हैं, हमारा बहुत ज्यादा वास्ता इन लोगों से पड़ता है, तो अब आपने उनके साथ आसान तरीके से बात करनी। और लेकिन हाँ, इल्लल्लज़ीना तलबू मिन्हुम, कई ऐसे हैं कि वो वाकई आपको पता है, वो कई उनमें रेडियो शोज करते हैं, कई उनमें ऐसे, उनका बस काम ही ये है इस्लाम कोई तजलील करके दिखाना, लोगों को लेट डाउन करना, हकारत करना, ऐसे करना। उन्होंने बात सुननी नहीं है, वो हट धर्म किस्म के लोग हैं, वो उनके साथ अलग मामला है। इसका मतलब सारे अहले किताब बराबर नहीं है, ठीक है। तो आप भी उनके साथ एक जैसा नहीं करेंगे, ठीक है। फिर इनको जो जाहिल है ना, जो ऐसे जलम मिनहुम है, जाहिल है, इनको इनके हाल पे छोड़ दें, जाहिलों से राजी अच्छा है। तो और बाकी है, उनको क्या कहें? कुलु आमन्ना बिल्लदी उन्जिला इलैना, कह दीजिए ईमान लाए हम साथ उस चीज के जो हमारे ऊपर नाजिल हुई, वह उन्जिला इलैकुम, और जो तुम्हारे ऊपर नाजिल हुई, और वह इलाहुना व इलाहुकुम वाहिद, हमारा और तुम्हारा इलाह तो एक है, व नहनु लहू मुस्लिमून, और हम उसी के फरमा बरदार है। यानी आप देखें इसकी जिस्ट क्या है, कॉमनैलिटीज पे बात करूं कि हम तो उस पर भी ईमान लाते हैं, ये नहीं क्या ना हम तो मानते नहीं जो तुम्हारे पास है, हम उसको कोई नहीं मानते, सब झूठ है। अब सर ने फरमाया नहीं, ये ना कहो कि सारा झूठ है, कहीं ऐसा ना हो कि तुम किसी झूठ को सच कह दो या किसी सच को झूठ कह दो। तो बेशक इनकी अक्सर बातें गलत हैं, बहुत सारी मिलावट की हुई है, लेकिन जो तो बात बिल्कुल ऑब्वियस है वो तो जाहिर ही बात है, लेकिन जो नहीं है, जैसे कई इसराइली रिवायत है, तो ना उनकी तस्दीक करो ना उनको झुठलाओ। ये है रवैया जो एक मुसलमान का होना चाहिए, अहले किताब की जो भी बातें ये कहते हैं कि हमारे तो ये है, हमारे तो ये है, तो हम कहते हैं कि ना हम तस्दीक करते हैं ना हम इसको झुठलाते, एक्सेप्ट वो जो कि बिल्कुल ऑब्वियस बातें, जो कुरान के बिल्कुल खिलाफ जा रही हैं, जो इन्होंने अंबिया के ऊपर गलत तोहमतें लगाई हुई हैं, वो तो गलत हैं ही, लेकिन उसके अलावा कोई बातें इसराइली रिवायत है, तो ना हम तस्दीक करेंगे ना हम झुठलाएंगे, बल्कि हम कहेंगे हमारा अल्लाह पर और उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर ईमान है, जो अल्लाह की तरफ से उतरा है हमारा उस पर ईमान है, यानी जो बाद में चीजें ऐड हुई हैं वो नहीं हम मानते। इसे अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते ना, अहले किताब से तुम कुछ भी ना पूछो, वो खुद जबकि गुमराह है तो तुम्हारी तस्दीक क्या करेंगे, उनके पास ना जाओ दीन समझने के लिए, सीखने के लिए, आप हमें बताएं इसमें क्या होना चाहिए, आपके यहाँ क्या होता है। नहीं, आपको अल्लाह ताला ने ऐसा दीन दिया है जिसकी हिफाजत अल्लाह ताला ने खुद फरमाई है, ऐसी किताब दी है, फिर आप इसको छोड़ के तो उनसे जाके पूछे, ये बेअक्ली की बात है। तो उनको कहना है कि तुम्हारा और हमारा इलाह तो एक ही है,
वो भी तो एक ही अल्लाह को मानते हैं, एक वन गॉड तो वो मानते ही है ना कि एक है हस्ती, और हम सब उसके लिए फरमा बरदार हैं। अब देखें ये तो हमारी किताब को नहीं मानते, लेकिन जब आप कहते हैं कि हम अल्लाह की तरफ से जो ईसा अलैहिस्सलाम पे उतरा हम उस पर ईमान लाते हैं, और हमारा तो कुरान शुरू ही होता है इस चीज से, शुरू ही होता है कि हम सारी किताबों को मानते हैं, हमारे तो ईमानियात में से है ये बात उनको बताने की जरूरत है, ना कि डिफरेंसेस से स्टार्ट करें। وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ, और इसी तरह हमने आप पर नाजिल की किताब, यानी जैसे पिछले अंबिया पर नाजिल हुई किताबें, इसी तरह हमने आप पर भी ये किताब कुरान करीम नाजिल फरमाई। तो अब क्या है इनका रवैया, فَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يُؤْمِنُونَ بِهِ, तो जिनको हमने दी किताब वो ईमान रखते हैं इस पे भी, किस पे, कुरान पे, भी ही की जमीर कुरान की तरफ है, यानी जिनको हमने किताब दी और वाकई उन्होंने अपनी किताब को सही समझा और उसके ऊपर इखलास के साथ ईमान लेकर आए, तो वो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मान जाते हैं, जैसे नज्जाशी ने माना था, जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम, जैसे सलमान फारसी, ये सब थे ना जो कि मतलब ईसाई थे, और अब्दुल्ला बिन सलाम यहूदी थे, तो इन्होंने, उनको पता था कि जो हमारी किताबों में क्या लिखा है और निशानियां ये पूरी होती हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वो ईमान लाए। व मिन हा उलाई मैं यूमिनू भी, और इन लोगों में से भी कोई जो ईमान रखता है इसके ऊपर, यानी ये मुशरिकीन में से भी कोई है जो ईमान लाते हैं। वमा यजहदु बी आयातिना इल्लल काफिरून, आगे आता है जी जालिमून, यहां पे आता है काफिरून, और इनकार नहीं करते इसका मगर जो कुफर करने वाले हैं, यानी जिसने कुफर किया। ये तो इतनी वाजे चीज है, इतनी क्लियर है ना ये किताब, कि ऐसे ही है जैसे कि दिन के वक्त आप कहें कि सूरज है, इस तरह से ये रोशन है। अब उस वक्त भी वो कहे कि नहीं सूरज तो है ही नहीं, दिन है लेकिन सूरज तो है ही नहीं, सूरज की रोशनी का इनकार कर दे, तो अब आप इसका क्या कर सकते हैं, ऐसे इनकार करने वाले को आप क्या मनवा सकते हैं। तो इसका इनकार तो सिर्फ काफिर ही करेंगे, इसका मतलब है कि मुसलमान जो होता है वो सबमिट करने वाला होता है, काफिर ही है, उसका ही निशानी है कि वो इस किताब का इनकार करता है। वमा कुंत तत्लू मिन कबली ही मिन किताब, और ये कितनी बड़ी निशानी है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई की, कि आप नहीं थे पढ़ते इससे पहले कोई किताब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी यूनिवर्सिटी से नहीं पढ़ा, किसी लाइब्रेरी में नहीं गए, किसी किताब को आज तक नहीं पढ़ा, जब ये कुरान नाजिल हुआ कुछ भी पढ़ना लिखना नहीं जानते थे। अगर आपने किताबें पढ़ी होती तो एक डिफरेंट बात थी, वो फिर आगे करते हैं, वला तखुतुहु बियमीनिका, और ना आप लिखते थे अपने दाएं हाथ से, आपने यानी ना कभी पढ़ाई की है और ना ही कभी आपने कुछ लिखा है, यानी ना तो लिखने वाले थे, कोई मुसन्निफ भी नहीं थे, राइटर भी नहीं थे, और रीडिंग भी करनी नहीं आती थी। इज़ल लरता बल मुबतिलून, अगर ऐसा होता तो तब ये शक में पड़ जाते जो बातिल परस्त है, कैसे शक में, फिर उन्होंने कहना था कहीं से पढ़ के आ गए, खुद ही लिख ली है, कहीं से सुन के इसको सारी को डिक्टेशन कर दी है। तो इसमें दो बातें हमें पता चलती हैं, एक तो ये कि अहले किताब की किताबों में ये आखिरी नबी की निशानी लिखी हुई थी कि वो लिखना पढ़ना नहीं जानते होंगे, उम्मी होंगे, तो ये निशानी पूरी हो गई, उनको तो पहचान लेना चाहिए। और दूसरे, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले लिखना पढ़ना जानते होते तब तो ये कह सकते थे कि ये खुद ही बना के ले आए, लेकिन अब कैसे कहेंगे, 40 साल तक तो उन्होंने कोई बात नहीं ना ऐसी कही, ना कुछ लिखा, ना कुछ पढ़ा, तो फिर 40 साल के होते ही उनकी जुबान से एक ऐसा कलाम निकल आना जिसको कोई भी मुकाबले में, जिसके आगे कोई ला नहीं सका अपना कलाम, तो बताएं फिर ये क्या इतना बड़ा मौजा नहीं है, ये तो बात समझ में आने से कासिर है ना, ये बात इंसान की अकल में नहीं आ सकती, ये मौजा है, मौजा वही होता है जो आजिज कर दे अकल को। और यहां से हमें ये भी पता चला
कि वला तखुतुहु बियमीनी का, और ना तुम लिखते थे अपने दाएं हाथ से। वैसे तो बाएं हाथ से भी लिखा जा सकता है, बायां भी है दायां भी है, लेकिन दाएं हाथ का ही क्यों जिक्र है? इसलिए कि लिखना पढ़ने की चीजें दाएं हाथ से करनी चाहिए और खाना पीना दाएं हाथ से करना चाहिए। ठीक है, ये यहाँ पे इशारा मिलता है कुरान से कि क्या है बेस्ट, कि दाएं हाथ से ही लिखने का काम किया जाए। तो बच्चों को शुरू से दाएं हाथ में पेंसिल पकड़ानी चाहिए। और आप देखें, आप इनकी किताबों का लिखा होता है कि इसका राइटर फलां फलां है, लेकिन कुरान पाक का राइटर नहीं लिखा होता। देखिए ना, ये अल्लाह ताला का कलाम है, कुरान के कातिब वो थे जो जो सहाबा कराम थे, चंद देखते जो लिखना जानते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उनको बताते थे। बल हुआ आया तुम बीना तुम फी सुदूर लदीना ऊतुल इल्म, बल्कि ये आयात तो यानी ये कुरान की आयात तो वो हैं जो इतनी रोशन है, ये सीनों में उनके जो इल्म दिए गए। सुभान अल्लाह, यानी कुरान वो है जो सीनों की जीनत बनता है, और किसके सीने की? इल्म वालों के। कितनी बड़ी फजीलत है यहाँ पे कुरान करीम के हिफ्ज करने की, पता चल रही है ना आपको, कि फरमाया कि सीनों में किसके? इल्म वालों के। अल्लाहु अकबर, इल्म वालों की एक निशानी ये है कि उनके सीनों में कुरान है। तो एक तो ये कि अल्लाह के नजदीक वो इल्म वाले हैं, दूसरी क्या बात है कि ये कुरान जीनत बनता है दिलों की। इस कुरान को कोई जितना भी दुनिया से मिटाना चाहे मिटा नहीं सकता, इसलिए कि ये तो सीनों में है। सीनों को कैसे खत्म, करोड़ों के सीनों में है, वहां से कैसे मिटाएंगे? आप मुझे आज दिखा दें तौरात का आलिम तो होगा, हाफिज कौन है? इंजील का हाफिज कौन है? वो कौन सी हिफ्ज करे बेचारे? लेकिन वो बेचारों के मसले देखे ना, इतनी सारी तो तौरातें, इतनी सारी इंजिलें, कोई इसका राइटर कोई है, किसी का कोई है, तो वो किसको फिर हिफ्ज करेंगे? और वैसे भी कोई हाफिज नहीं था उस जमाने में, भी कोई हाफिज नहीं था, लेकिन कुरान करीम के हाफिज कितने हैं? आप देखे, ये भी एक मोजज़ा है इस कलाम का। सही मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह ताला ने फरमाया नबी मैं आपको आजमाऊंगा और आपकी वजह से लोगों को भी आजमाऊंगा। कैसे? कैसे लोगों की आजमाइश है? आपकी वजह से, कि आप पे ईमान लाते हैं या नहीं। मैं आप पर ऐसी किताब नाजिल करूंगा जिसको पानी धो नहीं सकेगा। अल्लाहु अकबर, और आप उसे सोते जागते पढ़ेंगे। मतलब यह कि चाहे इसके हरूफ पानी से धोए जाएं लेकिन वो जाया होने से महफूज है। ये नहीं मतलब कि कभी पानी उसको टच करेगा तो इंक धुलेगी नहीं, ये नहीं, यानी कभी जाया नहीं हो सकते, ऐसे महफूज है। जैसे मैंने आपको बताया कि हदीस में है कि अगर कुरान किसी चमड़े में हो तो उसे आग नहीं जलाएगी, सीनों में महफूज है ना, जुबानों पे आसान है, ये इसका मोजज़ा है। अल्लाह अकबर। और ये वमा यजहदु बि आयातिना इल्ला ज़ालिमून, और नहीं इनकार करते हमारी आयात का मगर जालिम, सिवाय जालिमों के और कोई इनकार नहीं करेगा। यानी जो भी इसका इनकार करता वो जालिम है, जो हक दार को उसका हक ना देना ये जुल्म होता है। इसका हक है कि इसको मान लिया जाए, ये इंसान की अक्ल को आजिज कर देता है, इसके चैलेंज के आगे कोई आज तक खड़ा नहीं हो सका, फिर भी इसको मानना नहीं। और देखिए यहाँ पे सुभान अल्लाह, आप दिल में किसको चीज को जगा देते हैं? हाँ, जिससे मोहब्बत होती है ना, उसी चीज को दिल में जगा देते हैं। दिल तो बड़ा कीमती है ना, उसमें हर एक के लिए थोड़ी जगह होती है। हम कहते हैं ना, आपके लिए मेरे दिल में बहुत जगह है, कुरान के लिए भी इसी तरह है। कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे दिलों में लोगों के लिए, शेरो शायरी के लिए, गानों के लिए, और पता नहीं और किन किन चीजों के लिए तो बड़ी ही जगह है। पुराने पुराने गाने भी याद है, मगर कुरान का पूछें तो कुछ नहीं। इतनी कीमती चीज को छोड़ के
रद्दी चीजों को जगह दी हुई है दिल में। हमारा दिल कोई गार्बेज बिन थोड़ी है कि हम उसमें गार्बेज डालते जाएं, उसको इतना प्रेशियस समझें। वो आयते नूर आपको याद होगी ना, ऐसा दिल जो चमकता हुआ है, रोशन है, नूर उनला नूर कर दे, दिल भी साफ हो, चमकदार हो और उसमें कुरान हो। जब ये कुरान सीने में आ जाता है फिर नमाजों में भी और लुत्फ आता है, क्योंकि कुरान का हिस्सा हम नमाजों में पढ़ते हैं। फिर कभी मुश्किल आती है तो कुरान की कोई आयत याद आ जाती है। तो कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत कहीं अपना वक्त कुरान की हिफ्ज के लिए भी निकालिए। नहीं मैं कहती चलो सारा आपने हिफ्ज कर लेना, लेकिन थोड़ा थोड़ा तीसवां पारा ही शुरू कर दे, थोड़ा थोड़ा करके। और कोई ये ना सोचे मैं नहीं कर सकती, करके देखा है आपने? पहले कहते ना मैं नहीं कर सकती, मेरा हाफजा बड़ा कमजोर। जो लोग भी ये कहते हैं वो ये सोचे कि आज से 20 साल पहले की बात भी हमें याद होती है, फलां ने मुझे ताना दिया था, फलां ने मुझे ऐसे देखा था, फलां ने मेरे से बात नहीं की थी, मैं तो कभी भूल ही नहीं सकती, उसको दिल में जगह दी हुई है। छोड़े उन चीजों को, कुरान को सजाएं दिल में। तो तीसवां पारा आपको हिफ्ज है तो कुछ और शुरू कर दें, सूरह बकरा शुरू कर दें, सूरह कहफ शुरू कर दें, सूरह मुल्क शुरू कर दें। कुछ हिस्सा तो दिल में लाए ना कि आपका दिल भी सज जाए। घरों को सजा रहे हैं, गाड़ियों को सजा रहे हैं, अपने आप को सजाते रहते हैं बाहर से, दिल को नहीं सजाना। और यही दिल तो हमारे साथ जाना है, इसमें से बहुत सीना माफिस सुदूर होगा, सीनों के अंदर से चीजें जब निकाली जाएंगी तो अल्लाह उस दिन हमारे कुरान सीनों में से निकले। अल्लाह अकबर। तो सब इसको अपने दिल में उतार सकते हैं, बस सिर्फ ये है कि हम इसके लिए थोड़ी सी कोशिश करें। अगर आपको सारा दिन में वक्त नहीं मिलता ना, रात को सोने से पहले एक आयत चले लेने, मिसाल के तौर पे आपने तबारक अल्लाजी की आयत ले ली, आज भी पढ़ें, कल भी पढ़ें, परसों भी पढ़ें, एक दिन तो याद हो ही जाएगी ना। रोजाना रोजाना पढ़ते जाएं तो आप देखेंगे रात को सोने से पहले भी जो चीज इंसान दोहराता है वो भी जहन में बैठ जाती है। وَقَالُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ, वो कहते हैं जी इसके ऊपर मौजज़ा क्यों नहीं उतरा, निशानी क्यों नहीं कोई आई। अब जी ईसा अलैहि सलाम देखें कैसी निशानियां लेकर आए, मुर्दे को जिंदा करते थे, ये करते थे, मूसा अलैहि सलाम के पास आसा था, यदेबैदा था, ये इनके पास कौन सी निशानी, यानी ऐसी हमें कोई फिजिकल निशानी दिखाई। कुल इन्नमल आयातु इंदल्लाह, कह दीजिए अल्लाह ताला के पास है सारे मौजज़े, मेरे पास नहीं। यानी नबी यहाँ पे अपने आप को कह देता है मेरे पास कोई ताकत नहीं है मौजज़े दिखाने की, मैं इस काबिल नहीं हूं। ये नहीं कि हाँ मैं तुम्हें दिखाता हूं, तुम ऐसे कहते हो तो देखो जरा। अच्छा हमारे जैसे लोग ना फौरन से इतने बड़े उसमें आ जाते हैं, जोम में, जरा सा भी कुछ इबादत कर ली अपने आपको बहुत बड़ी चीज समझने लगते हैं, देखो मैं करके दिखाता हूं। नबी ने हमेशा अपनी वीकनेस सामने रखी और इसमें कोई शर्म की बात नहीं समझी कि हाय मैं ये कैसे कहूँ कि मैं नहीं कर सकता, कहेंगे इतना बड़ा रसूल अल्लाह का बनता है और देखो मौजा नहीं दिखा सकता। नहीं, आप नबी कह दें, जो इंसान में ताकत नहीं है तो कोई हर्ज नहीं है इसमें कहने में कि मेरे अंदर ये ताकत नहीं है। बेशक मौजज़ा तो अल्लाह ताला का काम है। وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ, मेरा रोल क्या है, सिर्फ डराने वाला हूं, खुल्लम खुल्ला मैं तुम्हें खबरदार करने के लिए आया हूं, ये मेरा काम नहीं। तो उन्होंने इसमें अपनी हद तक इज्जत नहीं समझी, अपनी इसको बेइज्जती नहीं समझा। أَبَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ, क्या इनके लिए काफी नहीं है कि हमने इनके ऊपर किताब नाजिल कर दी जो युतला अलैहिम, पढ़ी जाती है, पढ़ के सुनाई जाती है इनको। यानी मौजज़ा मौजज़ा कहते हैं तो क्या ये काफी नहीं है कि ये किताब आ गई, ये किताब कितना बड़ा मौजज़ा है, इनको ये नहीं समझ आती। यही इनाफ है मौजज़ा किसी के लिए, और हर नबी का मौजज़ा उसके साथ खत्म हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मौजज़ा ऐसा है जो खत्म होने वाला नहीं, क़यामत तक ये ऐसे ही रहेगा। तो ये नहीं मौजज़ा कि लोग इस मौजज़े को देख देख के और इस मौजज़े को पढ़ पढ़ के इस्लाम लाते रहेंगे। आज कोई भी तबलीग ना करे लेकिन
ये कुरान काफी है। आप किसी के हाथ में ये कुरान थमा दीजिए, अगर वो खुले दिल के साथ इसको पढ़ता है तो जरूर कुरान अपने आप को खुद साबित करता है कि ये सच्चा है। हमारे जैसों की कोई जरूरत नहीं है अल्लाह ताला को, हम ही कोई कुछ करेंगे या हम ही किसी को दलाइल देंगे, कुरान काफी है। ये इतना बड़ा मौजज़ा है और इसका चैलेंज है कि इसके जैसे 10 सूरतें ले आओ। फिर कहा गया एक सूरत ही बना के ले आओ। सूरह कौसर कितनी छोटी सूरत, इतनी सी सूरत ही कोई बना के ले आओ। एक शख्स ने कोशिश की थी लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में ही उसने नबुवत का दावत कर दिया था मुसलमा कज़ाब ने, और फिर देखो उसके झूठा होने के लिए यही काफी था कि जो कलाम वो ला रहा था वो साफ पता चलता था कि ये तो उसके अपने कबीले के लोग कहने लगे कि ये किसी और को ना सुना दी, ये क्या बेकार बात तू कर रहा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हक्कानियत इस कलाम को जब आप पढ़ते थे तो अबू जहल जैसे भी रात को छुप छुप के सुनते थे, उन तक के दिल पे असर करता था। उस वक्त काफिर थे, मान के नहीं दिया, इस वजह से नहीं कि ये कुरान हक नहीं था या इसमें उनको कोई मसला कोई ऐसी कोई कमी नजर आती थी, बल्कि अपना बोगस था, अपने अंदर तकबर था कि नहीं मानते थे। वरना कुरान वो चीज है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इसको किसी के आगे पेश किया तो उसके दिल पे असर हुआ, वो माना या नहीं माना वो बात की बात, उसके दिल पे असर हुआ। और बड़ा बड़ा शायर उस वक्त लबीब था, उसने तक मान लिया कि ये किसी इंसान का कलाम नहीं है। तो सोचें हमारे हाथों में कौन सा कलाम है, जो इसको समझते थे, इस जुबान को समझते थे, वो शायरी को जानते थे, वो खुद इतने बड़े लोग थे इस मामले में, कलाम के मामले में, कि वो लोगों को गूंगे कहते थे कि ये अजमी है, हम हैं जो अहले जुबान है, वो हार गए इसके आगे। तो सोचें ये अल्लाह ताला का कलाम नहीं है तो और किसका है, ये मौजज़ा नहीं है। अल्लाह ताला ने ऐसा कलाम नाजिल किया, अकलें आजिज रह गई, लोग को चैलेंज कर दिया गया, कोई इस चैलेंज का मुकाबला नहीं कर सका। और क्या चाहिए तुम्हें, ये काफी नहीं है तुम्हारे लिए। तो सोचे हम किस रब का कलाम पढ़ रहे, इंसानी बात नहीं है, इसकी वैल्यू को समझे, ये मौजज़ा है, अल्लाह ताला ने इसको मौजज़ा करार दिया है। देखिए यहाँ पे है कि जब उन्होंने मौजज़ा मांगा तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे, ये क्या ये काफी नहीं है, यानी यही इनफ मौजज़ा है। तो जो लोग मौजज़े मांगते हैं ना कि ऐसा हो जाए कोई आसमान ही फट के आए, अल्लाह हमें कोई साइन दिखा दे, उस साइन तुमने बाहर क्या देखना, ये जो साइन है, ये जो आयात बय्यिनात है, ये इनफ साइन है तुम्हारे लिए, अब और तुम्हें क्या चाहिए। इन्ना फी ज़ालिका लरहमतन व ज़िक्रा, इसमें है बेशक इसमें रहमत भी है और जिक्र भी है, याद दहानी नसीहत है, लेकिन किसके लिए, लिकौमी युमिनून, उस कौम के लिए जो ईमान रखती है। रहमत बनेगा आप ईमान ला के देखें, आप मान के तो देखें, नसीहत करेगा आपको लेकिन आप माने तो सही, अगर मानना ही नहीं, जो ईमान ही नहीं लेकर आया वो 10 दफा भी पढ़ लेगा उसके लिए क्या रहमत है, उसके लिए क्या नसीहत है। अब हम चाहते हैं कि हमारे लिए रहमत बने, हमारे घरों में भी रहमत हो, लेकिन अगर हम इसके ऊपर ईमान ही नहीं लाते, इसकी बात ही नहीं मानते, तो कैसे रहमत होगी हमारे घरों में। रहमत चाहते तो सभी है ना, इसके लिए तो कुरान खानियां कराते रहते हैं, लेकिन फिर मानते भी तो नहीं इसकी बात। फिर जिक्र है, नसीहत है, कभी दिल करता है कि कोई हमें नसीहत करे, अभी जिंदगी के अंदर ऐसे मरहले आते हैं, दिल करता है कि कोई कोई समझदार बंदा हो, किससे जाके इंसान पूछे, कोई कहीं से नसीहत की बात कोई मिल जाए, तो ये है नसीहत। तो ये तो कितना कुछ इंसान को दे देता है, इसको पढ़ें, इसको समझें और इसके ऊपर ईमान पक्का रखें, तो इंसान की इस दुनिया में भी रहनुमाई भी करता है और रहमतें भी नाजिल होती हैं। कुल कफा बिल्लाहि बैनी व बैनकुम शहीदा, अगर तुम नहीं मानते ना, अगर तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को नहीं मानते, इस कुरान को नहीं मानते, तो कोई बात नहीं, अल्लाह काफी है मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाह। यानी ये इस बात के ऊपर अल्लाह गवाही काफी है, गवाह कि मैं अल्लाह का सच्चा रसूल हूं और अल्लाह की तरफ से ये बात लेकर आया हूं।
जितने भी कोई लोग कह लें, फिर इन द एंड तो यही बात है कि तुम्हारे मानने या ना मानने से कुछ फर्क नहीं पड़ता, अल्लाह ताला को तो पता है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तौर पर कोई कलाम लेकर आते और उसको अल्लाह ताला की तरफ मंसूब करते, तो अल्लाह ताला ने कुरान करीम में ही फरमाया कि हम आपकी रगे जान काट देते अगर आप ऐसा करते तो ये छोटी बात नहीं थी। इसलिए ये तो यानी ये सूरह हाका में है ना, अगर आप हमारी तरफ कोई बात घर के मंसूब कर लेते तो हम आपका दायां हाथ पकड़ लेते, फिर हम आपकी शाहरग काट देते। बहुत सख्त आयत है, और आपको कोई पर बचाने वाला ना होता। इसलिए ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम नहीं, ये अल्लाह ही का कलाम है। वो गवाह है, और गवाही के लिए इल्म होना जरूरी है। यालमु मा फिस समावाति वल अर्द, वो तो आसमानों और जमीनों में जो कुछ है उसका इल्म रखता है। तो गवाह जो बनता है तो जाहिर ही बात है इल्म होगा तो गवाही भी हो सकती है। तो आगे ही बता दिया कि उसका इल्म तो आसमानों जमीन का हाता किए हुए। वल्लदीना आमनु बिल बातिली, और वो लोग जो ईमान लाते हैं किस पे, बातिल पे। वकफरू बिल्ला, और अल्लाह का कुफर करते हैं। उलाइका हुमुल खासिरून, खसारा तो सिर्फ उनका ही है, वही खसारे वाले हैं। इसके बावजूद कि ऐसा कलाम आ गया, उसके बावजूद वो क्या कहते हैं, अल्लाह ताला का कुफर करते हैं। जब अल्लाह का कुफर हो गया तो फिर बातिल ही बाकी बच गया, फिर बातिल पे ईमान ले आते हैं, यानी शिर्क करते हैं, शैतान का कहा मानते हैं, या अल्लाह के सिवा औरों की पूजा करते हैं, बुतों को मानते हैं, या किसी भी और हस्ती को। अल्लाह अकबर। इससे पता चलता है यही ला इलाहा इल्लल्लाह का माना है कि सब का पहले इनकार करें और फिर कहें कि इलाह सिर्फ अल्लाह। ये नहीं कि मैं अल्लाह को मानती हूं लेकिन साथ साथ औरों को भी बनाया हुआ है अल्लाह ताला के साथ, कि वो भी किसी चीज के अंदर अपनी ताकत रखते हैं, कुव्वत रखते हैं, मिल्कियत रखते हैं, या कोई वो तसर्रुफ करने का इख्तियार रखते हैं, कुछ उनका भी हैंड है किसी चीज में, ये नहीं है। तो पहले ला इलाहा है, पहले कुफर है, कुफर करना है बातिल के साथ, फिर ईमान लाना है अल्लाह के साथ। और यहां पे ये क्या करते हैं, बातिल पे ईमान रखते हैं, अल्लाह का कुफर करते हैं। एक दफा किसी ने कहा कि ये आप कहां से कह सकते हैं कि जो काफिर है वो जो है वो जहन्नुम में जाएगा, मुसलमान खुद इतने बुरे बुरे काम करते हैं, इतने गलत काम करते हैं। फिर उनके पास एक लिस्ट भी थी मुसलमानों की बुराइयों की, तो लिहाजा जो काफिर हैं वो तो इतने नेक नेक काम भी करते हैं, वो जो नेक काफिर हैं वो तो आपका कहना ये बिल्कुल गलत है, वो तो जन्नत में ही जाएंगे। अब देखे ना लोगों के कॉन्सेप्ट क्या है, जबकि कुरान सारा हमें बताता है क्या, कि वो जो ईमान लाते हैं बातिल पे और कुफर करते हैं अल्लाह का, वो तो खसारा पाने वाले हैं। खसारा ये दुनिया का कोई नुकसान नहीं है, लूजर्स हैं वो आखरत में, इसलिए कि वो जहन्नमी है। तो ये कुरान का इनकार नहीं हो गया, कुरान सारा एक बात कह रहा है। अब कुरान कहता है अल्लाह ने वादा किया है, वादा किया है अल्लाह ताला ने काफरों के साथ और मुनाफिक मर्दों और औरतों के साथ, सूरह तौबा में है, कि उनके लिए अजाब भी है, उनके लिए लानत भी है, उनके लिए जहन्नुम है। और ये कहते हैं कि नहीं, कैसे आप लोग कह सकते हैं, ये तो आप डिस्क्रिमिनेशन करते हैं। तो सारा तो इख्तियार अपने ही हाथ में ले लिया, अब इनकी मर्जी है, जिसको भी इनका दिल करेगा ये जन्नत में भेजेंगे, जिसको दिल करेगा जहन्नुम में, अपनी कोई फिक्र नहीं। ये हमारा अल्लाह कोई तो हमारा क्या बनना है, बहसें किसी मजलिस में ये करना, इसका मतलब है कि कुरान के इल्म से तो बिल्कुल ही जाहिल है और इनकार है कुरान की आयात का। अगर हम ये कह दें कि एक काफिर जो अल्लाह को नहीं मानता और बातिल पे ईमान रखता है वो भी कामयाब होगा क्यामत के दिन, क्योंकि वो छोटे मोटे सोशल वर्क के काम करता है, इंसानियत की खिदमत कर रहा है। तो ये कॉन्सेप्ट सही करने की जरूरत है, वरना ये कुरान का इनकार है। وَيَسْتَعْجِلُونَ قَبِلَ عَذَاب, और वो जल्दी मांगते हैं आपसे अजाब, कहते हैं हम तंग आ गए हैं रोज रोज की बातें सुन के कि अजाब आ जाएगा अगर हमने ईमान ना लाया, अजाब आ जाएगा, तो फिर ले आए ना अजाब। तो अजाब फिर क्यों नहीं आता था, इसलिए कि वलौला अजलु मुसम्मन लजाअहुमुल अज़ाब, अगर अल्लाह ताला ने मुकर्रर ना कर दी होती एक मुद्दत
तो फिर जरूर आ जाता इनके पास अजाब। यानी अल्लाह ताला ने ये नहीं देखना कि कौन डिमांड कर रहा है, अब इनकी डिमांड पे फौरन जी अजाब भेजा जाए, बल्कि वो अल्लाह ताला के पास वक्त मुकर्रर है और उस वक्त ही अजाब आएगा। और इसकी एक वजह यह भी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला ने ये वादा फरमाया कि आपकी पूरी की पूरी उम्मत को वाइप आउट नहीं किया जाएगा। तो ये इस तरह से नहीं मिटे थे जैसे कि बाकी कौमें मिट गई, जैसे आप पिछली कौमों का पढ़ते हैं ना, तो जैसे वो मिट गई, खत्म हो गई जब उन्होंने अपने नबी पर ईमान नहीं लेकर आए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से निकले थे तो पीछे से तो इनके ऊपर अजाब आ जाना चाहिए था, पूरा मक्का खत्म हो जाता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? लूत अलैहि सलाम निकले तो पीछे बस्ती पे अजाब आ गया, शोएब अलैहि सलाम निकले बस्ती पे अजाब आ गया, आद और समूद को देखें कैसे वो तबाह हो गई जब उनके नबी निकले। ये क्यों नहीं तबाह हुए? इसलिए कि इनके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अल्लाह ताला का वादा है, आपकी उम्मत को नहीं तबाह करेगा इस तरह, और ये भी आपकी उम्मत दावत है। तो इसलिए फरमाया कि जब अजाब का एक वक्त है, और वो ये अजाब कौन सा है, ये इंसान की मौत के वक्त भी ये अजाब आ सकता है, कयामत में के दिन भी आ सकता है। वला यातियन्नहुम बगततन वहुम ला यशुरून, लेकिन जब वो आएगा ना तो इतना अचानक आएगा कि वो शऊर भी नहीं रखते। एक वजह उनके जल्दी मांगने की अजाब, दोबारा आया यस्ताजिलूना का बिला था, बार दो दो दफा क्यों आया, क्योंकि बार बार ये कहते थे, बार बार इनका एक ही मुतालबा था। और इनको क्या था, एक तो ये कि ये एक मजाक बन गया था उनके लिए, कि एक छेड़ नहीं बन जाती किसी की, कि बस छेड़ ही बन गई, जहां मिलते हैं तो अच्छा ले आओ ना अजाब, एक छेड़ बना ली थी उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। दूसरे ये कि तंग पड़ गए थे, अब रोज रोज जो कहते रहते हैं तो ले भी आए ना। तीसरे ये यकीन ही नहीं था उनको, यकीन नहीं था कि ऐसा हो सकता है कुछ। वह इन्ना जहन्नम अला मुहीता तुम बिल काफिरीन, और जहन्नम तो अहाता किए हुए काफरों का घेरे हुए है, घेरने वाली है काफरों को, इसीलिए इसको गाशिया कहा गया ना, छा जाने वाली चीज, छा जाएगी। और वो कहते हैं कि नहीं जी, काफिर हो गया तो क्या हो गया, जाना तो उनको जन्नत में ही चाहिए। और यहां पे है कि काफरों को घेरे हुए, अब आप देखें कि जो आग ऐसी हो कि ये चारों तरफ से घेर ले, तो फिर इंसान के बचने का कोई चांस हो सकता है? अल्लाह अकबर। तो अभी भी जहन्नुम ने उनका अहाता किया हुआ ऐसे काफरों का, मरेंगे जैसे ही साथ ही अजाब शुरू हो जाएगा। अल्लाह अकबर, अस्तग़फिरुल्लाह। जब इंसान अल्लाह ताला की बार बार की नसीहत करने पे भी जागता नहीं है ना, और वो इसको मजाक में लेना शुरू कर देता, तो फिर देखें कि अल्लाह ताला की तरफ से कितनी ये सख्त पकड़ की बात है, ये वेकअप कॉल है कि इंसान सीधा हो जाए इससे पहले कि अजाब पकड़ ले, क्योंकि वो कैसा अजाब होगा, यौम यग्शाहुमुल अज़ाब मिन फौकिहिम व मिन तहति अर्जुलिहिम, जिस दिन ढांप लेगा उनको ये अजाब ऊपर से भी और नीचे से भी, पाओं के नीचे से। व यकूलु ज़ूकू मा कुंतुम तअमलून, उनसे कहा जाएगा, वो कहेगा चखो जो थे तुम करते, यानी ये तुम्हारा ही अपना ही बदला है, कोई तुम्हारे साथ ज्यादती नहीं हुई, जुल्म नहीं हुआ, ये तुम्हारे अपने ही काम है जो तुम्हारे आ गए हैं, आगे आ गए हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला कुरान पाक में एक और जगह फरमाता है ना, काश के काफिर उस वक्त को जान ले जबकि ना ये अपने आगे से आग को हटा सकेंगे ना पीछे से। आपने कभी ऐसा अवन देखा है जो ऊपर से भी, साइडों से भी, नीचे से भी जल रहा हो? हमारे जो घरों के अवन है ना, ये एक तरफ से इनकी आग हुई, ब्रॉयल जलाते तो ऊपर से होती है, नहीं तो बेक जलाते नीचे से आग आती, चारों तरफ से आग नहीं होती, ये चारों तरफ से घेरे होंगे ऊपर भी नीचे भी, और इनको फार को आग खा रही होगी आगे से पीछे से दाएं से बाएं से। तब उनको डांट के कहा जाएगा ऐसी मुसीबत के बाद कि लो अब ये चखो अजाब, ये तुम्हारे अपने कामों का नतीजा है। तो एक फिजिकल अजाब तो होगा, एक मेंटल यानी रूहानी एक अजाब भी है,
बात नहीं, एक अजाब भी है कि जब ऐसे डांट डपट की जाएगी और इससे कितनी हसरत होगी उसको कि हाय मैं क्या कर बैठा। अल्लाह अकबर, तो बार बार रिमाइंड कराया जाएगा वो जो तुमने काम किए थे ना उनका नतीजा, तुम्हारे अपने अमलों का नतीजा। क्या उस वक्त इंसान का दिल नहीं चाहेगा अपने आप को मार ही दे, क्यों ऐसा किया मैंने? ऐसे ही तो नहीं इंसान जो है अपने ये हाथों को चबाएगा कयामत के दिन, ये मुट्ठियां बना के, जैसे कभी फ्रस्ट्रेशन में इंसान ऐसे करता है ना, मुट्ठी बना के और फिर मुंह में डालते हैं हम और फिर कहते हैं हाय ऐसा क्यों हुआ, कि हम वक्त को पलट नहीं सकते। इस तरह इंसानों की हालत कयामत के दिन होगी, ये जब वो गुनाहों के अंबार उठा के ले आएंगे तो अब ये होगा कि हाय ये क्यों किया मैंने। अल्लाहु अकबर, अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाह ताला इस अंजाम से महफूज रखना हमें भी, हमारी नस्लों को, हमारे आबाओ अजदाद को, तमाम मोमिन मर्दों और औरतों को। और एक और जगह अल्लाह ताला फरमाता है जबकि जहन्नुम में ऊंधे मुंह घसीटे जाएंगे और कहा जाएगा लो अब आग के अजाब का मजा चखो, जिस दिन उनको धक्के दे दे कर जहन्नुम में डाला जाएगा और कहा जाएगा ये है वो जहन्नुम जिसको तुम झुटलाते रहे थे, अब बताओ ये जादू है या तुम अंधे हो, जाओ अब जहन्नुम में चले जाओ, अब तुम्हारा सबर करना या ना करना बराबर है, तुम्हें अपने आमाल का बदला जरूर भुगतना होगा। अल्लाहु अकबर। या इबादी अल्लदीना आमनू, ए मेरे बंदों जो ईमान लाए हो, पूरे मक्की कुरान में ये आयत या आगे चल के आप या इबादी अल्लदीना असरफू अला अन्फुसहुम, ये असरफू अन्फुसहुम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, वो वाली जो आयत है तो उसमें या इबाद का है या यहाँ पे या इबाद का है मक्की कुरान में, बराहे रास्त ईमान वालों को अल्लाह ताला फरमा रहे हैं मेरे बंदो, इसमें कितनी शफकत और मोहब्बत है। क्या इन अर्दी वासिअतुन फइय्याया फअबुदूनी, मेरी जमीन बहुत वसी है बस तुम सिर्फ मेरी इबादत करो। क्या मतलब है? यानी ये ईमान वालों, अगर तुम किसी ऐसी जमीन में रह रहे हो जहां पर मेरी इबादत करना तुम्हारे लिए मुमकिन नहीं रहा, जहां तुम्हें छोड़ ही नहीं रहे, जहां तुम्हारे लिए इबादत करना एक प्रॉब्लम बन गया है, इबादत सिर्फ नमाज रोजे का नाम नहीं, इबादत सारी जिंदगी में अल्लाह ताला के अहकामात को मानना, अगर ये मुमकिन नहीं रहा तो फिर क्या है? मेरी जमीन तो बहुत वसी है, कोई ये थोड़ी है कि तुमने जमीन से चिमट जाना है, अल्लाह की जमीन इतनी वसी है, सारी जमीन अल्लाह ही की है, तुम फिर कहीं और चले जाओ। और ये आसान नहीं होता, ईमान वालों को हिजरत की तरगीब दी जा रही है कि आप कयामत के दिन ये कह के छूट नहीं सकते अल्लाह हम क्या करते, हम जहां पे रहते थे वहां पे बड़े मसले थे या अल्लाह, वहां पे तो हमें वो कुछ करने ही नहीं देते थे, वो तो हमें नमाज ही नहीं पढ़ने देते थे, वो हमारी गाड़ियों के नंबर नोट कर लेते थे, अगर हम मस्जिद जाते थे तो वो ऐसे कर देते थे, और हम तो हिजाब ही नहीं ले सकती थी, और हम तो ये नहीं कर सकते थे, हम वो नहीं कर सकते। अगर नहीं आपसे अल्लाह की इबादत किसी जगह पे होती, वहां से उलमा कहते हैं वाजिब है, वहां से लाजिम है वहां से कि आप हिजरत कर जाए, अगर किसी जगह रहते हुए ऐसा वक्त आ जाए कि आपको अपने नाम बदलने पड़े, आपको अपनी एज अ मुस्लिम आइडेंटिटी छुपानी पड़ जाए, अब क्या करेंगे? अगर यहां पे पता चल गया कि मैं मुसलमान हूं तो फिर तो मुझे टॉर्चर करेंगे या जो भी अल्लाह रहम करे। तो ऐसी सूरत में लाजमी है ऐसे लोग वहां से हिजरत करें, उस जगह को छोड़ दें, क्यों? उनका ईमान खतरे में है। देखिए अगर किसी जगह पर रहते हुए कोई इंसान जो है ना अपने फ्रीली विद फ्रीडम अपने दीन को नहीं प्रैक्टिस कर सकता तो इसका मतलब यह है कि एक दिन वो आहिस्ता आहिस्ता करके, वो नहीं तो उसके बच्चे उस दीन से दूर हो जाएंगे, क्योंकि हर कोई मुश्किलें बर्दाश्त नहीं कर सकता, हर कोई बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसा नहीं है, खब्बाब जैसा नहीं है, तो ये हर एक के बस की बात नहीं होती, वो तो मजबूर थे वहां पे, जब उनको मौका मिला तो वो निकल गए। आज के दौर में अगर तो ऐसी मजबूरी है कि कोई नहीं निकल सकता, मसलन चाइना में इस वक्त मुसलमानों के साथ जो हो रहा है, वो बेचारे मजबूर हैं, वो नहीं निकल सकते वहां से, उनको जाने भी नहीं देते, उन्होंने उनको कैद किया हुआ,
और जी इनको इनको एक्सट्रीमिज्म इनका ख़त्म कर रहे हैं, इनको एजुकेट कर रहे हैं। एजुकेट क्या कर रहे हैं, उनको उनके दीन से दूर कर रहे हैं। एक सलाम भी नहीं वो कर सकते, मुसलमानों वाला नाम नहीं रख सकते, नमाज रोज़ा वगैरह कुछ भी नहीं कर सकते, ज़बरदस्ती उनको खिलाया जाता है। और नमाज वगैरह का तो भूल ही जाएं कि वो कभी पढ़ सकेंगे, जो सलाम भी ना कर सके, अल्लाह का नाम लेने पर पाबंदी। तो ऐसे हालात कहीं हो जाएं तो हिजरत करना लाजमी हो जाता है। इल्लल मुस्तदाफीन, अल्लाह ताला ने सूरह निसा में फरमाया ना, सिवाय वो लोग जो बेचारे मजबूर कर दिए गए हों, वो बेचारे नहीं कर सकते वो अलग बात है, लेकिन जो कर सकता है वो कभी भी ऐसी जगह पे रह के अपने दीन पे कॉम्प्रोमाइज ना करें। और इस चीज को हमें समझ इसलिए बहुत अच्छी तरह चाहिए कि देखिए, अगर हम इसको मक्का के कॉन्टेक्स्ट में देखें, हमें पता है क्या हुआ था और सब है, लेकिन यकीन जाने एक वक्त आने वाला है, दूर नहीं है ज्यादा, जो दुनिया के हालात चल रहे हैं, कि दज्जाल जब आ जाएगा ना, तब भी हमें हिजरतें करनी पड़ेंगी। अगर अपने ईमान को बचाना होगा, हमें नहीं तुम्हारी नस्लों को, हमें अपने ईमान को बचाने के लिए निकलना होगा, अपने घर बार छोड़ने होंगे, क्योंकि जो उसके रास्ते में आएगा वो नहीं बचेगा। इंसान सोचेगा मैं इसको फेस कर लूंगा, नहीं बच सकते। हफ्स ने फिर क्या फरमाया कि अपने जो भी माल लेके फिर आप पहाड़ों में निकल जाओ, क्यों सूरह कहफ हम पढ़ते हैं। लेकिन जरा सी देर के लिए आप सोचिए, कहीं रहते हुए ईमान पे कायम रहना मुश्किल हो जाए और आपको लगे कि मेरा ईमान शेकी हो रहा है, मैं यहाँ पे रहूंगी ना तो मुझे लगता है कि मैं ईमान से भी जाऊंगी, इंसान को पता चल जाता है वीक हो रहा है और मैं मुझे नहीं लगता मैं कायम रह सकूंगी, ना ऐसी कोई माहौल है, ना ऐसे कोई साथी हैं, ना ऐसी कोई जगह है जो जहां पे इंसान जाके कुछ अपने ईमान को और तरोताजगी दे सके, इतना प्रेशर है और नहीं रह सकते। तो बताइए कितना हौसला है अपने घर बार वतन जहां पे सदियों से रह रहे हो उसको छोड़ने का, कितना हौसला है, कितनी हिम्मत है। ये कुरान की आयतें पढ़नी आसान है और इनको तर्जुमे याद करने बहुत आसान है, आप मुश्किल कहते हैं ना, नहीं बहुत आसान है, लेकिन प्रैक्टिकली इन कामों को करना कि अल्लाह ताला के दीन से इंसान ऐसी वाबस्तगी रखता हो, ऐसा उसके साथ जुड़ा हो, इतना मजबूत हो उसके ऊपर कि उसकी खातिर कुछ भी छोड़ना पड़ जाए तो छोड़ने को तैयार हो, ये असल ईमान। और ये भी इम्तिहान है जो इंसान से बाज दफा लिया जाता है। इम्तिहानों की बात आई थी ना इस सूरत के शुरू में, तो हिम्मतें इम्तिहान कई तरह की हैं, ये भी इम्तिहान है, लेकिन बहुत ही मुश्किल इम्तिहान है। आज कह दिया जाए हम कहेंगे नहीं, लेकिन हमारी तो मजबूरी है, क्या करें, बच्चे नहीं जाते फलाने। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी जहां पे जगह पे रह रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमें आजादी है, हमें ऐसा कोई प्रेशर नहीं, लेकिन एक वक्त आएगा ईमान वालों के लिए जमीन बहुत तंग हो जाएगी, आसान नहीं होगा। जब दौरे दज्जाल होगा तब भी आसान नहीं होगा, या तो आप पूरी दुनिया ले लें या फिर दीन को बचा लें, ये होगा, इतना बड़ा इम्तिहान होगा उस वक्त। अल्लाह ताला फरमाता है तुम ये नहीं आके कह सकते कयामत के दिन हम क्या करते हैं। सूरह निसा में अल्लाह ताला ने फरमाया जब उनको फौत करने के लिए फरिश्ते आते हैं उनकी जाने कब्ज करने के लिए, तो वो उनसे पूछते हैं किधर थे भाई, तुम क्या कर रहे थे, कहते हैं हम क्या करते, हम तो बड़े मजबूर हो गए थे। तो फरिश्ते उनको कहते हैं क्या अल्लाह की जमीन इतनी वसी नहीं थी कि तुम कहीं और चले जाते, नहीं अगर आपको लग रहा है कि कहीं रह के मेरा ईमान खत्म हो जाएगा या वीक से वीक होता जा रहा है, एक दिन ये ना हो कि हाथ से ही चला जाए, तो वहां पे बैठे क्या कर रहे थे, क्यों नहीं चले गए वहां से, सिर्फ इसलिए कि तुम जमीन से चिमटे हुए थे। आज हम देखें अपने करियर के लिए हिजरत करते हैं, डिग्रियों के लिए, शादियों के लिए, बेटर फ्यूचर के लिए, अपने बच्चों के बेटर, लेकिन कितने लोग हैं जो दीन के लिए हिजरत करते हैं। ऐसे नहीं उठ के आप कहीं ऐसे ही चल पड़े, लेकिन वैसे अगर वाकई किसी ऐसी जगह पर हैं तो कितने लोग हैं जिनको दीन इतना अजीज हो कि वो इसके लिए हिजरत करते हैं।
और उस जमाने में हिजरत आसान नहीं होती थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हिजरत की थी ना, देखे दीन बचाने के लिए की थी, और उनको वहां पे क्या था ना, अपने दीन की प्रीचिंग करते तो वहीं पे रहते रहते, दीन के लिए की ना। तो हिजरत करना उस जमाने में ऐसे था कि आपको पता ही नहीं आगे कहाँ जाना है, किधर रहना है, क्या, ना कोई फोन है, ना कोई आगे एम्प्लॉयमेंट की कोई पता है, ना कुछ भी नहीं है, बिल्कुल एक अननोन फ्यूचर में एक जा रहे हैं, आगे क्या हो जाता है कुछ पता नहीं, ना अपने कबीले की कोई सपोर्ट है, वो पकड़ लेते थे लोगों को, गुलाम बना लेते थे, बेच देते थे, आगे लूट कसूट कर लेते थे, कत्लो गारत होती थी रास्तों में, कितने फियर्स है ना। और जिस वक्त दज्जाल भी आएगा उस वक्त भी ऐसे नहीं कि आप कोई जहां बैठे हैं कोई उससे ज्यादा कोई और जगह बड़ी हसीन जगह पे जा रहे हो बेटर फ्यूचर के लिए, उस वक्त तो गारों में जाना पड़ेगा, पहाड़ों में छुपना पड़ेगा, तो कौन है जो कोई उठा के अपने सब चीजें और पैकअप करे और कहे कि बस ठीक है, दीन की खातिर दीन बचाना है। लेकिन इबादत फ़ाइया या फ़ाबुदूनी, मेरी इबादत करो। मुसनदा अहमद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि फरमाते हैं तमाम शहर अल्लाह के शहर हैं और सारे बंदे अल्लाह के गुलाम हैं, जहां भी तू खैर पा सकता हो वहीं कयाम कर ले। तो इसीलिए फिर सहाबा कराम को जब मक्का में रहाइश मुश्किल हो गई तो हिजरत करके हबशा चले गए थे ताकि वहां पर अल्लाह के दीन को प्रैक्टिस कर सकें। अब जब इंसान सोचता है ये हाय हिजरत करेंगे तो फिर पता नहीं क्या होगा, ये ना हो आगे जान का ही खतरा हो, पता नहीं आगे कोई दुश्मनी ना पकड़ ले, पता नहीं क्या हो जाए, और क्या सब चीजें छोड़ जाऊं तो क्या होगा मेरा, तो उसी को एड्रेस किया गया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत थुम्मा इलैना तुरजाऊं। इंसानों सबसे पहले तो जान ही प्यारी होती है ना, सर्वाइव कैसे करूंगा, तो कोई बात नहीं, हर नफ्स को ही मौत का मजा चखना है, मौत तो एक दिन आनी ही है, मौत को ये खौफ दिल से निकाला गया तुम हिजरत करो या अपने घर में बैठे रहो, मौत तो आनी ही है, तो फिर इससे क्या डरना। बंदा है मोमिन के लिए तो मौत अल्लाह ताला से मुलाकात है, वो तो खुश होता है कि मेरे रब से मुलाकात का जरिया है मौत। हाँ जो मुजरिम है, जो काफिर है, जो मुनाफिक है, वो फिर बहुत डरता है, इसलिए कि वो ऐसे है जैसे कि पुलिस से मुजरिम भागता है ना, पुलिस पकड़ ना ले छुपता फिरता है, तो वो भी कहता है मौत मुझे आ ना जाए, कहीं मौत आ गई तो फिर क्या होगा, सारे ये तो मजे खत्म हो जाएंगे, तो मैं ले ना तो रुझाऊ फिर हमारी तरफ तुमको लौट के आना है, तो मौत का तो खौफ दिल से निकाल दो। तो कह दिया गया या इबादी तुम मेरे ही बंदे हो तो मेरी ही इबादत करो, इसी के लिए मैंने तुम्हें पैदा किया, और इस खौफ को मत आने दो रास्ते में, क्योंकि हर नफ्स को ही मरना है, और अगर एक जुदाई का डर है कि ये सब मेरे से जुदा हो जाएंगे, प्यारे रिश्ते जुदा हो जाएंगे, तो एकदम मौत भी तो आनी है, तब भी तो जुदाई है, तब भी तो जुदा होगे, फिर क्या करोगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मौत को कसरत से याद किया करो, अकलमंद वो है जो अपनी मौत को सबसे ज्यादा याद करे, तो मौत को याद करते रहना चाहिए, ये लज्जतों को तोड़ती है, इंसान को रियलिटी में लेकर आती है, ये वो ड्रीम वर्ल्ड से आपको निकालती है, जो है ना इंसान धोखे में रहता है ना कि पता नहीं ऐसे ही रहना है और ये ऐसे ही चलना है और ये क्या, और कोई कुर्बानी देने से भी कतराता है, नहीं मौत आ जानी है तो वैसे ही सब कुछ यहीं का यहीं पड़ा रह जाना, और जाना तो अल्लाह के पास ही है, जिसके पास जाना है फिर उससे डर के अभी भाग क्यों रहे हो, उससे दूर क्यों भागते हो, तुम चाहो या ना चाहो तुर जाओ ना, तुम लौटाए जाओगे, तुम लौटोगे नहीं, कोई खुद ही खुशी से नहीं आ जाता कि मैं जा रहा हूं, लौटाए जाओगे, तुम्हारा दिल करे या ना करे, तुम्हें जाना तो अल्लाह के पास ही है, उसके आगे हाजिरी देनी है, कोई तो हां ऐसा होगा जो खुशी खुशी जा रहा होगा जब उसको ले जाया जाएगा कि आज उसके इनाम पाने का दिन है, और कोई है जो नहीं जाना चाहता, घसीट घसीट के ले जाया जा रहा होगा। तो एक मौत भी एक हिजरत है,
वो दुनिया को छोड़ने की है। अभी तो दीन की खातिर अगर एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़े तो कौन सी ऐसी बड़ी बात होगी, एक दिन तो सारी दुनिया ही छोड़ जानी है। तो ये अपना वतन और अपना ये और अपने प्यारे और ये इतने छोड़ने का इतना बड़ा गम करना कि उसकी खातिर दीन पे कॉम्प्रोमाइज कर लेना, ये कहीं की भी अकलमंदी नहीं है। वो वापस अल्लाह के पास जाना, फिर क्या मुंह दिखाओगे, और एक दिन तो मरना ही है, एक दिन तो चले जाना यहां से, तो कब तक चिमटे रहोगे इस वतन से और इन लोगों से। तो उनको ना मोटिवेट किया जा रहा है। वल्लदीना आमनु वामिलु सौलिहात, और वो लोग जो ईमान लाए और उन्हें साथ ईमान के नेक आमाल से अपने ईमान को सजाया, लनुबवी अन्नहुम, अलबत्ता हम जरूर उनको ठिकाना देंगे, मीनल जन्नति, जन्नत में, गुराफा, बाला खानों में। जैसे आप जैसे कहते हैं ना बिल्डिंग्स में टॉप पे वो पेंट हाउसेस बनाए होते हैं, शीशे ही शीशे इर्द गिर्द होते हैं, वहां से दूर दूर तक नजर आता है, जन्नत में भी बाला खाने होंगे, यानी ऊपर की स्टोरीज पे समझ लें। ऐसे आप दुनिया की तो मिसाल कोई नहीं दी जा सकती, अब ऐसे ही समझ लें बिल्डिंग के सबसे टॉप फ्लोर पे ऐसा एक बुलंदो बाला कोई अपार्टमेंट, गुराफा तजरी मिन तहतिहा अलअनहारु खालिदीना फीहा, उसके नीचे से नहरें बहती होंगी, इनमें हमेशा वो रहेंगे। जन्नत में ऐसे गुरफे हैं जिनके अंदर का बाहर और बाहर का अंदर नजर आता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तो उस वक्त एक बद्दू आया, उसने कहा या रसूलल्लाह ये बाला खाने किसके लिए हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये उसके लिए हैं जो शीरी गुफ्तगू करता है, अच्छा कलाम, मीठी बातें, खाना खिलाता है, रोजे बड़े कसरत से रखता है, और रात को उठ के अल्लाह के लिए नमाज पढ़ता है जब लोग सोए होते हैं, खुद रोजे रखता है, लोगों को खाने खिलाता है, उसकी जुबान बड़ी मीठी है, मीठी छुरी नहीं बनना, अच्छा अखलाक वाली, अच्छा कलाम करने वाले बनना है, और रातों को तहज्जुद पढ़ ले तो देख लें आपको ये बाला खाने मिले, ये कीमत है इनकी। आपको तो यहाँ पे पता नहीं कितने करोड़ों कितने चाहिए होते हैं यहाँ पे खरीदने के लिए, ऐसा कोई जो दुनिया का कोई बाला खाना होता है, लेकिन जन्नत का बाला खाना तो इतना हसीन और ऐसा नायाब है कि उस जैसा आपको कोई दुनिया में मिल ही नहीं सकता। उसके लिए आपको करोड़ों अरबों जमा करने की जरूरत नहीं, आप बस ये चार काम कर ले। अल्लाह अकबर। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नती लोग अपने ऊपर वाले बाला खानों को देखेंगे, उनसे भी टॉप के होंगे जन्नती लोग, नीचे जो होंगे वो ऊपर वालों के बाला खानों को देखेंगे, जिस तरह तुम आसमान के मशरकी या मगरबी किनारे में दूर से चमकते हुए सितारे को देखते हो ना, क्योंकि देखें कोई नीचे वाले हैं उनको वो ऊपर वाले नजर आएंगे इस तरह। तो साहबा ने अर्ज किया या रसूलल्लाह क्या वो नबियों के दर्जे होंगे, यानी इतने ऊंचे जिन तक कोई भी नहीं पहुंच सकता? आपने फरमाया क्यों नहीं, उस जात की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, ये वो लोग हैं जो अल्लाह पर ईमान लाए और उन्होंने रसूलों की तस्दीक की, इतने ऊंचे बाला खानों में होंगे। बुखारी और मुस्लिम में ये, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत वाले अपने ऊपर वाले बाला खानों के लोगों को इस तरह देखेंगे जिस तरह तुम लोग आसमान में सितारों को देखते हैं। अज़र सईद ने फरमाया जिस तरह तुम आसमान के मशरकी या मगरबी किनारे में रोशन सितारे को देखते हो, ये भी बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। ने इतने खूबसूरत बाला खाने इन लोगों के लिए, नेम आजरुल आमिलीन, कितना अच्छा बदला है अमल करने वालों के लिए, किसके लिए? बातें करने वालों के लिए, ख्वाहिशात करने वालों के लिए, हाय मुझे भी मिल जाए। ख्वाहिशात से तो दुनिया में भी नहीं मिल सकते, आप जाके किसी के पैरों में पड़ जाए और उसको कहेंगे जी मुझे दे दे ये बिल्डिंग, मुझे ये घर दे दे, तो कोई भी नहीं देगा, कहेगा कीमत लेकर आओ, और अल्लाह के यहां सोचते हैं कीमत चाहिए ही नहीं, मुफ्त में ही मिल जाने, बस हम जैसे ही हैं ना वैसे ही चलते रहे तो बस मिल ही जाने हमें। ये तो नहीं समझा हुआ आपने, नहीं, नेमा अजरुल आमिलीन, अमल करने वालों के लिए ये अजर है, कितना अच्छा अजर है अमल करने वालों के लिए, क्योंकि उनका अमल जो है वो इतना नहीं था जितनी बड़ी अल्लाह ताला ने उसकी जजा उनको अता फरमाई है। सुभान अल्लाह। और वो लोग जो कहें अमल बड़ा मुश्किल है, हमसे नहीं अमल होता, तो फिर उन्होंने तो अपनी जन्नत यहीं पे गिव अप कर दी,
अरे ये खालिदी नफिया कभी वापस थोड़ी ली जाएगी, लीज पे थोड़ी है कि 1 ईयर की लीज है या 10 साल की लीज है या 100 साल की लीज है। ये तो वो वीजा है जन्नत का, जो कभी एक दफा मिल गया ना तो कभी ये वीजा खत्म नहीं होना, कभी वहां से डिपोर्ट नहीं होंगे। एक दफा वहां की सिटीजनशिप मिल गई तो ये उनके लिए, जो अल्लादीना सबर वाला रबी में तवक्कल, जो सबर भी करते हैं और अपने रब पे तवक्कुल करते हैं। सबर, अगर हिजरत करनी है तो उसके लिए भी सबर चाहिए जाहिर है। अगर कोई और भी काम करना है, देखिए आपने अगर अमल भी करना है ना, नेकियां भी करनी है, उसके लिए भी आपको सबर चाहिए। इसलिए क्योंकि सबर के बगैर कोई नेक अमल हो ही नहीं सकता। सबर क्या चीज है, मसलन आपको एग्जांपल से बताती हूँ कि आप कोई काम शुरू करते हैं, अब सबर होगा तो उसको कंटिन्यू रख सकेंगे। ये जो 4 दिन बाद हम कहते हैं ना, नहीं अब मेरे से नहीं होता, ये क्या है, बेसब्री। यानी सबर क्या है, जमे रहना। सबर का एक माना ये भी है, रुके रहना, जमे रहना। ऐसा नहीं है कि आज ये शुरू किया, अब कई लोगों को देखते हैं वो एक कोर्स शुरू करते हैं, उसके बाद 2-4 पारे पढ़ के, नहीं अब हमसे ये, हम इतनी छुट्टियां हो गई बीच में, अब हम जा रहे हैं कहीं और शुरू कर दिया, फिर वहां से भी थोड़े दिन बाद फिर तीसरी जगह शुरू, कहीं पे भी वो टिकते ही नहीं है, हर जगह से फिर दूसरी जगह, दूसरी तीसरी जगह, चौथी जगह। ये कोई पसंदीदा बात नहीं, ये बेसब्री। सबर होता है जम जाना, अल्लाह ताला की इतहात पे जम जाना। जब आप एक नेकी शुरू करें तो उसके ऊपर जमे रहें, ये नहीं कि आज तो कर लिया उसके बाद 4 दिन बाद फिर जोश खत्म हो गया फिर उसके बाद कहा छोड़ो। हिजाब लेना शुरू कर लिया आज किसी जगह पे, सुना था कोई लेक्चर सुन लिया तो शुरू कर लिया, थोड़े दिन बाद वो पीछे जाना शुरू हो गया और एक दिन बिल्कुल ही खत्म हो गया। ये क्या है, ये सबर वाली नहीं चीज है। सबर होता है दवाम। तो हमें ये शऊर दिलाया गया कि सबर करना, तो इस जिंदगी में सबर के बहुत से मौके आएंगे। तुम जमे रहना, तुम कायम रहना दीन पे, छोड़ना देना। लोग बातें बनाए हम छोड़ छाड़ के बैठ जाते हैं, लोग कट ऑफ कर दें हम जो है ना बिल्कुल ही खैर बात कह देते हैं। यही तो मकाम आते हैं सबर के, वरना हम अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, हमें कौन सा कोई हजरत खब्बाब की तरह कोयलों पर लटा रहा है या हजरत बिलाल की तरह तपती रेत के अंदर पत्थर सीने पे रख। यही सबर के मौके ना, किसी ने कुछ कह दिया, किसी ने मजाक उड़ा दिया, किसी ने कुछ कमेंट्स दे दिए, या दोस्त हैं वो कट ऑफ हो गई, तो हमसे तो इनपे भी नहीं सबर होता, हम बर्दाश्त ही नहीं कर पाते। तो सबर है बर्दाश्त कर लेना। हम कहते हैं असल में ये नहीं जी मेरा फ्रेंड सर्कल है, अब उन्होंने मुझे छोड़ दिया तो चलो अब मैं तो नहीं इस तरह फिर दीन पे इतना ज्यादा चल सकती, क्योंकि वो सारों ने मुझे छोड़ दिया, अब मैं क्लासेस ही छोड़ देती क्योंकि इनकी वजह से ही वो मुझे छोड़े हैं ना। वो तो क्या आपको छोड़ते, उनसे पहले आपको कहना चाहिए था कि अगर आपको मेरा अल्लाह की तरफ आना पसंद नहीं तो मैं आपको छोड़ती हूं। हम इसका गम मनाते रहते हैं कि वो मुझे छोड़ गए। ये क्या दीन के ऊपर सबात है, ये क्या जमा हुआ है। अल्लाह के कलाम से दूरी को हम पसंद कर लें, लेकिन लोगों से, दोस्तों से जुदाई को पसंद ना करें। सोचे कितना घाटे का सौदा है। हमसे तो तिरछी निगाहें बर्दाश्त नहीं हो सकती। एयरपोर्ट पे अगर हमें थोड़ी देर खड़ा रखना पड़े क्योंकि मैंने हिजाब लिया, क्योंकि मेरा मुसलमानों वाला नाम है, तो हमसे बर्दाश्त नहीं होता। हम बस इतने बेसब्र होते नाम ही चेंज कर लेते। तो सबर के तो मौके बहुत आने हैं, और कुर्बे कयामत में तो बहुत सबर चाहिए होगा, क्योंकि दीन पे जमना मुश्किल हो जाएगा। कभी घर बार छोड़ने पड़ेंगे, कभी कहीं और तरह की हिजरतें करनी पड़ेंगी, कोई पसंदीदा काम छोड़ने पड़े, हो सकता है कोई जॉब छोड़नी पड़े, कोई बिजनेस छोड़ना पड़े। इसके लिए भी सबर चाहिए ना कि मैंने ये बिजनेस नहीं करना क्योंकि इसमें अल्लाह की नाफरमानी है, ये हराम है। तो ये सबर की चीजें हैं, ये सबर के मकामात है। मैंने आपको जगह बता रही हूं, क्योंकि जब सबर सबर कह दिया उसके बाद हम समझ तो आई ना हमें कि सबर करना किस पे। मुसीबतों पे सबर तो हमें समझ आती है कि गम आए, परेशानियां आए, मुसीबतें, उनमें भी सबर करना, लेकिन दीन पे भी तो सबर करे ना, कि दीन को नहीं छोड़ना। चाहे कोई भी कितनी भी अजियत दे, मुसीबत आए, हालात खराब हो जाएं, सबर करना, दीन को नहीं जाने देना हाथ से, अल्लाह की इताअत पे सबर करना। गुनाह छोड़ने पड़े, मेरे बड़े पसंद के हैं ये काम, मैं हमेशा से करती आ रही हूं, अब मेरी आदत बन गई, लेकिन अब पता चला ये गुनाह है
छोड़ दे उसको, ये सबर है। तो ये जो सबर करेंगे ना ऐसा, उनके लिए है ये बाला खाने वाला, रब्बी में तवक्कलून, और अल्लाह पर तवक्कल करने वाले। देखिए ना, जब हालात खराब होते हैं सबर इंसान करता है, तवक्कल है जो उसकी मदद करता है सबर करने में। कि तवक्कल इंसान कहता मेरा अल्लाह पे भरोसा, मेरा अल्लाह मेरा अजर जाया नहीं करेगा। अगर आज मुझे कोई चीज छोड़नी पड़े अल्लाह की खातिर, तो मेरा अल्लाह इसका अजर जरूर देगा, मैंने खालिस अल्लाह के लिए छोड़ी है। शैतान बड़े वसवसे डालता है तवक्कल में, आगे कहता है इसका क्या मिलना, अल्लाह ताला को तुम्हारे कोई इस चीज की जरूरत है, इससे क्या फर्क पड़ता है, वो सारी दुनिया ही कर रही है, नहीं अल्लाह माफ कर देगा, नहीं तुम भी करते रहो। नहीं, तवक्कल ये है कि इंसान अल्लाह ताला से ये उसने जन रखे कि मुझे अल्लाह पे भरोसा है, वो मेरी मदद जरूर करेगा, वो मेरे टूटे फूटे अमाल को कबूल करेगा, वो मेरा आजज जाया नहीं होने देगा। तो मोमिन जो होता है ना, हर अमल में कॉन्शियस रहता है, ये मैंने ये खालिसतन अपने रब की खातिर किया ना, वो मेरा अजर महफूज कर लेगा, मेरा भरोसा है उस पे। तो ये लोग किसी और पे भरोसा नहीं रखते, अल्लाह पे भरोसा रखते। अल्लाहु अकबर। वकअय्यिम मिन दाबतिन ला तहमिलु रिज़्क़हा। और देखें, जब इंसान हिजरत करने लगता है ना, एक ये बात आती है, खाएंगे कहाँ से ना, वहां पे कोई जॉब नहीं है, पता नहीं बिजनेस को क्या स्टार्ट करेंगे, क्या करेंगे, कुछ पता नहीं है। अच्छा, जब हमने दुनिया की खातिर हिजरतें करनी होती ना किसी मुल्क में, तब नहीं हम ये सोचते, तब दुनिया मिल रही होती ना। लेकिन अल्लाह की खातिर हिजरत करते हैं तो शैतान बड़े वसवसे डालता है, खाएंगे कहाँ से। सबसे पहले खाने का एक आता है, जान के बाद। तो कहा गया कितनी जानवर है, ला तहमिलु रिज़्क़हा, अपना रिस्क उठाए भी नहीं फिरते, अपना रिस्क ले लेके नहीं फिरते। किसी बकरी को आपने देखा अपनी पूंछ के ऊपर, वो अपना गठरियां बांध के लेके जा रही हो अपने चारे की। किसी गाय भैंस को देखा हो, हर वक्त उठाए उठाए फिरती हूं। हाँ, कहीं देखा आपने, कोई शेर को देखा हो, भेड़ियों को देखा हो, भाई अपने अपने रिस्क लेके फिर रहे हैं भाई, कि कल को भी तो खाना है। अल्लाह यरज़ुकुहा, अल्लाह रिस्क देता है उनको भी, वह इयाकुम और तुम्हें भी, वह वो समी वाला नहीं, और सुनने वाला जानने वाला। आप देखें ये आयत पढ़नी कितनी आसान है, लेकिन इस आयत पर ईमान, यकीन, दिल का ठुक जाना, ये बड़ा मुश्किल है। इसलिए कि बार बार इंसान को होता है, हाय ये हो गया तो फिर क्या होगा, मेरी जॉब का क्या बनेगा, हाय मेरी जॉब चली गई तो क्या होगा, बॉस नाराज होगा तो क्या हो गया, मैंने अगर उनको कह दिया कि मुझे नमाज भी पढ़नी है यहाँ पे, तो वो मुझे नौकरी से निकाल देंगे तो क्या होगा, खाएंगे कहाँ से, खाएंगे कहाँ से, खाएंगे कहाँ से। हर वक्त जिंदगी में यही एक रहता है, खाएंगे कहाँ से। तो अल्लाह ताला ने बता दिया, जानवरों की बात बता के, जानवर तो बेचारे बिल्कुल ही एक सादा सी मखलूक है, तुम तो अकल वाले हो, वो तो बिल्कुल ही एक ऐसी मखलूक है, ना जॉब है ना कुछ ना कुछ, लेकिन देखो वो जखीरा तो नहीं करते, उठा उठा के तो नहीं फिरते, आज का आज खा लिया, कल का वो आज नहीं रखते, कहीं स्टोर करते ही नहीं है। कौन सा शेर स्टोर करता है गोश्त को, हम तो फिर भी अपने फ्रीजरों में करते हैं। आज भी उठ के देख लें अपने घर के अंदर, हम अपनी पेंट्रीज को चेक करें, कम अज कम महीने भर का तो राशन पहले ही मौजूद होता है, फिर भी हमें ये डर रहता है, हाय खाएंगे कहाँ से। क्योंकि जानवरों को देखो, परिंदों को देखो, मछलियों को देखो, और कीड़े मकौड़ों को देखो, वो जिनकी फितरत में स्टोर करना नहीं होता, फिर उनको रोज कौन खिलाता है, वो जो अपना रिस्क उठाए नहीं फिरते, उनको कौन पिलाता है। इंसान कितना बेशऊर है, वो समझता है मैंने जमा किया, मैंने आज का भी करना है, मैंने कल का भी करना है, मैंने अपने बुढ़ापे का भी करना है, और मैंने अगले 100 साल का भी जमा करना है, क्योंकि मेरी जो 7 पुश्ते हैं उनको भी मैंने ही खिलाना है, उनके लिए भी प्लॉट छोड़ के जाऊं, उनके लिए भी घर छोड़ के जाऊं, उनके लिए भी कारोबार छोड़ के जाऊं, उनके लिए भी ये सब बैंक अकाउंट छोड़ के जाऊं, जायदादें छोड़ के जाऊं, इतना बना के जाना है, वो 7 पुश्ते मेरी आराम से खा ले। यकीन जाने, आंखों देखी, मैं आपको बात बता रही हूं, ऐसे लोगों को भी मैंने देखा है,
किसी के तजुर्बे किसी नहीं बता रही, अपनी आंखों देखी इबादत आती हूँ। ऐसे लोगों को भी देखा है कि बाप फौत हो गए और किराए के मकान में रहते थे और आज वो बिलियनियर है। किराए के मकान में रहते थे, बाप फौत हो गए, वो बच्चे थे और आज माशाल्लाह उनका कारोबार कहां से कहां है। और ऐसों को भी देखा यकीन कि बाप मिलोनर्स थे और आज बेटे जकात के ऊपर है। ऐसे को भी देखा। तो हम जो ये समझते हैं ना कि हम अपना भी हमने बना के जाना है, तो अपने बच्चों का भी हमने ही बना के जाना है। क्या तवक्कल है हमारा फिर अल्लाह पर। अच्छा, इस मामले में आप ये देखें इन्हें गैर मुस्लिमों को, ये आज की खाते हैं कल की नहीं इनको फिक्र, ना ये अपने बच्चों के लिए कुछ ऐसा करके जाते हैं। ये हमारी ये बनिए वाली सोच हमारी है, जोड़ लो जोड़ लो, इनके लिए भी जोड़ लो, उसके लिए भी जोड़ लो, इसके लिए भी जोड़ लो, कोई खर्च करना ही नहीं, ना अपने ऊपर करना ना अल्लाह के रास्ते में करना, खत्म ना हो जाए, कल के लिए संभाल के रखो। कल का पता है कि कल रहना है इस दुनिया में या नहीं, बुढ़ापे का संभाल के रखो, उनका कुछ भी नहीं पता। आपके सामने कोविड में कितने लोग दुनिया से चले गए, कितनी प्लानिंग उन्होंने भी की होंगी, उनको क्या पता होगा ऐसी एक वबा आएगी तो इस तरह हम चले जाएंगे। तो हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शख्स भी जब तक अपना रिस्क पूरा नहीं कर लेगा हरगिज नहीं मरेगा। तो फिक्र ना करें, जितना रिस्क हमें मिलना है ना उसने मिलके रहना है, वो कहीं नहीं जाता, वो रिस्क हमारा पीछा करेगा। वो निवाला जो आखिरी है ना, जो हमारा इस दुनिया में लिखा हुआ है, वो जब तक हम खा नहीं लेते हम मरेंगे भी नहीं, फरिश्ते भी तब तक जान नहीं निकालेंगे जब तक वो आखिरी निवाला ना खा ले या वो पानी का घूंट ना पी ले। लेकिन फिर भी हमें कितनी बेवसाई है, कितनी हमें अपने अंदर बेचैनी होती है कि हाय खाएंगे कहां से, हाय खाएंगे कहां से, ये ख्याल रहता है। यस, ये भी सबर होगा ना कि जब इंसान को रिस्क मिलने में कहीं देर लगे तो वो हराम रास्ते पे ना चल पड़े, ये भी सबर होगा। तो अल्लाह ताला रिस्क देता है, वला इन सअलतहुम मन खलक समावाती वल अर्द वसखर शम्स वल कमर, अगर तुम इनसे पूछो कि किसने पैदा किया आसमानों को और जमीन को और मुसखर किया सूरज और चांद को, मुसखर करने का मतलब क्या, तुम्हारे काम में लगा दिया, इंसानों के काम के लिए लगा दिया, तो वो क्या कहते हैं, लयकूलुन्नल्लाह, तो वो कहते हैं अल्लाह, फअन्ना युफकून, फिर वो कहां से फेरे जाते हैं। अब पता है कि एक बुक में पढ़ रही थी जिसमें उन्होंने ये बताया है, मुझे राइटर का नाम नहीं पता, यानी पुराने ही कोई है, जिसमें उन्होंने ये बताया कि आज के मुशरिक और पहले मुशरिकों में क्या फर्क है। अगर मुशरिक तो मुशरिक है, लेकिन फिर भी एक एनालिसिस किया गया कि जो पहले का मुशरिक था वो आज के मुशरिक से बहुत हद तक बेहतर था। आज के मुशरिक को अगर आप यही सवाल करें तो शायद वो कोई और जवाब दे, लेकिन पहले का मुशरिक कहता था, यानी वो अल्लाह ताला को रब मानता था कि मालिक वो है, चलाने वाला वो है। आज का मुशरिक तो ये भी छोड़ गया, ठीक है। और एक और भी बात बताऊंगी जो इस सबक में आगे आ रही है, जो इसकी वजह से आपको पता चलेगा कि पहले के मुशरिक में और आज के मुशरिक में भी फर्क है। आज का मुशरिक कहता है कि बेटा भी ये पीर साहब देते हैं, ये कब्र वाले देते हैं, आसमान और जमीन को तो पता नहीं किसके ही नाम लगा देते हो, लेकिन बेटा भी यहीं से मिलता है, औलाद भी यहीं से मिलती है, रिस्क भी इन्होंने देना है, इनकी करम नवाजी से ये सारे शहर को रिस्क मिल रहा है। ये मैंने किसी के मुंह से सुना, जहां पे एक मिजार था तो उन्होंने कहा इनकी वजह से मिल रहा है। कराची में भी वो कहा जाता है ना, इनकी वजह से समंदरों से वो जो तूफान है वो इनकी वजह से रुके हुए। तो आज का तो मुशरिक ये नहीं कहता कि अल्लाह है, वो कहता है यही देते हैं, हम खाते पीते इनके दम से हैं, इनके सदके हैं। फन्ना युफकून, तो कहां से वो फेरे जाते हैं, इनको समझ नहीं आती जब कहते हैं अल्लाह तो फिर उसके बाद इबादत अल्लाह की क्यों नहीं करते, इबादत में औरों को शरीक क्यों कर लेते हैं। अल्लाह यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशा मिन इबादी व यक़दिरु लह,
अल्लाह जिसका चाहता है रिस्क कुशादा करता है और जिसका चाहता है तंग कर देता है, जिसका चाहता है फैला देता है। यानी रिस्क का मामला खालिसतन अल्लाह के हाथ में है, तुम्हें इतना परेशान होने की जरूरत नहीं रिस्क के मामले में। जिसका चाहे उसको जरूरत के मुताबिक दे, जिसका चाहे उसकी जरूरत से भी ज्यादा दे दे, उसकी उसकी मर्जी। इसके अंदर यानी वहां चले जाते तो हमें भी ये मिल जाता, हम भी अमेरिका पहुंच जाते तो हमें भी आज खुशहाल होते, या ये जॉब कर लेते, ये कारोबार कर लेते, या इस कारोबार को ना छोड़ते, या देखो लोगों ने हराम के पैसे से कितना कुछ बना लिया, हमें तो बस हलाल के अंदर ही बस इसके पीछे चिपके रहे और देखो आज हमारे पास कुछ नहीं है, और देखो लोगों ने फलां जगह इन्वेस्टमेंट की और इसको देखो, वो जो उसने इन्वेस्टमेंट की ना वो इसलिए नहीं कि उसकी इन्वेस्टमेंट बड़ी अच्छी थी, वो ये थी कि अल्लाह ने उसको रिस्क कुशादा देना था, वो यहां ना करता कहीं और भी कर लेता तो भी उसको मिल जानी थी। अब्दुर्रहमान बिन औफ फरमाते हैं अल्लाह की कसम मैं मट्टी में भी हाथ डालता हूं तो सोना हो जाती है। तो ये उसकी बड़ी अकलमंदी, या कारून की तरह ये समझने लगे जी बड़ी समझदारी, बहुत अकलमंद, देखो उसने ये इन्वेस्टमेंट की, देखो उसने कहां से क्या बना लिया। अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं मैं मट्टी को भी हाथ लगाता हूं सोना बन जाती है। तो वो बंदा कहीं भी इन्वेस्ट करता, अल्लाह ने उसको देना था तो उसको दे दिया। इस तरह का अकीदा क्यों नहीं है हमारा, हमें ये क्यों लगता है कि हमारे हाथ में है या उसके हाथ में है या उसके हाथ में। इसीलिए तो फिर हम ऐसे लोगों के साथ चिपकते हैं कि अब हमें भी कुछ यहां से मिल जाए। जब हमारा ये ईमान हो कि अल्लाह देता है, उसी अल्लाह ने उसको दिया, वही अल्लाह मुझे देगा, तो ये प्रॉब्लम नहीं होंगी। अब्दुर्रहमान बिन औफ देखे हिजरत करके आए हैं, लुटे पुटे आए थे मुसलमान, कुछ भी नहीं था हाथ में, अल्लाह ताला ने फिर उनको कितना कुछ नवाज दिया, अब उनको जरूरत भी नहीं रही अंसार की चीजों की। तो ऐसा नहीं है, ये वो बिल्कुल होमलेस थे, वो कुछ भी हाथ में ना था, तब भी अल्लाह ताला ने कितना उनको जिंदगियों में दिखा दिया, खजानों के ढेर उनके सामने होते थे, कितनी फतूहात हुई, पूरी मस्जिद में खजाने बिखरे पड़े, कैसे कैसे जवाहरात और कैसे कैसे खजाने दूसरों की वहां तक पहुंच गए। तो ये हम समझते हैं कि पता नहीं हमारे हाथ में है या उसके हाथ में है या इस कंपनी के हाथ में है, नहीं ये अल्लाह के हाथ में ना। कुछ तरीके बता दिए, जैसे आप ससलम की फराक हो, उसकी उम्र दराज हो, उसको चाहे सिला रहमी करें, तकवा का एक बता दिया, एक कुछ चीजें मैंने आपको बयान की थी जिनसे अल्लाह ताला की तरफ से रिज़्क़ के दरवाजे खुलते हैं। असबाब आप जरूर इख्तियार करें, कोशिश जरूर करें, तवक्कल इसी चीज का नाम है कि आप असबाब इख्तियार करें फिर अल्लाह पे भरोसा करें। ये नहीं अब अल्लाह ने जितना देना होगा बस दे देगा ना, तो अब मुझे कुछ कोशिश करने की जरूरत नहीं है। क्या पता है जिसको अल्लाह ताला इतना दे रहा है वो इसलिए दे रहा हो कि उसकी आजमाइश करनी हो इसमें, क्या पता अल्लाह ताला किसी को दे रहा है तो इसलिए दे रहा हो कि उसके अंदर अल्लाह ताला उसको डाल के और फिर उसको कुफर से बचाना चाहता है, वरना वो शायद कुफर की तरफ चला जाता, शायद वो हराम कामों की तरफ चला जाता। जिसको अल्लाह ने तंग दिया तो हो सकता है इसलिए दिया कि उसको आजमा ले इसने, और हो सकता है इसलिए दिया हो कि अगर इसको अल्लाह ने ज्यादा दे दिया तो नाफरमान हो जाएगा। इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, अल्लाह ताला हर चीज को जानने वाला है, उसको पता है कि इसको कितना देना है। मेरी और आपकी सजेशंस की जरूरत नहीं, इसको तो इतना मिलना चाहिए था, हाय वो बेचारा, हाय वो तो उसको इतना, इसके साथ क्यों ऐसा हो गया, देखो उनके पास तो अफ्रीका में वो बेचारे पानी को तरस रहे, हाय उनको क्यों नहीं मिला हुआ, इनको क्यों इतना मिला हुआ। तो ये मुझे और आपको फैसला करने की जरूरत नहीं है। काफिर थे ना वो कहते थे कि नबूवत हमें मिलनी चाहिए थी, इनको क्यों मिल गई। ये अल्लाह का रिस्क है, रिस्क सिर्फ ये रोटी पानी नहीं होता, रिस्क सारी जो नेमते हैं वो रिस्क है। नबूवत भी एक बहुत बड़ा अल्लाह ताला की तरफ से फजल था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, तो अल्लाह ताला ने उनको मना कर दिया कि अल्लाह ताला आपके मशवरों के ऊपर नहीं फैसले करता, वो उसको खुद पता है। इसी तरह रिस्क का मामला, मुझे और आपको सजेशन देने की जरूरत नहीं, या मुझे किसी से जेलस होने की जरूरत नहीं इसको क्यों मिला हुआ, क्योंकि ये किस चीज पे हम जेलस हो रहे, अल्लाह के फैसले पे। हमें लगता है कि अल्लाह ताला का फैसला नऊज़ुबिल्ला गलत था, इसको क्यों दिया, इसको मिलना नहीं चाहिए था, ये किसका फैसला कि उसको मिला, अल्लाह का फैसला। अब रिस्क के अंदर देखें आप ये सारी चीजें आ जाती हैं, नेमतें जितनी भी हैं, माल भी है,
या हुस्न व जमाल है, शक्लें सूरतें हैं, ये सारी रिस्क ही है ना। ताकत है, कुव्वत है, सेहत है, ये सब रिस्क है। तो इसके मामले में हम नहीं फैसला कर सकते, ये वो बेहतर जानता है, उसके ऊपर छोड़ दें। वला इन सअलतहुम मन नज़ल मिन अस्समाइ माअन फअहया बिहि अल-अर्ध बादा मौतिहा लयकूलुन्नल्लाह। अगर तुम इनसे पूछोगे ना कि किसने आसमान से बारिश बरसाई, किसने जमीन को जिंदा किया उसकी मौत के बाद, तो कहेंगे अल्लाह ने। यानी इस चीज को मानते हैं, कुल अल्हम्दुलिल्लाह कह दीजिए, सब तारीफ अल्लाह की है। चलो इतना तो तुम मानते हो ना, तो फिर लेकिन बल अक्सर हम ला या अकलू, लेकिन अक्सर उनमें से अकल ही नहीं रखते, अक्सर को समझ ही नहीं है, फिर भी इबादत किसी और की करने चल देते हैं, फिर भी उस वक्त जब माथा टेकने की बारी आती है तो किसी और दर पे पहुंच जाते हैं, फिर ये भूल जाता है कि हमने तो ये कहा कि अल्लाह ही है। और इस दुनिया की हकीकत क्या है, वमा हादिहिल हयातुद दुनिया इल्ला लहव व लाइब, और इस दुनिया की हकीकत इसके सिवा कुछ भी नहीं है कि ये लहव और लाइब है। अमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर भी है कि दुनिया की जिंदगी सिर्फ धोखे का सामान है। अच्छा, माँ जब पहले कह दिया ना, तो अब इसका मतलब है और कोई भी चीज नहीं। जितनी भी हमारी डेफिनेशन है ना दुनिया की जिंदगी के बारे में, वो सब पीछे हो गई, कुछ भी नहीं है उनमें से कोई भी, सब चीजें की नफी हो गई। सिर्फ क्या है हयात दुनिया, लहव और लाइब। क्या होता है लहव? लहव का मतलब वो काम जो इंसान को अपने अंदर इतना मशगूल कर दे, इतना आप उसमें यानी बिजी हो जाए कि आप को जो अहम काम है उससे गाफिल कर दे। अलहाकु मुत्तकासुर, कसरत की चाहत ने तुम्हें गाफिल कर दिया, गफलत में डाल दिया। तो ये यानी कोई आप, अच्छा इसकी एग्जांपल ऐसे समझे, मसलन आपका एग्जाम है तो आप बैठे खेल रहे हैं, अब क्या है ये एक जो इंपॉर्टेंट काम है उसको छोड़ के, उससे गाफिल होके आप इस गेम के अंदर मशगूल हो गए, इसने आपको मशगूल कर लिया, ये है लहव। और जो लहव काम होता है ना वो इंसान को बड़े मकसद से, आखरत से दूर करने वाला है। और लाइब क्या है? बेकार काम, बेमकसद काम, जिसको हम कहते हैं ना खेल, खेल तमाशा। खेल तमाशे को भी कभी कोई सीरियस लेता है? खेल खेलते हैं और उसके बाद क्या होता है, जब खेल खत्म हो जाता है तो सब उठ के चले जाते हैं, उसके बाद क्या है? कुछ भी नहीं। उसका हासिल क्या? कुछ भी नहीं। खेल खेल कभी भी हमेशा का नहीं होता, खत्म हो जाता है। सुबह को अगर शुरू होगा शाम को खत्म हो जाएगा, ज्यादातर यही होता है। इसी तरह खेल की कोई ऐसी वैल्यू नहीं होती कि इंसान जो है ना वो खेल के पीछे अपना पूरी जितनी जिंदगी का सरमाया था सारा खेल के पीछे लगा दे, ऐसा भी नहीं होता। तो ये दुनिया की जिंदगी ऐसी है, ये तो लाइब है, ये तो लहव है, फिर हम क्यों इसके पीछे अपनी जवानियां लगा रहे हैं और अपना पैसा लगा रहे हैं और अपना सब कुछ इसको ही दे के रखा हुआ है? खेल और तमाशे में मशगूल रहना भी बच्चों का काम होता है ना। जो बड़े होते हैं वो आके बच्चों को क्या कहते हैं, क्या तुम खेल में लगे हुए हो, अपना वक्त जाया कर रहे, ऐसे कहते हैं ना, खेल है ये तो, क्यों अपना वक्त जाया करते हो? इसका मतलब खेल एक बेकार सा काम होता है, अकलमंदों का काम थोड़ी होता है। जब अकल आ जाती है फिर इंसान कहता है इसमें टाइम क्यों वेस्ट करूं। तो ये दुनिया ऐसी है, यानी इसके अंदर इंसान अपनी जिंदगी जो लगा रहा है लाइब के अंदर और लहव के अंदर, क्योंकि दुनिया की जिंदगी ये है, अब समझ लेना ये है दुनिया की जिंदगी। लहव है, अपने अंदर इतना मशगूल कर लेती है कि जो अहम चीज है यानी आखिरत है उससे गाफिल कर देती है। लाइब है यानी बेकार है, शॉर्ट टर्म है, ऐसी चीज है जिसके कोई अकलमंद होगा तो उसको कोई अहमियत नहीं देगा। बेवकूफों की बात होती है कि वो उसके अंदर ही लगे हुए। अब एक एक बच्चा, एक स्टूडेंट है, उसका इम्तिहान है। अब जैसे हमारा आखरत में एक इम्तिहान है ना, ये दुनिया का में रहते हुए हमारा ये इम्तिहान हो रहा है। अब उसके पास टाइम है अपने इम्तिहान की तैयारी करने का और वो क्या करता है, खेल में लगा हुआ, तो उसको बेवकूफी कहेंगे? तो ये दुनिया भी, सारी दुनिया की जिंदगी अगर इन्हीं कामों में लग जाए
कि जैसे एक बच्चा, वो देखे अपने बीच के किनारे बच्चे मट्टी के घरोंदे बनाते, आखिर में क्या रह जाता है, वो तो ऐसे गिर जाते हैं, उनके ऊपर कोई पैर रख देता है वो खत्म हो जाते हैं, वो बड़े शौक से उन्होंने बनाए होते हैं। ये है दुनिया की जिंदगी कि इंसान कमाता रहता है, यहाँ पे भागता रहता है भागता रहता है, और इन द एंड थकन के अलावा कुछ नहीं उसको हासिल होता, खाली हाथ चला जाता है। इतना कमाया कुछ ले तो जाओ अब, नहीं खाली हाथ जा रहे। कैसी ये बात है ना। तो जब किसी को दुनिया की जिंदगी की हकीकत समझ आ जाए और इस पे यकीन हो जो कुरान कह रहा है, तो तर्ज अमल बदल जाता है। यकीन करें, मसरूफियात बदल जाती हैं, दुनिया को बरतने का तरीका बदल जाता है। बड़ी से बड़ी किसी की चीज है ना, वो बड़ी नजर नहीं आती। ये माल और दौलत, इनसे आंखें जो है ना वो खीरा नहीं होती, इनसे इंप्रेस होके इंसान नहीं बैठ जाता, कुछ नहीं फर्क पड़ता उसको। फिर जेलसीज खत्म हो जाती है कि ये क्या है, ये तो लहब और लाइब ही है ना। और देखो इंसान कमाते कमाते थक थक के चूर हो जाता है, जब बूढ़ा हो जाता है करने को कुछ नहीं रह जाता, और बीमारियां और कमजोरियां मुंह खोले उसकी तरफ बढ़ने लगती है ना, और उसको मौत नजर आने लगती है, तब उसको अच्छी तरह समझ आ जाता है कि इस दुनिया की हकीकत क्या है। मैंने ऐसे कुछ पेशेंट्स से बात की हुई है जो कि बिल्कुल यानी बिल्कुल आखिरी स्टेज पे थे अपने कैंसर के, बिल्कुल आखिरी स्टेज पे, उनको पता था कि अब नहीं हमने बचना। कभी ऐसे किसी मरीज से दुनिया की हकीकत पूछ के देखें, वो आपको बिल्कुल सच बताएगा। हम तो ड्रीम वर्ल्ड में रहते हैं ना, तो हमें तो इस दुनिया, ये लहव है, इसके अंदर हमने अपने आप को ऐसा मशगूल किया हुआ कि हम गाफिल हैं इस वक्त बिल्कुल। लेकिन उस बंदे को ना बिल्कुल अच्छी तरह समझ आ जाती। वो कहते हैं, वो ऐसे लोगों की जुबानी ये बात है, कहते हैं कुछ भी नहीं है ये दुनिया, कुछ भी नहीं है ये दुनिया। वो बात उसको समझ आ गई क्योंकि अब उसने देख लिया कि ये दुनिया वाकई क्या थी। अब उसके जाने का वक्त आ रहा है, उसको पता है कि मैं खाली हाथ अब जाऊंगी, कुछ भी नहीं यहां से ले जा सकती, वो सारी मेहनतें वो सारी थकने वो सारा कुछ यही रह गया, सब सामान यही पड़ा रह गया, इसको कमाने की थकन के सिवा कुछ भी नहीं मिला। कितना बड़ा खसारा है ना कि अगर एंड पे जाके ये पता चले कि ये तो लहव और लाइब था, ये तो बेकार था सब कुछ जिसमें मैं पड़ी रही, ये तो कम अकल होगा काम था जिसमें मैंने अपना वक्त जाया कर दिया, ये थोड़ी देर का दिल बहलावा था। देखिए खेल के अंदर थोड़ी देर को दिल बड़ा बहलता है, जितने लोग खेल रहे होते हैं या उनको देख रहे होते हैं कितने उस वक्त एक्साइटेड होते हैं, लेकिन जो ही खेल खत्म होता है फिर क्या होता है, सारे अपने अपने लग जाते हैं, याद भी नहीं रहता कि क्या था उस टाइम के अंदर, कितनी बड़ा मजा आ रहा है और बड़े फन हो रहा है। जितनी देर इस दुनिया के अंदर रहते हैं फिर इंसान बड़ा एंटरटेन हो रहा है, बड़ा वो महजूज हो रहा है इससे। दुनिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मीठी भी है सरसब्ज भी है, वाकई इतना इसमें इंसान मजा कर रहा होता है, उसका दिल तो नहीं चाहता कि कभी खेल खत्म हो, लेकिन खेल को तो एक दिन खत्म होना होता है, वो फिर जल्दी खत्म हो जाता है। और लेकिन चूंकि वो लहव में था, गाफिल था अपनी आखरत से, इसमें ही मशगूल था, तो अब कुछ भी नहीं उसके हाथ में। अल्लाह, तो उसे दुनिया की जिंदगी कुछ भी नहीं सिवाय खेल तमाशे के। ऐसे ही है जैसे कोई किसी ड्रामे में कोई रोल प्ले करे और ड्रामा खत्म, घर वापस आ गया तो रोल भी खत्म हो गया, ना कोई अब शहजादा रहा, ना कोई डॉक्टर रहा, ना कोई करोड़पति रहा, ना कोई अमीर ज्यादा रहा, ना कोई मरीज है अब और ना ही कोई सेठ साहब है अब, तो फिर क्या है, ये दुनिया दिल लगाने की जगह नहीं है, ये ऐशो इशरत की जगह नहीं है। दुनिया पास हो ये बुरा नहीं है, मगर इसके साथ मोहब्बत करना बुरा है कि यहाँ की चीजों, यहाँ के घरों, यहाँ के बिजनेसेस, यहाँ की प्रॉपर्टीज, इनसे इतनी मोहब्बत हो जाए कि बंदा इसके पीछे सब कुछ ही लगा बैठे। ये जी लगाने की जगह नहीं है कि हम सारी अपनी सोचें बस इसके लिए ही डेडिकेट कर दें, सारी जिंदगी इसी दुनिया के नाम कर दें,
अपने सारे ख्वाब ड्रीम्स हमारे इसी दुनिया के साथ वाबस्त हो, हमारे गोल्स भी यहीं के हों, ये बन जाऊं, ये कर लूं, इतना कमा लूं, इतना बैंक में हो जाए, हमारी जवानियां इसके पीछे घुलती जा रही हूं, हमारा वक्त इसके पीछे जा रहा हूं, हमारा माल इसी में लग रहा हूं। जो इस दुनिया की हकीकत को पहचान लेगा उसके लिए फैसला करना बहुत आसान हो जाएगा। फैसले तो हम रोज करते हैं ना, वक्त कहाँ लगाएं, पैसा कहाँ लगाएं, हम अपने सलाहियतें कहाँ लगाएं, ये अपना इल्म कहाँ लगाएं, ये रोज हम फैसले करते हैं। लेकिन जब पता चल जाएगा ना, ये तो खेल तमाशा है, इसने तो खत्म हो जाना है, ये तो थोड़ी वक्ती थोड़ी देर की लज्जत है, इसके पीछे क्या अपना वक्त लगाऊं, क्या अपना माल लगाऊं, फिर वो इंसान जरूरत के तहत तो लगाएगा, इससे ज्यादा नहीं लगाएगा, जिसको समझ आ जाएगी कि जिंदगी खेल तमाशा है। अल्लाह अकबर। तो ये शराब की तरह है, जिसको प्यासा होता है ना उसको पानी समझता है और भागता है भागता है भागता है, जब वहां पहुंचता है तो वहां पे तो पानी ही नहीं होता। अब इसको पता चलता है ये तो शराब था, लेकिन अब क्या हुआ, सारी जिंदगी अब गुजर चुकी है, अब 80 साल का हो गया, अब तो वापस नहीं जा सकता, ना जवानी आ सकती है, ना जिंदगी आ सकती है, ना वो ताकत आ सकती है, ना वो हिम्मत है, अब ना वक्त बाकी रह गया, अब क्या वो शराब पे खड़ा हुआ। तो ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि हमारी जिंदगी की शाम जब हो तो हम एक शराब पे खड़े, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने हकीकत बता दी कि फिर ना कहना पता नहीं था, ये देखो ये है, फिर ना कहना कि हमें कोई बता देता तो हम भी इसको फिक्स कर लेते। तो पता चल रहा है इस आयत से कि दुनिया की जिंदगी में जवाल है, ये कितनी हकीर है और कितनी जल्दी खत्म हो जाने वाली है, तो खेल तमाशा है। बाकी इसका कंपैरिजन किया गया आखिरत से, वह इन दार आखिरत हयावान, आखिरत जो है ना वो है असल जिंदगी, इसका इस तरह से आप मीनिंग समझे, असल जिंदगी तो आखरत है, ये थोड़ी है असल जिंदगी। और अगर वहां के लिए कुछ भी ना हुआ हमारे पास तो फिर क्या, फिर तो खाली हाथ है चूहे, वो असल जिंदगी है, ये तो नकली है सब कुछ, ये लग रही है कि यही जिंदगी है और यही है और बस यही है और यही रहना है और यहीं पे कमाओ खाओ बरतो, नहीं असल वो है, ये नकली है। और इंसान नकली को असली समझ बैठा और इसी धोखे में सब कुछ इसी को खातिर लुटा दिया, और जब बूढ़ा हो गया तो पता चला कि तो मैंने गलत जगह इन्वेस्टमेंट कर दी है, मैंने तो बड़ा घाटे का सौदा कर दिया। लेकिन अब कहां से सरमाया लाए, अब तो आगे का वक्त है, असल जिंदगी तो अब शुरू होनी है, तो वो तो यहां पे हार गया असल जिंदगी में। लौकानु यालमून, काश के उनको ये बात का इल्म हो जाए। इसका मतलब है इल्म बड़ी चीज है, जब इल्म आ जाता है ना फिर इंसान ये घाटे के सौदे नहीं करता, फिर इंसान पहचान जाता है मैं क्यों यहां पे इन्वेस्ट करूं, हाँ ठीक है जरूरत का करूंगी, इससे ज्यादा नहीं, मुझे तो असल जिंदगी के लिए बनाना है। सूरह हदीद में अल्लाह ताला ने इस जिंदगी की हकीकत इतनी खूबसूरत है ना, वो आयत जो बयान फरमाई है आयत नंबर 20, कि यकीन रखो कि दुनिया की ये जिंदगी सिर्फ खेल तमाशा है और जेब व जीनत है, और तुम्हारा एक दूसरे पे फखर करना है और माल और औलाद में एक दूसरे पे कसरत को जाहिर करना कि मैं उस पे फखर करूं और मेरे माल ज्यादा और मेरी औलाद ज्यादा बड़ी जगहों से पड़ी हुई और बड़ी पोजिशंस पे। मैंने देखा है लोगों को एक स्टेज पे पहुंच जाते हैं, जब उनकी उम्र कुछ बढ़ जाती तो अब अपने पास तो ज्यादा कुछ नहीं होता, अब उनके सारे फखर और सारी बड़ाई की बातें सिर्फ औलाद के लिए, मेरा बेटा तो ऐसे करता है, मेरी बेटी तो ये, मेरे बेटे ने तो ऐसे कह दिया, उसने तो ये कर लिया, वो तो इतनी बड़ी पोजीशन पे पहुंच गए, सारा फखर इस पे। यानी उनकी जिंदगी की कामयाबी क्या होती है, बस औलाद हमारी बहुत बड़े ऊंचे किसी कामयाबियों पे दुनिया की पहुंच चुकी है, बड़े ओहदों पे पहुंच चुकी है, और माल हमारे पास बहुत है, यहां प्रॉपर्टी जी हमारा, वहां पे भी प्लॉट है, वहां पे भी ये। फरमाया जैसे बारिश है ना, उसकी उससे जो जरखेजी होती है वो किसान को कितनी पसंद आती है, फिर लेकिन वो हमेशा तो नहीं रहती ना,
वो खेती क्या होती है, वो फसल खुश्क हो जाती है, फिर तुम देखते हो वो जर्द हो जाती है, फिर तुम देखते हो एक दिन चूरा चूरा हो जाती है, हवाएं उसको उड़ाए फिरती हैं, उसकी कोई हकीकत नहीं होती। अल्लाह अकबर। और अल्लाह ताला ने फरमाया और आखरत में अजाब शदीद भी है और अल्लाह की मगफिरत और रजामंदी भी है। यानी तुम दोनों में से क्या चीज लेना चाहो, वो फिल आखरत अजाबन शदीद व मगफिरत मिन अल्लाह, दोनों चीजें वर इदवान, तुम इनमें से किस चीज का सौदा करना चाहते हो। व मल हयात दुनिया इल्ला मता और गुरूर, दुनिया की जिंदगी तो सिर्फ धोखे की पूंजी है और हम धोखे में हैं और धोखा खाते हैं रोज, लेकिन फिर इसी के पीछे भागते हैं, फिर यही हमें इंप्रेस करती है, फिर यही हमें अट्रैक्ट करती है और फिर हम इसी के पीछे हसरतें भरते हैं कि हाय मुझे नहीं इतनी मिली, उसको मिल गई। अल्लाहु अकबर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बड़ा ताज्जुब है उस पे, यानी बड़ी हैरत है उस बंदे पे जो दायमी घर की तस्दीक करने के बावजूद दुनिया के लिए कोशिशें करता रहता है। यानी वो कहता है कि हाँ जी आखरत है, हाँ जी वहां पे जन्नत है, हाँ जी जहन्नुम है, हाँ जी हिसाब किताब है, हाँ जी वहां पे ये, और फिर भी सारी उसकी कोशिशें दुनिया के लिए लग रही है। बड़ी हैरत है ऐसे बंदे पे। और वो हदीस जो मैं आपको हमेशा सुनाती रहती हूँ, ये ना समझे दोनों 100% मिल जाएंगे। फरमाया जो अपनी दुनिया से मोहब्बत रखता है, आप सल्लम ने फरमाया जो अपनी दुनिया से मोहब्बत रखता है और आपकी बात गलत नहीं हो सकती, फरमाया वो अपनी आखरत का कुछ ना कुछ नुकसान जरूर करेगा, और जो अपनी आखरत से मोहब्बत रखता है वो अपनी दुनिया का नुकसान जरूर करेगा। 24 ही तो घंटे हैं ना इसमें, या तो आप आखरत के लिए लगा दें या दुनिया के लिए लगा दें। आप अगर दुनिया के लिए जरूरत का लगाएंगे तभी आखरत के लिए कुछ बचेगा ना, और अगर आपने एक्स्ट्रा भी जो आपके पास था वो भी दुनिया के लिए लगा दिया, एक जॉब नहीं फिर अच्छा टाइम बच गया दूसरी कर लेती हूँ, दूसरी भी टाइम बच गया तीसरी कर लेती हूँ, इतना वक्त मेरे घर के कामों से निकल गया तो अब कोई बिजनेस स्टार्ट कर देती हूँ उसमें वक्त लगाती हूँ, आखरत के लिए फिर कब वक्त निकलेगा। कहीं पे तो इंसान कनात कर ले कि बस इतना काफी है, मुझे जरूरत का तो मिल ही रहा है ना, अब मैं बाकी अपना वक्त अपनी आखरत के लिए लगाऊं। माल है ना, आपका माल जरूरत के तहत तो आपके लिए पूरा हो रहा है, अब जरूरत से इजाफी है तो अब कहां लगाएं। मुश्किल ये पड़ जाती है हमारे पास जब एक्स्ट्रा आ जाता है हमें समझ नहीं आते हम लगाएं कहां, उसको ऐसा उड़ाते हैं कि जैसे आग लगा रहे हो, आग लगाते हैं अपने माल को अपने पैसे को, लेकिन अब कहीं तो खर्च करना है ना, कहीं तो लोगों को दिखाना है, तब भी ये नहीं करते कि जरूरत का तो मेरा हो गया ना, अब आखरत के लिए इस माल को लगा दूं, ये मेरे पास एक्स्ट्रा है। तो आप चाहे टाइम देख लें, चाहे माल देख लें, चाहे अपनी एनर्जी देख लें, हमारी जितनी दुनिया की जरूरतों से बच जाती है, आपको जरूरत पे लगाने से कोई नहीं रोकता, किसी ने नहीं कहा जरूरत पे बिना लगाओ जंगलों में चले जाओ, जरूरत के अलावा चलो आप जरूरत अपनी एक्सपेंड भी कर लो, उसके अलावा भी बहुत कुछ बचता है, लेकिन फिर भी इंसान की हेरस है कि मैं उड़ा दूं यहां लगा दूं वो कर दूं, लेकिन आखरत के लिए फिर भी ख्याल नहीं आता। अल्लाह अकबर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी से तो डरा करते थे, फरमाते थे मुझे तुम्हारे मुतल्लिक सबसे ज्यादा इसी चीज का तो खौफ है कि जब अल्लाह ताला तुम्हारे लिए जमीन की बरकतें निकाल देगा, तो पूछा गया जमीन की बरकतें क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुनिया की चमक दमक, दुनिया की चमक दमक अल्लाह तुम्हारे सामने कर देगा, फिर क्या होगा तुम्हारा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा एक सहाबी के साथ थे तो कूड़े के ढेर के करीब खड़े हुए, फरमाया ये दुनिया है, वहां पे गली सड़ी हड्डियां थी, वहां पे चीथड़े थे कपड़ों के, वहां पे यानी जानवरों की भी हड्डियां और यानी वेस्ट ह्यूमन वेस्ट जो था वो सब वहां पे था, तो ये वो कपड़े थे फरमाया जो लोग शौक से पहनते थे, और आज ये देखो इनका क्या हाल है, ये वो सवारियां थी जिन पे सवार होते थे वो हड्डियां बन के यहाँ पे पड़े, ये वो खाना है जो खाते थे कितने शौक से, ईट आउट करते हैं हम और खाने पीने के पीछे हम क्या क्या अपनी अपना वक्त कितना वेस्ट कर देते हैं, सिर्फ ये पकाओ वो खाओ वो खाओ, खानों के लिए हम कितनी कुर्बानियां देते हैं, वो खाने ये पड़े हुए ये ह्यूमन वेस्ट। अल्लाह पर ये है दुनिया, यही करता ना इंसान, खाता पीता पहनता है ये ओढ़ता है वो सवारियां हैं जिनके ऊपर फखर करता है, ये अंजाम।
अल्लाह अकबर। तो वाकई ये दुनिया जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बड़ी बड़ी यानी मीठी भी है, सरसब्ज भी है। इस पे जिसने तो जितना ज़रूरत है उतना लेके चला गया तो ठीक है। जो इसके अंदर ही, वो मक्खी की नहीं मिसाल किसी ने दी कि वो एक मक्खी थी, उसने देखा कि इतनी मीठी चीज़ पड़ी है, वो उसने कहा कि कितना मीठा है, थोड़ा और खाऊं, थोड़ा और खाऊं, थोड़ा और खाऊं। वो शहद था, उसकी टांगें चिपकती चली गई। उसने कहा नहीं, अभी भी नहीं मैंने जाना, और थोड़ा खा लेती। वो डूबती चली गई और आखिर एक दिन उसके अंदर डूब गई। ऐसे ही इंसान का हाल है, वो इसी दुनिया में जब और की तलाश में रहता है ना, तो इसमें ही गर्क हो जाता है, और आखिरत की जिंदगी तो पता नहीं कहाँ ही महव हो गई। उसका तो ख्याल भी कम कम आता है, जबकि वो ऐसी जगह है लहियल हयावान, जो जिंदगी है, असल जिंदगी है, जहां कोई मौत नहीं, जहां कोई जवाल नहीं, जहां कोई बुढ़ापा नहीं, जहां कोई बीमारी नहीं, जहां कोई जुदाई नहीं। अकलमंद वही है जो अपनी इस जिंदगी को जाया होने से बचा ले, ख्वाहिशात में इसको जाया ना करते, इतना यहां मशगूल ना हो जाए कि हमेशा की जिंदगी को भुला दे। फुजैल कहते हैं, अगर दुनिया सोने की भी होती, सारी की सारी सोना होती, तब भी फना हो जानी थी, तब भी फना हो जानी थी। यही काफी है इसके लिए। अव्वल तो सोने की है नहीं, फिर भी हम इसमें इतने गर्क हैं, मगर अगर सोने की भी होती तब भी फना हो जानी थी, बाकी नहीं रहनी थी, तो क्या फायदा इसका। इसकी वैल्यू अल्लाह के नजदीक कैसी है, मच्छर के पर के बराबर भी नहीं, इतनी सी भी अल्लाह ने इसको वैल्यू नहीं दी। लेकिन ये जो बात है ना, ये जल्दी हमें भूल जाती है, इसीलिए बार बार इसका इल्म लेना जरूरी है। इमाम गजाली कहते हैं ना, सबसे मुश्किल इल्म जो इंसान के अंदर नहीं ठहरता, वो यही आखरत का इल्म है, कि आखरत इम्पोर्टेंट है, आखरत इम्पोर्टेंट है। फ़ाइदा रकीबु, फिर जब वो सवार होते हैं फिलफुल्क कश्ती में, दावुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, फिर मुशरिकों की ये बात बताई गई कि फिर वो अल्लाह को खालिस होके पुकारते हैं। ये वाली वो आयत है जो मैं आपको पहले बता रही थी, कि उस वक्त का मुशरिक जब मुसीबत में पड़ता था तो खालिस होके अल्लाह को पुकारता था, कि अब उसको कर लगता था कोई सहारा नहीं। आज का मुशरिक फिर भी अल्लाह को नहीं पुकारता, फिर भी कहता है दाता साहब पे देख देते ना, फिर कहता है उन्होंने ही बेड़ी पार करनी है, फिर कहता है या खिजर मदद, या अली मदद। फलम्मा नज्जाहु मिनल बर्री इदाहुम युशरिकून, फिर जब हम निजात देते हैं उसको खुशी की तरफ, तब वो फिर शिर्क करने लगता, कहता है अब तो मैं बच गया। वो अल्लाह जो वहां पकड़ सकता है, वो उस खुशकी में नहीं पकड़ सकता। इसी तरह इंसान अपनी जिंदगी में, चलो हम कश्तियों में नहीं बैठते, और जिंदगी के मसाइल, जिंदगी में भी तो तूफान आते हैं। जब जिंदगी में तूफान आते हैं तो फिर कहीं हमारा भी यही रवैया तो नहीं, कि उस वक्त तो वजीफे भी चल रहे हैं, अल्लाह अल्लाह हो रही है, बैठे उठे लेटे अल्लाह को पुकारते हैं, दुआएं कर रहे हैं, ये कर। फिर जब अल्लाह उस मुसीबत से निकाल लेता है, मसले को हल कर देता है, तो फिर अब हमें और याद आ जाते हैं, ये फलां बड़ा अच्छा था, उसने बड़ा काम किया हमारा, और देखिये उसने ही फोन किया था तुझे काम हुआ। अब हम ठीक है, हम अल्हम्दुलिल्लाह हम बुतों को नहीं पूछते, लेकिन देखे ना फिर हमें और कितने लोग याद आने लगते हैं, कि वो भी हमारा सहारा बना, वो भी हमारा सहारा बना। सहारा तो एक अल्लाह ही है, उसने फोन किया, उसने काम बना दिया। देखिए वो ना कहता, वो बीच में ना पड़ता, तो ये काम नहीं होना था। हाय अल्लाह, अब अल्लाह के साथ कहां गई। पहले तो आप कह रहे थे अल्लाह तूने ही करना है बस, फलाना डॉक्टर ना आता तो ये ऑपरेशन नहीं होना था, इसने नहीं बचना था, यानी सारा कुछ फिर इन्होंने ही किया, तो अल्लाह तआला के साथ कहां गई, उसके आगे शुक्र गुजारे एहसान मंदी कहां गई। आपके तो दिल बिछते जा रहे हैं औरों के लिए, तो अल्लाह ताला फरमाता है उसके बाद शिर्क करने लगते हैं, यकफुरू बिमा आतैना हुम, ताकि वो नाशुक्री करें उस चीज की जो हमने उनको दी। यहां पे कुफर नाशुक्री के मानों में, कि अब नाशुक्री करनी इसको याद आ जाती, वली यतमत्ता हो, ताकि वो फायदा उठा ले यहीं पर, यहां पे मजे लूटे। अब अल्लाह याद ही नहीं है, अब कोई और ही मर्द पार्टी टाइम शुरू हो गया, अब वो ट्रीट इधर दी जा रही है उधर दी जा रही, सजदा शुक्र करने का भी मौका नहीं है, अल्लाह के रास्ते में देने का मौका नहीं है। वो सिर्फ हम देते पहले हैं जब मुसीबत आती है, जब मुसीबत टल जाती फिर कभी नहीं देते, कि हम शुक्राने के तौर पे दे।
فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ پس ان قریب وہ جان لیں گے جو یہ اس طرح اللہ کو بھلا دیتے ہیں. اَوَلَمْ يَرَوْنَا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا کیا بھلا انہوں نے دیکھا نہیں کہ بے شک انہوں نے حرم کو امن والی جگہ بنایا. وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ اور لوگ اس کے ارد گرد سے اچک لیے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس وقت بھی اس کو امن کی جگہ بنایا جب یہ لوگ شرک کرتے تھے, جب انہوں نے 360 بت یہاں پہ رکھے ہوئے تھے تب بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو امن کی جگہ بنایا ہوا تھا. کوئی ان کو ان کے قافلوں کو نہیں لوٹتا تھا, کوئی یہاں پہ حملہ نہیں کرتا تھا مکہ پہ, کوئی یہاں پہ قتل و غارت نہیں کرتا تھا, امن کی جگہ تھی یہ. افا بالباطل یؤمنون وبنعمت اللہ یکفرون پھر بھی تمہارا یہ حال ہے, تم باطل کے اوپر تو ایمان رکھتے ہو اللہ کی نعمت کا کفر کرتے ہو. اللہ کی نعمت کیا ہے؟ اسلام اللہ کی نعمت ہے, اللہ کے رسول اللہ کی نعمت ہے, یہ قرآن اللہ کی نعمت ہے, ان کا انکار کرتے ہو اور باطل, جبکہ اللہ نے کتنا بڑا تم پہ احسان کیا. الذین آمنوا من خوف اللہ تعالیٰ نے امن دیا تمہیں خوف میں, ہر کوئی خوف میں رہتا تھا, دوسرے قبائل میں کتنا خوف ہوتا تھا, یہ آرام سے رہتے تھے. تو اس اللہ کی نعمت کو نہیں پہچانتے, تمہارے شرک کے باوجود اس نے تمہیں یہ دیا. تو نعمت کا تقاضا کیا ہوتا ہے, نعمت کی ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے؟ جب آپ کو نعمت ملے تو شکر گزاری. یہ کیا کر رہے ہیں؟ نعمت کے بعد کفر, ناشکری. تو ہمیں دیکھنا چاہیے جب ہمیں نعمتیں ملتی ہیں تو ہم شکر گزاری کرتے ہیں یا نہیں, ہم اللہ کے آگے اور جھک جاتے ہیں یا نہیں, یا نعمت ملنے کے بعد ہم اور آپے سے باہر ہو جاتے ہیں اور بگڑنا شروع ہو جاتے ہیں. افمن اظلم ممن افترى على الله كذبا اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ کے اوپر ہی جھوٹ باندھے, او کذب بالحق یا جھٹلائے حق کو. ایک ہے اللہ پہ جھوٹ باندھنا, افترا غلط باتیں اللہ کے ساتھ منسوب کرنا, اللہ تعالیٰ نے مثلا یہ کلام نہیں اتارا, اللہ تعالیٰ نے تو یہ فرمایا, اللہ تعالیٰ نے تو یہ بات کہی, خود ہی بنا کے اللہ کے اوپر باتیں کرنا, یہ ہے افترا. اور ایک ہے جھٹلانا, اللہ کی بات کو جھٹلا دینا, قرآن کو جھٹلا دینا, نبی کو ہم نہیں مانتے. لما جا جب وہ آ جائے ان کے پاس, علی صفی جہنم مسپن للکافرین کیا جہنم ٹھکانہ نہیں ہے کافروں کے لیے؟ یقیناً ہے. یعنی اس کا مطلب ہے کہ یہ کفر ہے, اللہ کے اوپر کوئی بات چسپاں کر دینا جو اس نے نہیں کہی, اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے. ہم جیسے ادنا قسم کے لوگ بھی اپنے اوپر کوئی بات برداشت نہیں کرتے کہ کوئی ہمارے اوپر جھوٹی بات لگا دے کہ اس نے یہ کہا ہے اور ہم نے نہ کہا ہو تو ہم اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, تم نے کیسے کہہ دیا, میں نے کبھی یہ بات کہی تھی, کتنا ہمیں غصہ آتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کے اوپر ساری باتیں لگا رہے ہیں, جو دل کرتا ہے کوئی لگاتا جاتا ہے. ہاں اللہ تعالیٰ نے تو یہ کہا ہی نہیں ہے, یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ وہ لکھا ہوا ہے تم پڑھتے نہیں ہو, یہ اللہ کی وحی نہیں ہے, جھوٹ بات. تو یہ کفر ہے, یعنی افترا بھی کفر ہے, تکذیب بھی, اور دونوں کا انجام جہنم ہے. والذین جاہدوا فینا اور وہ لوگ جو مسلسل کوشش کرتے ہیں ہمارے راستے میں, آزمائشیں آتی ہیں, مشکلات آتی ہیں, مسائل آتے ہیں دین کے راستے میں چلنے میں, لیکن وہ کوشش کے ساتھ چلتے رہتے ہیں. اب کئی لوگ ہیں, کئی خواتین ہیں, ان کے گھر میں اتنی ان کے اوپر مشکلات ہیں, لیکن وہ دل جمی کے ساتھ چلتی رہتی, کیسے کیسے حالات میں بھی وہ گیو اپ نہیں کرتی. تو اسی طرح اور بہت سے لوگ ہیں جو بڑی آزمائشیں سہتے ہیں, بڑی تکلیفیں برداشت کرتے ہیں, لیکن اللہ کے راستے کو نہیں چھوڑتے, چلتے ہی جاتے ہیں اس کے اوپر, دنیا کچھ بھی کر لے. تو اللہ تعالیٰ نے ان سے ایک وعدہ کیا, اور جاہدو فینا, دیکھیں محنتیں تو بہت سارے لوگ کرتے ہیں, لیکن اللہ کے راستے میں, ہمارے راستے میں, فی نا کا مطلب ہم میں, اس کا مطلب اللہ کے راستے میں. محنت تو کوئی اپنے کاروبار کے لیے بھی کرتا ہے, کوئی اپنے کریئر کے لیے بھی کرتا ہے, کوئی کسی جگہ پہنچنے کے لیے بھی کرتا ہے, لیکن ایک محنت وہ ہے جو اللہ کے راستے میں ہوتی ہے, کہ انسان اللہ تعالیٰ کے راستے میں محنت کرے, یعنی اس کی اطاعت میں لگا رہے, اس کی نافرمانی سے بچنے کے لیے محنت کرتا رہے. یہ محنت ہے خلوص کے ساتھ صرف اللہ کی خاطر. اب مثلا کسی گناہ سے بچنا, جبکہ انسان کے اندر اس کی طرف طبیعت مائل ہو رہی ہے,
ये एक जिहाद है उसका, नजर की हिफाजत करना, नजर को नीचा रखना जिहाद है, जुबान की हिफाजत करना जिहाद है, वसवसे दिल के अंदर आ रहे हैं उनको मुकाबला करना जिहाद है, इंसान की आदत, कोई चीज आदत जैसे मैंने बताया कि हैबिट्स हैं उनको ब्रेक करना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन अल्लाह की खातिर अपनी उन हैबिट्स को ब्रेक करना जो अल्लाह की नाफरमानी में की है, हैबिट्स पड़ चुकी उनको ब्रेक करना, इसमें कोशिश करना, ये जिहाद ही तो है। अपने दीन के मुताबिक अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक लिबास पहनना ये जिहाद ही तो है। दिल तो नहीं करता, दिल किसका करता है कि अबाया पहन के जाए, स्कार्फ पहन के जाए, अल्लाह ताला ने जो बाउंड्रीज रखी हैं उनके अंदर रहे, दिल तो नहीं करता। दिल तो करता है बड़ा खूबसूरत नजर आऊं, बड़ी अच्छी लगूं, बड़ी अट्रैक्टिव हूं, लोग मुझे मॉडर्न कहें, अप टू डेट कहें, मेरी तारीफें करें, दिल ये करता है। लेकिन ये जिहाद ही तो है जब इंसान अपनी ख्वाहिशात को पीछे करता है और फाइट करता है अपने अंदर और कहता नहीं मैंने अल्लाह के रास्ते पे ही चलना, ये जिहाद होता है। जिहाद सिर्फ जंग के मैदान में नहीं होता, इसी तरह दीन की मदद करना ये भी एक जिहाद है, इसमें भी बड़ी स्ट्रगल करनी पड़ती है। तो मुजाहिद वो भी है जिसने अपने नफ्स के साथ जिहाद किया अल्लाह की खातिर, अपनी ख्वाहिशात के साथ जिहाद किया। तो अल्लाह ताला का वादा उनके साथ क्या है, ला नहदियन्नहुम सुबुलना, अल्लाह उनके लिए बड़े रास्ते खोल देगा, अपनी रजा के खैर के रास्ते खोल देगा। तो जब इंसान ये जिहाद करता है ना, तो अल्लाह ताला फिर उसके लिए कहां कहां खैर के रास्ते खोलता है, उसके लिए कोई मुआविन पैदा कर देता, अल्लाह ताला उन्हीं घर वालों को उसका साथी बना देता है, उनके दिलों को नर्म कर देता है, वो उसके साथ नेकी के रास्ते पे आ जाते। फिर इंसान सोचता है आए शुक्र है कि मैं इस रास्ते से हटी नहीं और इसी रास्ते पे जमी रही, वरना आज अगर मैं इस रास्ते से हट जाती तो ये लोग भी इस तरफ ना आते। तो शैतान बहुत सारी इंसान को चीजें सुझाता है और इस रास्ते से बाज रखने की कोशिश करता है, लेकिन जो इस पे चलता रहा दिल जमी के साथ, जम गया इस पे, मैंने अल्लाह के रास्ते को नहीं छोड़ना, फिर अल्लाह ताला देख लें उसके लिए आसानी के भी रास्ते खोलेगा। ये अल्लाह का वादा है, बहुत सारे रास्ते आसानियों के खुल जाते हैं उसके लिए। सुबुलाना, हमारे रास्ते, कहीं सपोर्ट मिल जाएगी, कहीं आसानी होने शुरू हो जाएगी, कहीं कोई और रास्ता निकल आएगा उसके लिए अमल करने का, कहीं और कोई मुआविनीन अल्लाह ताला भेज देगा। وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, अल्लाह ताला मुहसिनीन के साथ होता है। बड़ा खूबसूरत इख्तिताम है इस सूरत का ना, कितना बड़ा होप है इसके अंदर कि अगर मैं अल्लाह के रास्ते में चलती रहूंगी ना, कोशिश करती रहूंगी, तो दिल छोटा करने की जरूरत नहीं, रोने की जरूरत नहीं, हाय मुझे क्या मिला, हाय में नहीं, आप चलते रहें, आप देखेंगे कि ये आपकी कोशिश रायगा नहीं जाएगी। और ये देखिए, ये जो लड़ाई होती है ना, बाहर तो होती ही है कि इंसान को कभी फेस करना पड़ता है, खानदान वालों को, कभी अपने इर्द गिर्द और अहबाब को, कभी अपनी जॉब पे, कभी कहीं मुश्किलात को फेस करना है, मसाइब को फेस करना है। अंदर भी तो एक जंग चल रही होती है, जो अंदर की जंग है ना, ये लड़ना ज्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि इंसान उसमें बड़ी जल्दी हार जाता है, अपने आप से ही मुकाबला नहीं कर पाता। तो यहां पे जाहदू में कंटिन्यूस एफर्ट है, कंटिन्यूसली आपको जंग करनी पड़ती रहेगी, अपने आप के साथ, अपने अंदर की आवाज को दबा के अल्लाह ताला की तरफ लाना पड़ेगा खुद को। हम इंसान फैसला कर लेना कि या तो मैंने अपनी मर्जी करनी है या अल्लाह की मर्जी करनी है, जब एक दफा फैसला कर लिया अल्लाह की मर्जी करनी है, तो फिर ये जंग तो होगी, आपके अपने अंदर से पॉप अप होंगी ख्वाहिशात, नहीं ऐसा कर लूं, नहीं हुए फिर इतना भी क्या हो गया, ये भी क्या हो गया, वो भी क्या हो गया, उसको थोड़ा राजी कर लिया तो क्या फर्क पड़ गया, उसके लिए कर लिया तो क्या हो गया। ये उन लोगों का काम है जो हौसले वाले होते हैं, जो दिल को कड़ा करके चलते ही रहते हैं, कुचलना पड़े अपनी ख्वाहिशात को तो कुचल देते हैं, अपने दिल को मारना पड़े तो मार देते हैं, अपने दिल को तोड़ना पड़े तो तोड़ देते हैं। अल्लाह अकबर, ये दिल टूटा हुआ होगा तो अल्लाह को बड़ा अजीज है, ये शिकस्ता हो तो अजीज तर है निगाह आईना साज में। अल्लाह अकबर, तो इतना
दुखी होने की ज़रूरत नहीं अगर दिल टूट जाया करे, अगर कभी अपनी ख्वाहिशात की कुर्बानी देना पड़े इस रास्ते में चलने में। जब चूज कर लिया ना ये रास्ता तो फिर चलते रहें, फिर छोड़े नहीं, फिर थके नहीं, फिर गिव अप नहीं करें, वापसी नहीं है, चलते ही जाना है जब तक जन्नत तक ना पहुंच जाए। तो देखें फिर अल्लाह ताला तन्हा नहीं छोड़ेगा, अकेला नहीं छोड़ेगा, फिक्र ना करिए। शर्त यह है कि आपने चलते जाना। हाँ सबर का वक्त होगा लेकिन एक दिन आता है अल्लाह ताला फिर ऐसे रास्ते खोलता है तो बड़ी बड़ी तकलीफें और वो सब खत्म हो जाती हैं। आपका काम है सिर्फ कदम जमा लेना, जमे रहो इस रास्ते पे, हक के रास्ते पे। फिर कहां से आएंगे दरवाजे खुलेंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। और ये किसी और का वादा नहीं, अल्लाह का वादा है। तो ये कॉन्स्टेंट जिहाद है कि इंसान यही कोशिश करता रहे कि जिस काम से मेरा रब राजी होता है वो मैंने करना है, जिस काम में मेरा रब नाराज होता है वो मैंने छोड़ना है। ये कॉन्स्टेंट जिहाद है। आज एक चीज आएगी आपके आगे, कल कोई और आएगी, और इसी तरह जिंदगी कट जाएगी। लेकिन अल्लाह ताला मोहसिनीन के साथ है जो कम पे भी राजी हो जाते हैं, जो इसी के पीछे नहीं रीछते रहते कि हाय हमें हमें मिल जाए ज्यादा, नहीं, अपने हक से भी दस बरदार होने को तैयार हो जाते हैं, हक से ज्यादा भी दे देते हैं। तो इस पे सूरत का इख्तिताम होता है, और इसी बात के साथ हमें समझ आ जानी चाहिए कि इसी रोजो शब में उलझ के ना रह जा कि तुम्हारे जमाम और मकाम और भी हैं, कि यही दुनिया सब कुछ नहीं है, कहीं और जाना है जो असल जिंदगी है, उसके लिए मेहनत करनी है, चाहे हालात साजगार हों या ना हों, तो तब अल्लाह ताला भी मदद फरमाएगा। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। तिलावत सुनिए। اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون لرحمة وذكرى لقوم
كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم ولئن سألتهم من نزل من السماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون أولم يروا أن
بالحق لما جاء أليس في جهنم مثوى للكافرين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی کہ ہم یہ سورہ مکمل کر سکے. اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے. اللہ تعالیٰ ان آیات کو بھی ہمارے دلوں میں اتار دے, ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. بے شک اللہ تعالیٰ کی توفیق کے سوا کوئی بھی عمل ہم خود اپنی ہمت سے نہیں کر سکتے. مجھے بڑے افسوس سے یہ اناؤنس کرنا ہے کہ سسٹر عائشہ ارشاد, ان کی والدہ کی وفات کل رات ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کی والدہ کی مغفرت فرما دے, ان کے درجات کو بلند فرما دے, ان کی قبر کو کشادہ فرما دے. اور برادر ناصر جو ہمارے لیے پرنٹنگ کا کام کرتے ہیں, بہت دفعہ انہوں نے پرنٹنگ ہمارے ادارے کے لیے کر کے دیا, ان کے والد صاحب کی وفات ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ ان کی بھی بخشش فرمائے. اور ان دونوں فوت شدگان کے علاوہ جو بھی ہم سب کے فوت شدگان ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی قبروں کو کشادہ فرما دے, نور سے منور فرما دے, ان کے حساب کتاب کو آسان کر دے اور جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر قسم کے عذاب سے ان کو محفوظ رکھے, قبر کے عذاب سے, جہنم کے عذاب سے, اور روز محشر اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور ان سے راضی ہو جائے. اور اسی طرح ہماری بہن ربیہ عامر جو کہ اٹینڈنس انچارج ہیں ہماری فون پہ, ان کے لیے بھی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے, صحت سلامتی کے ساتھ ان کو گھر لے کر آئے. اسی طرح وہ دوبارہ اٹینڈنس لینے کی ذمہ داری اپنی سنبھالیں جیسے پہلے کر رہی تھیں. اللہ تعالیٰ جو تیرے راستے میں کام کرنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ تو ان کی مشکلوں کو دور فرما دے, ان کی مشکلوں کو دور فرما دے. اور اللہ تعالیٰ اپنے خاص فضل و کرم فرمائے, اپنی رحمتیں فرمائے, سب کے گھروں میں عافیت دے. سسٹر ربیہ ہماری اے جی پی ایل بھی ہیں, ان کے اوپر بہت ساری ذمہ داریاں ہیں. اللہ تعالیٰ انہی کاموں کی بدولت ہی اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ دے. وہ اللہ کے راستے میں کام کرتی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے لیے سارے ہی یہ جو مرحلے ہیں یہ آسان کرے, بیماری میں سے ان کو نکال دے, اور جو ان کی سرجری ہے اور یہ سب مرحلوں کو آسان کر دے اور ریکوری کو آسان کر دے. اللہ تعالیٰ ان کو خیر سے گھر پہ لے کر آئے. اس طرح ہمارے یہاں پہ مسجد تقویٰ میں انشاءاللہ تعالی جو سائن آؤٹ مسجد ہے, اس کے اندر 26 اگست کو کانفلکٹ ریزولیشن, اس پہ سسٹرز کا پروگرام ہے. 14 اینڈ ابف آ سکتی ہیں انشاءاللہ تعالی 2 سے 4 بجے تک. اور بہت ہی اچھا یہ پروگرام ہے, اس لیے کہ اس میں یہ بتایا جائے گا کہ کس طرح سے اختلافات کو یا جھگڑوں کو, جو کہ چاہے فیملی میں ہوں, چاہے آپ کے فیملی سے باہر کہیں دوست احباب ہیں یا ورک پلیس ہے وہاں پہ ہوں, ان کس طرح سے ان کو ہم بہتر طریقے سے ہینڈل کریں اور ان کو کس طرح ریزالو کریں. بہت ہی اچھی یہ ایک پریزنٹیشن ہے, کوشش کریں کہ آپ لوگ ضرور اس میں شامل ہوں. جی, اب آپ لوگوں کے سوالوں کی طرف جاتے ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے استاذہ اور تمام بہنوں کو یہاں موجود ہیں, سب سے گزارش ہے, ہمارے ادارے کی ایک بہن سسٹر رابی کی بہت بیمار ہیں, آئی سی یو میں ہیں اب سب. جی, ابھی میں نے ان کے لیے دعا کی ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. نارتھ انڈیا کے حالات بہت خراب ہیں, انفیکٹ ہول انڈین مسلمز آر سفرنگ, ان میجورٹی آف دیم آر مڈل کلاس ہو کانٹ افورڈ ٹو مائگریٹ نائدر اینی مسلم کنٹریز آر بودرنگ اباؤٹ دین, واٹ دا نیکسٹ آپشن فار سچ مسلم اسٹیئنگ ان انڈیا. جی, ایسے جیسے چائنا میں ہیں اسی طرح انڈیا میں بھی بعض جگہوں پہ یہ حالات موجود ہیں, اور ایسے لوگ مجبور ہیں اللہ کے ہاں, لہٰذا وہ اپنے دین کو تھامے رکھیں اور اپنے دین کو بڑھانے کے لیے, اپنے دین کو مضبوط کرنے کے لیے اور حوصلے کے لیے اس قرآن سے مضبوطی کے ساتھ جڑ جائیں. آج ہم نے 3 باتیں پڑھی ہیں نا اسٹارٹ میں, کہ جب آزمائشیں آئیں گی تو ایک تو قرآن کریم, ایک نماز اور ایک ذکر, یہی ہے جو انسان کو تھامنے والا ہے. تو ان آندھیوں اور طوفانوں کے اندر اس کا سہارا لیجیے.
और हर जगह से लोग माइग्रेट नहीं कर सकते। पहले जमाने में तो लोगों के लिए कम से कम ये आसानी थी कि ठीक है निकल गए अपनी जगह से, आगे जो भी होता था वो। अब तो वीजे और ये सब चीजों के इतने मसाइल हैं कि लोगों के लिए आसान नहीं है जगह छोड़ के जाना। और एक दुआएं है, इंसान दुआएं जरूर करता रहे, अल्लाह ताला जहां पे भी मुसलमान है वहां पर अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए, उनके दीन और ईमान की हिफाजत फरमाए और दुश्मनों से अल्लाह ताला उनको महफूज रखे। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। प्यारी उस्तादा जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा फॉर एक्सप्लेनिंग दिस आयत और नोबल कुरान फॉर अस। या अल्लाह हेल्प अस ऑल टू लिव आवर लाइव्स अकॉर्डिंग टू गाइडलाइंस गिवन टू अस बाय अल्लाह सुभान तआला। लीक में एक स्पेशल दुआ ए शिफा फॉर अ 21-year-old अब्दुल बदी हु गॉट हर्ट इन अ मोटरसाइकिल एक्सीडेंट। अल्लाह ताला उस बच्चे को शिफाए कामला अजला अता फरमाए, सेहत वाली ईमान वाली जिंदगी दे और वालदैन की आंखों की ठंडक बनाए। जी ये आयात पढ़ानी बहुत आसान है, बस इनके ऊपर अमल बड़ा ही एक मेहनत तलब काम है और उसके लिए शैतान से भी जंग है कॉन्स्टेंट, और अल्लाह ताला से ही हम तौफीक मांगते हैं। हमारी हिम्मत नहीं, अल्लाह ताला ही हमें तौफीक दे कि हम इन आयात पर अमल भी कर सकें। अल्लाहु अकबर। आज जब मैं पढ़ा रही थी तो मुझे मुसलसल आप टाइम की तरफ ध्यान होता है, लेकिन बाज आयात में इतना डिटेल ज़रूरी होती है, अगर ना डिटेल दें तो वो ऊपर से गुजर जाती हैं, और ऊपर से गुजरने का हाल ये है कि अब वो तो आप खुद भी पढ़ सकते हैं। तो मुझे ये ना समझिएगा मुझे आपकी थकन का एहसास नहीं, मुझे ये होता है कि आप लोग थक गए होंगे बैठे बैठे, आप लोग इतनी देर से बैठे हुए और सुन रहे हैं तो बहुत मुश्किल होता है। तो अल्लाह ताला इसका अजर अजीम आप लोगों को अता फरमाए, और जो लोग भी डेडिकेशन के साथ क्लासेस ले रहे हैं अल्लाह ताला उनके ईमान में उनके अमल में इजाफा फरमाए और खालिस कर ले अपनी रजा के लिए, और अल्लाह ताला उनको अपने मुकर्रबीन में शामिल फरमाए। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा प्यारी उस्तादा, सच अ ब्यूटीफुल सूरह एंड सो मैनी लेसन्स टू लर्न। बिल्कुल बहुत सारे लेसन्स हैं, बस अल्लाह का कलाम तो हमें बहुत कुछ समझा देता है बताता है। अल्लाह पाक हमें भी तौफीक दे कि हम इन बातों को याद रख सकें, लर्न एंड इम्प्लीमेंट इन आर लाइव्स। बिल्कुल वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह प्यारे उस्ताद, आई लव यू फॉर द सेक ऑफ अल्लाह सुब्हान तआला। अल्लाह ताला आपसे मोहब्बत करे इस मोहब्बत की खातिर। आर वी गोइंग टू गेट रिकॉर्डिंग ऑफ द अपकमिंग इवेंट इन मस्जिद तकवा? नहीं नहीं, वो हमारे साथ इन्हीं का तो कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन वो एक लाइव इवेंट है। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सदा जी मुझे कुछ पूछना था इस्तंजा से रिलेटेड। सबसे पहले तो ये कि इस्तंजा के एक्चुअल मीनिंग क्या हैं, और अगर हम यूरिन पास करते हैं तो खुद को क्या सिर्फ पानी से अच्छे से क्लीन करना काफ़ी है या अपने लेफ्ट हैंड के इस्तेमाल करके क्लीन करना ज़रूरी होता है? जी देखिए, अगर आपको ये है कि बगैर हाथ लगाए भी सिर्फ पानी डालने से ही तहारत हो जा रही है तो ठीक है, अगर आप क्लीन हो रहे हैं तो ठीक है, लेकिन जाहिर है अगर आप हाथ से अपने आप को साफ करेंगे तो ज्यादा तहारत हासिल होगी, और अल्लाह ताला मोहब्बत रखता है तहारत करने वालों से, तो अपने आप की पाकी जरूरी है। उस्ताज़ अल्हम्दुलिल्लाह आज का लेक्चर बहुत ही खूबसूरत रहा, ईमान को ताज़ा कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी दुआ है कि जो कुछ आपने हमें सिखाया है हम सब उस पर अमल करें, करने वाले बन जाएं, हम कामिल मोमिन बन जाएं, आमीन। और के हम सब अल्लाह को पसंद आ जाएं, आमीन या रब्बल आलमीन, हम सब आमीन। डियर उस्ताज़ा वालेकुम अस्सलाम, थैंक्स फॉर हज पार्टी अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा। आप लोगों का अल्लाह ताला हम सब से कबूल फरमा ले ये मजलिस। सुभानकल्लाहुम्मा वा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलाम।